Hello, hello. Mic testing. Hello, hello. Good, thank you. Hello, mic testing. Hello, some of you students who've come from the back may not have collected the booklet, the handout. In case you haven't taken the handout, collect that from the front desk. Hello, hello. Now I would request Dean Dr. N.S. Arvekar sir to felicitate Disha Ratnani ma'am. Now I would request Dean sir to felicitate Mrunal Ghanekar ma'am. Now I would request Dean sir to felicitate Saheb Malik sir. Now I would request Dr. Jayant Deshmukh sir to felicitate our Dean Dr. N.S. Arvekar sir. Now, since the felicitations are over, I would now like to invite the dignitaries to proceed with the lamp lighting ceremony.
So without any further ado, I would now like to invite Dr. Sandeep Mane and all his team members, Dr. inquired so many other agencies also to give the workshop on this topic. He is the only person who has agreed to come here, deliver the workshop, teach our students UG and PG without taking a single pipe for remuneration. He is the only person. He has come of his own without accepting any remuneration. In spite of such a highly qualified person, he has spared time. So I should welcome him. I thank him from my bottom of heart. So they will get the certificate they have attended. This certificate is essential at the time they fill the exam forms. This is the one compulsory thing for postgraduate students. For undergraduate students, it is not less important, equally important for undergraduate students. After you go and start your practice or have advanced studies, significance of communication is beyond your any overwhelming. One single sentence, stress is given on one word or stress is given in the other word, meaning exactly changes. Comma is given to go for communication skill. And without good communication skill, you cannot be a good doctor. You cannot convey what you want to convey to the patients. You cannot convey what you want. So skill is very, very important in your life. Maybe anybody in your career, or anything, may have any degree, any post, but unless you have a good communication skill, you cannot be a successful doctor. That is the importance of this today's workshop. And Dr. Mane has kindly come for this delivering of this workshop. So I once again welcome him and thank him. A lot many things can be told about communication, but you have come here not to listen to me. So I stop here. I again thank you very much for all this team to coming here. Thank you very much. Thank you. Before we proceed with the session, I would like to introduce everyone to our chief guest and counselor for the event, Dr. Sandeep Mane. He's the FRCOG, CCST, MD,
FCPS, TGO, and DICOG. He is a Royal College London certified laparoscopic and hysteroscopic surgeon and was the ex-convener of skills training in Royal College London, UK. He is the coordinator of Skills Development Laboratory for MUHS Nashik and the Chief Trustee President of the Origin Foundation, India. Dr. Sandeep Mane has obtained advanced fertility and endoscopic surgery skills, which qualified him to become a consultant held many clinical posts in UK and USA over a period of 12 years. He returned to India infertile couples from India and abroad with Department of Medical Education, Government of Maharashtra, to give communication skills to resident doctors across the state. He was the winner of the Icon of Thane Award in the years 2012 and North Delhi. To Disha Ratnayana. Dr. Om Deshmukh sir, it is a pleasure that we always try and come to motivate. We have added few yoga and meditation, and this is something that we have also experienced Abhiyan since 2017. I would just like to share a small video with you so that it just, you know, like you get a feeling of what we have been doing these years. So please, can you just put on the video? Has to be a communication skill program to the student so that all the attacks which are on the resident, they are mainly because the residents are not trained in the MCI syllabus. Dr. Mane himself is ready to share his experience with you. And Mitro Chavala Mala Karokar Anandala. He has our number two part ahead. Half part put to the Margil again. What service is this? What is this service that little baby has died? What service is this? The baby was premature. They are very much the need of the hour. They should be conducted. It will improve the self-esteem and self-confidence of the doctors also. Honestly, boys, I will pray that you get saved. Honestly, I'll pray that doctors are respected. The workshop was really very helpful. फोनवरती कम्युनिकेशन करून सुद्धा तुम्हाला त्या पेशंटच्या मनातले कन्फ्युजन काढता जर आले तर तुम्हाला ते मॅटर जिंकता येत आहे. हे जे मी साखळी निर्माण केली आहे प्रत्येक कॉलेजला जाऊन हा उपक्रम हा खूप स्तुत्य आहे. सुसंवाद अभियान जो ओरिजिन फाउंडेशनच्या वतीनं महाराष्ट्र शासनानं जो राबवला अतिशय स्तुत्य होता. तुम्ही थोडं पॅनिक नका, मी तुम्हाला सगळं सांगतोय. पण त्याच्यामागची पार्श्वभूमी समजून घ्या तुम्ही, तुम्हाला नंतर कळेल व्यवस्थित. एवढ्यामध्ये त्यांना कळायला झोपेचं इंजेक्शन म्हणजे ते फीट नंतर न येण्यासाठी हे आता सध्या तरी देतो. दिस वर्कशॉप वॉज फॅन्टॅस्टिक. वी हॅव दिस वर्कशॉप कंडक्टेड टुडे अँड आय होप दॅट माय रेसिडेंट्स विल बेनिफिट इमेन्सली फ्रॉम दिस वर्कशॉप. अगर दो तीन दिन में रिलीव नहीं हुआ ना तो फिर ऑपरेशन तो लगता है. ओपन सर्जरी डॉक्टर, अभी उनकी शादी भी नहीं हुई, आप ये क्या क्या बोल रहे हो ऑपरेशन ये ऐसा करोगे? लेप्रोटॉमी भी कर सकते हैं, मतलब दूरबीन से अगर करवाना है आपको. नहीं समझ तो आप डॉक्टर है, आप बताइए ना कौन सा सही तरीका है मेरे लिए. दिस वर्कशॉप वॉज ब्रिलियंट फैबुलस एंड आई थिंक आई डोंट हैव एनी वर्ड्स फ्रॉम द डिक्शनरी टू से अबाउट हाउ नाइस दिस वर्कशॉप. I think there will be a very perceptible change in the thought life of my students. DIC Abdullah is very proud to be part of this particular campaign. Thank you. Thank you to Medical Education Department, our Secretary, our Minister, Girish Mahajan Sahib, then Sanjay Deshmukh Sahib, then my Director, for taking initiative and taking interest in implementation of this program in various medical colleges.
right now I am saying what the for the matter of facts, but the biopsy didn't reports do the is job properly. That means no sir, it's not like that. It's one of the overseen good workshop in my career. It's one of the overseen good workshop in my career. If somebody is abusing you, somebody is getting angry, somebody slaps you, is it so easy to keep cool? It's not. You'll react naturally, and doctors have that job on your hand to not do that. It will really help me in my future practice how to deal with the patient. More and more sections are to be needed, and it has to be added in the curriculum actually. Now we again have to means हमें फिर से एक बार सब देखना पड़ेगा कि कुछ कहीं पे कमी तो नहीं रह गई. बड़ा गोष्टी डिटेल आमी ऐसा असेस नहीं केलं सर जे तुमच्यापासून आज आम्ही पुष्कळ अशा गोष्टी आम्ही शिकायला मिळाल्या. दोन्हीकडनं बोलताय, एकीकडनं बोलताय नॉर्मल नाही, दुसरीकडे बोलताय अब्नॉर्मल नाही. आपण इकडे यायलाच नाही हवं होतं या हॉस्पिटलमध्ये, कुठल्या तरी चांगल्याच दवाखान्यात गेलो असतो. हा असा भाग आहे, तुम्ही जगात कुठेही गेला असतात तरी याच्यामध्ये बदल झाला नसता. चूक मान्यच नाही ना करणार याच्यात. आमच्या चुकीचा प्रश्न केली नाही म्हणताय. बाय आस्किंग फॉर अ टिश्यू पेपर बाय अ ग्लास ऑफ वॉटर यू आर गिव्हिंग अ राईट मेसेज दॅट आय एम देअर फॉर यू, आय फील बॅड फॉर यू. दिस इज व्हॉट यू आर सेइंग टू मी विदाउट सेइंग अ वर्ड. आपण जे इथं कम्युनिकेशन स्किल शिकवायचा प्रयत्न केलेला आहे त्याचं नक्कीच अनुसरण करून पुढे उत्तम डॉक्टर आणि उत्तम मनुष्य मानवतेच्या दृष्टिकोनातनं रुग्णांची सेवा करतील असं मी आश्वासन देऊ इच्छितो. इस रूम से जाते हुए मुझे आपके मन में बस एक चीज चाहिए, आय वॉन्ट टू बिकम अ गुड ह्युमन बीइंग, आय वॉन्ट टू बिकम अ लवली डॉक्टर, नॉट द वर्ल्ड्स मोस्ट इंटेलिजेंट एंड सर्जिकली द बेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. आय वॉन्ट ए फैंटास्टिक डॉक्टर जो मेरे पेशेंट्स को मुझसे प्यार हो जाए. So much. Thank you so much. I hope you must have got an idea that how the Su Samvad Abhiyan was conducted in the colleges, and we are really again once again grateful to your esteemed college for giving us this opportunity, especially after the global pandemic. And you all must have been through this pandemic. Every person, it's like been through some or the other experience. But now let us start with the session and take something can, but I would just request keep your mind open and just be with Dr. Mane. So I would like to call upon Dr. Sandeep Mane sir, who is please welcome Dr. Mane. Thank you. Hello. Right. Slide back. Good afternoon, everybody. Said, and that's not necessary, really. The purpose of being here today. Sorry. What I've learned over the years, and there's a lot more than that I want to say today. And just keep, like she says, keep your minds open. I can start by saying that I want to prepare an army of doctors who are really at the forefront in everything. We lost the respect, you know. Lots has happened in the last few years. You know, the inner details. That's not going to happen. And you people are entering a profession which has challenges. And I'm sure you're on a daily basis. You may be good. That's not the point. You may be one of the best doctors that this country, not the point. You may be one of the best doctors that this country may have seen, maybe. Still, which makes our job very difficult. Not everything is wrong. Not everything is medical or surgical. There are so many gray areas. And when you've not gone your way, where we can understand the situation and rearrange ourselves, and still do better and try and solve the problem. But if trust is not there, then you see what is happening.
Then if things have gone, see what is happening. Then if things have gone wrong, or if things have not gone to the expectation, then what help our country? The lack of trust, the violence, needs health and education are the two things cannot stand on the basis of business. Life everybody has. Your experiments, I know. Very, very, very different way of looking at life. Keep your minds open. We are brought up with an attitude of education, degrees, jobs, income, money, houses, cars, and death. Life cycle. Perform some duties and earn money. And that money, what is the role of that money? How much do you need? Does that really come in the professional committee? There's no harm in discussion. Session, I can tell you, if you keep your minds open, I would have something for everyone to take home. Something for you to go back and think. And that might just transform you completely. The 2 hours, 3 hours that I've been given, the idea is to transform, not change. You might like what I say. When you go back to real life, you realize, no, what he said is not practical. I can't apply all that in real life. And you might say, no, I can't be bothered. And that you like for the moment, 2 hours, 3 days, 5 days, and then back to normal. Transformation is where you have erased the original thought process and a new thought process has got onto you. And you, because being just like anyone else doesn't mean it's right. Little bit about, you are in those chairs where I was today. I know how it is empty. Day I finished. I decided to travel to England to do this. Failed the first failure in my life. It was quite a shock. You know, being an MBA, KM student, failure was not really experienced. But that first experience with lab was quite shaking. He said, why have I failed? Because I couldn't speak to the patient. And they would keep some actor, actress, and you would have to talk to the patient and say, okay, so you've got chest pain, tell me more. That sort of talking and discussing was not possible, and I failed the first time, and I must tell you that I lived on biscuits. Those days were very difficult. Because you don't, all of you are not always in that same background where you have a lot of resources, unending resources, and you just have no worries. There are people who sometimes have to struggle, but that struggle teaches you so much. The time was do or die. And I knew that this time I have to pass. If I don't pass, what will happen? I have MD. I can go back to India. I had a hospital ready, prepared by my parents. Yeah, I could have started a hospital. But the thing for the rest of the life would be that I went to England and it didn't work. It didn't work out. I failed. And I came back. And that would not have been a nice thought to carry. So it was like a desperate do or die. And do or die because, well, you don't have any more resources left to survive any longer if you need a third attempt. And then the best comes out. When you're pushed against the wall, then the best comes out. Then you know that you have lost inside you. I wish I had realized that earlier. I would have needed the second attempt. But in the first attempt, it was the overconfidence. You know, are exam, kya hoga, kuch nahi, knowledge to hai. But it's not just about the knowledge, not about the theoretical bookish information. It is the practical, interpersonal. Bahut bahut gehri baatein karunga aaj main. Bahut gehri baatein karunga. Jo shayad se you've never heard. Aankhon ka istemal, kaanon ka istemal, body language ka istemal. Kaise khade rahenge, kaise aap nod karenge, kaise choti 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 baatein. Aap kahenge, yaar, I'm the doctor. Bade institution se aap qualified and gold medalist. Kuch fayda nahi. Zero. That gold medal has no value. Of that person. Ke nahi hai. Ghar ki halat shayad kharab hai. Ab aapke paas bada dilemma hai. Iska surgery karna chahiye. Coding bhi nahi hai. Ab isko kaise manage karu main? Iski sehat theek honi hai. Mera sapna hai. But can I manage? Down how good a person you are. Wo aankhon mein dikhti hai. Feeling kisi baaton mein nahi aayegi. अगर हर चीज को गहराई से सुनोगे और वैसे ही करोगे बहुत सोशल प्लेस करोगे बहुत सोशल प्लेसेस वेयर यू गो सबको लगेगा यार इस वेयर यू गो सबको लगेगा यार इस कहां पर भी जाओ घर पर भी मैं कह रहा हूं बहुत फर्क पड़ेगा नाउ आई डिड ऑल दैट
स्टेट ऑफ एब्जॉर्प्शन। मैं आपको एक चीज करने को लगाऊंगा स्टूडेंट, थोड़ी देर में अवेयरनेस करेंगे। मैंने योग का ओरिएंटेशन प्रोग्राम इनर के लिए गया, 5000 साल पहले इस देश में जो बताया गया था हमने खोया है वो नॉलेज। 5000 साल पहले जब मैं सर्जरी करता हूँ, लैप्रोस्कोपी करता हूँ, निकल आता हूँ, तो क्या मैं ये कुछ कर रहा हूँ? बॉडी कर रही, कौन कर रहा है वो हीलिंग, कौन कर रहा है, क्या हो रहा है आगे जाके सब बॉडी के अंदर, थोड़ा सोचो। मॉडर्न मेडिसिन में ये नहीं है, मॉडर्न मेडिसिन में एनाटॉमी ऑफ इमोशन नहीं है, एनाटॉमी ऑफ स्पिरिचुअल लाइफ नहीं है, एनाटॉमी ऑफ थॉट्स नहीं है, हमारा एनाटॉमी ऑफ बॉडी है। हम फिजिकल लेवल पे बहुत अच्छा काम कर भी लेते हैं और वो बहुत जरूरी भी है, ऐसा नहीं है, गलत मत समझो, बहुत जरूरी है। बट क्या आज हमारे पास आया हुआ पेशेंट हमारे बगैर ठीक हो सकता था क्या? क्या हम लोगों की हेल्थ बिना मेडिकल फैसिलिटी के बराबर कर पाएंगे क्या? Are you really sure that 135 crores and tomorrow 300 crores are going to be managed by a healthcare system? Do you really believe? क्या अमेरिका सक्सेसफुल हुई है? क्या नेशनल हेल्थ सर्विस यूके में सक्सेसफुल है पैसों के बावजूद? क्या आपको लगता है कि हेल्थ केयर सर्विस एक देश का हेल्थ बनाएगा? नहीं बनाएगा। आपको सही करना पड़ेगा, प्रिवेंटिव मेडिसिन में जाना पड़ेगा। और अगर कुछ भी डिप्रेशन हो, कितनी चीजें हैं आप जानते हो जिन माइंड क्लाइंग प्रॉब्लम है और उसको हम इस तरह से मैनेज करते हैं, ये उतना ही वाइटल है जितना की सर्जरी है। बहुत कुछ गहरा नॉलेज था इंडिया में, ऑनेस्टली था, अगर हम इस दुनिया में आज लीड करते तो दुनिया का भला कर देते। प्लीज समझो बच्चों, क्या था हमारे पास, प्लीज समझो, जलाया गया है, नॉलेज गया है वो नॉलेज। अरे 5000 साल पहले का योग का जब मैं देखता हूँ और उसमें लिखा हुआ है कि आपके ब्रीदिंग को लेके माइंड कैसे मैनेज करते हैं, आसन करने के लिए मेरे साथ आज एक बहुत एक्सपर्ट आसन करने वाले आए हैं साहब, पीछे खड़े हैं वो, आप देखोगे तो हैरान रहोगे कि हमारी बॉडी में क्या काबिलियत है। मैं भी नहीं कर पा रहा हूँ, बॉडी इज बिकम रियली स्टिफ, बट मैं उनको आज इसलिए लाया हूँ कि थोड़ा झलक दिखाई दो कि हम डॉक्टरों को अपना ख्याल कैसे लेना है, क्या हम अपने बॉडी और माइंड के ऊपर काम कर रहे हैं क्या? दूसरों का ख्याल लेने के पहले आर वी वेल इनफ, ये सवाल हमें अपने आप को, ख्याल लेने के पहले आर वी वेल इनफ, ये सवाल हमें अपने आप को पूछना है। और अगर हम वेल नहीं है तो क्या हमें होना है? डू आई वॉन्ट टू बी अ वेरी परफेक्टली फिट डॉक्टर सो दैट आई कैन नाउ लुक आफ्टर मोर पीपल? बिकॉज लोगों का दुख दर्द समझते समझते हमें बहुत कुछ झेलना पड़ता है। शाम को घर जाते हुए थकान जो होती है माइंड में, बिकॉज लोगों की प्रॉब्लम्स हम अपने साथ कैरी करते हैं, अगर आप केयर करते हो तो। अगर आप केयर नहीं करते तो क्या परवाह है? ऐसा पेशेंट है जिसकी तबीयत नहीं है, मेरा आज खाना जा रहा है, मुझे कुछ तो अजीब लग रहा है, बार बार फोन कर रहा हूँ, अरे भैया पेशेंट कैसा है, ठीक है क्या? तो इसमें हमारा माइंड मैनेजमेंट कितना आ गया, उसके लिए क्या ट्रेनिंग मिला है एजुकेशन सिस्टम में, हमारे स्कूलों में, कॉलेजेस में, हमें माइंड मैनेजमेंट के लिए? प्लीज टेल मी, स्ट्रेस, अगर आप कोई भी कहता है कि मुझे स्ट्रेस ही नहीं लाइफ सुंदर है तो आई अप्रिशिएट, आप बहुत अच्छा माइंड मैनेजमेंट कर रहे हैं, बट अगर स्ट्रेस आया है, आया नेगेटिव से देखा जाएगा तो क्यों आया है? लोड बढ़ गया, कैपेसिटी नहीं है, तो या तो लोड कम करो या तो कैपेसिटी बढ़ाओ। अब लोड कैसे कम करेंगे, काम का लोड तो कितना आप जानते हैं, तो कैपेसिटी कैसे बढ़ाएंगे? तो कैपेसिटी बढ़ाने के लिए कुछ भी हो रहा है क्या? जस्ट थिंक, कैपेसिटी के लिए कुछ नहीं हो रहा है तो वो बर्नआउट ही होगा, हमारी हेल्थ बिगड़ ही जाएगी, ब्लड प्रेशर आएगा ही आएगा, हार्ट अटैक भी आएगा, आई एम सो सॉरी, जीवन की लाइफ भी कम भी हो जाएगी। आप पता है करते समय क्या स्ट्रेस होता है, आपको पता है कितना टेंशन रहता है पॉइंट पे आके, क्या आप उसको अंडर एस्टिमेट कर सकते हो? क्या आपके माइंड के ऊपर कोई लिमिट नहीं है? क्या डॉक्टर बन गए करके कैपेसिटी अनलिमिटेड है? इंसान तो हम भी है, हमें अपने आप को कितना स्ट्रांग बनाना पड़ेगा अंदर से, ताकि चाहे जितना लोड आए हमारी बॉडी बोलेगी कोई प्रॉब्लम नहीं, आने दो, और तो हमारा ब्लड प्रेशर भी सही रहेगा, हम आनंद भी ले पाएंगे और लोगों का भला कर पाएंगे। तो ये एब्जॉर्प्शन स्टेज में आप जो है MBBS MD जो भी कुछ, ये एब्जॉर्प्शन स्टेज में आप जो है MBBS MD जो भी कुछ आप कर रहे हैं, बाय द वे PG शायद से ये कॉर्नर ज्यादा PG वाला लग रहा है, PG वाले कितने हैं और UG वाले कितने? PG वाले can you raise hands, brother, that's a smaller size, I think. Thank you.
So I know you guys are experienced guys. You are a good team of doctors. I know, but थोड़ा open mind ही रखो, बस सुनो आज. बाद में ignore कर देना if not applicable. But I'm sure it will work. तो ये मैंने किया. अब थोड़ा simple life का एक cycle वाला बता रहा हूँ. आप देखिए, I'm an endoscopic surgeon. I'm a consultant in England also. I can have a job in Australia also. I can have 40 lakhs a month salary also. But I'm here trying to run a hospital in Thane. And we have a lot of patients coming from other countries also. I'm proud of my medical professional skills. But I do believe that it had a role in my life to this point. But in the next 20, 25 years, whatever time that I'm left with, ye karna hai. Is desh mein, agar aap log saath do, तो हमें हेल्थ को सुधारना है, हमें एजुकेशन के बारे में कुछ करना है, हमें खोया रिस्पेक्ट दोबारा लाना है, करना है. बट इसके लिए एक अकेले का काम नहीं है. हर मेडिकल कॉलेज में जाके हम लोग ये करेंगे, हर मेडिकल स्टूडेंट को बताएंगे रिस्पेक्ट वापस लाना है. कुछ भी करना है, हेल्थ को जाना है, प्रिवेंशन में जाना है, किस किस तरह से लोगों को मदद करेंगे वो देखना है, सब हो पाएगा. फिर आप सोचेंगे सर मेरा क्या होगा, अरे अपना खुद का भला होगा ना, डोंट वरी, वो भी होगा. पर ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि हमारा लेने के लिए किसी और का जाने देना है. यू मस्ट बी केयरिंग फॉर अदर्स, ऑटोमेटिकली योर लाइफ विल बी बेटर. प्लीज रियलाइज व्हाट आई एम ट्राइंग टू से. तो ये मैंने किया है बहुत अच्छे से, ओरिजिन फर्टिलिटी. अब हम इस रास्ते चले हैं जो फाउंडेशन एंड वी रन दिस सुसंवाद अभियान एंड वी आर अबाउट टू स्टार्ट अ फेज हेल्थ ऑफ द नेशन. और उसके पहले हेल्थ ऑफ महाराष्ट्र की अगर बात करें, तो अगर मेडिकल स्टूडेंट साथ दे, अगर हम अपनी एक ऐसी टीम बनाए, फौज बनाए, जो गांव-गांव जाके, शहर-शहर जाके सही करे टू प्रिवेंट प्रॉब्लम्स, चाहे वो एडिक्शन हो, चाहे वो किसी तरह का न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम्स हो, हर एक के पास कुछ नॉलेज है, कुछ स्किल है, ताकत है. और अगर हम चल पड़े, इमेजिन करो तो क्या हो सकता है, क्या नहीं कर सकते. And I'm quite prepared to do anything and everything that I can do in my capacity to help this happen. Chahe wo medical profession chhodna pade, it doesn't matter to me. But aap samajh lo thoda ki iske bagair hum khoya respect nahi la payenge. Hamare desh ka bhavishya bahut nirbhar karega aapke aage ke vichar ke upar, bahut nirbhar karega. Please mark my words. Agar hum abhi sambhale nahi, अगर अभी हमने सही कदम नहीं उठाए तो 20-30 सालों में बहुत मुश्किलें आएगी. और आपको अभी फिलहाल, यू माइट थिंक दैट्स अनदर पर्सन्स प्रॉब्लम, आई टेल यू द प्रॉब्लम विल बी ऑन योर डोरस्टेप वेरी सून. बिकॉज अगर हेल्थ सही नहीं है, बीमारी ज्यादा है, सब तरह बीमारी है, कहीं ना कहीं उसके इम्पैक्ट आपके ऊपर आएंगे ही आएंगे. कम हो गई, हेल्थ का खर्चा कम हो गया, वो हमारे देश के डेवलपमेंट में पैसा उस तरह से गया, तो हमारे लिए कितना अच्छा हो सकता है. तो दैट्स वॉट वी वर डूइंग. वी स्टार्टेड the journey with a function where we were given this memorandum of understanding by the Maharashtra University that okay, Dr. Mane, you can start this process. And maine to abhi tak to kiya hai, but I will urge more and more of you who are inclined. Dekho, aap mein se teen prakar ke log honge. Ek jo honge, are bhaiya, chodo bhaiya, humko abhi ye koi interest nahi. Hum uska bhi izzat kare, no problem. Har ek ki apni life hai. To say it that way, that's good. Please. कैरी ऑन. कोई होंगे वो बीच के कगार में खड़े होंगे, हाँ यार सही लगता है, बट नहीं, आई डोंट नो इसका क्या मतलब है, इतना बड़ा देश है, इतना बड़ा प्रॉब्लम है, कहाँ हो पाएगा, छोड़ो ना यार अपनी लाइफ को. और एक ऐसा भी ग्रुप है, आई एम 100% श्योर, जिनके लिए मैं आज तो ऐसे आया, एक ग्रुप है जो बोलेगा बोलो करना या? बोलो करना क्या है? नहीं आने देंगे. मैं आज आया हूं, शुरू जब किया उन्होंने मेरे को कहा डॉक्टर माने कहा ये सब करोगे क्या जरूरत है ये सब. मैंने कहा देखो मुझे पता है 100-150 लोगों से बात करूं तो उसमें से कितने मुझे सीरियसली लेंगे, बट एक होगा कहीं, एक होगा. जे हॉस्पिटल जब किया बहुतों ने प्रयास किया, ये सब कुछ फायदा नहीं है. फर्स्ट वन गिरीश महाराज आवर शिंगारे सर टू गेट दिस स्टार्टेड. जे जे आई वेंट द फर्स्ट वन बिकॉज जे जे ऑब्वियसली इज इन अ वे वे एट द क्लाइमैक्स दैट वे. तो मैं वहां गया तो ऐसा एक एक बंदा आने दो सर, नोटिस बोर्ड पे प्लीज लगा देना, एक को आने दो, मैं करूंगा जो मेरे को करना है.
and 300, the whole was full. 200 were standing outside when I came. And then they said, "Arey, Bharati screen nahi lagaya." I said, "Sir, aap hi bolte to koi nahi aayega." Because life ki routine mein atakne se sochne ko tayar nahi hai. Daire se bahar jaane ko tayar nahi hai. Comfort zone ke bahar kadam rakhna nahi hai. COVID ne utna to sikha hi diya hai. COVID ne utna hi diya. आपको सोचना पड़ेगा, वो जो रूटीन था वो रूटीन कितनी आसानी से बंद हो गया। आज कितना अजीब लग रहा है मेरे को आफ्टर अ लॉन्ग टाइम। मैंने सोचा शायद से दोबारा ये होगा भी नहीं, शायद जिंदा भी रहूंगा भी नहीं। सब गए थे, सम ऑफ यू सफर, सम ऑफ यू लॉस्ट क्लोज वंस, इसके इंप्लीकेशंस काफी हुए हैं। तो ये तो झलक है, आई एम सॉरी, क्या आने वाला है इसका पता है क्या? क्या क्या हो सकता है? ये सोचा था क्या कभी कोविड आएगा? दो साल पहले जरा दूर दूर तक कहीं आइडिया था कि लाइफ ऐसे बदल जाएगी, और जब आया है तो दिखा दिया है कि कुछ भी हो सकता है। तैयार हो जाओ, हेल्थ को बनाओ। हमारे देश ने अच्छे से कोप किया है इसके प्रॉब्लम्स के बावजूद। अब आगे तो सफर बहुत सुंदर रहेगा, बट हमें वो बनाना पड़ेगा, फ्यूचर बनाना पड़ेगा। आप बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। सो वी हैव साइंड दिस कॉन्ट्रैक्ट एंड वी आर डूइंग दिस। अब एक काम कीजिए, एक्सपेरिमेंट करवाता हूं। आई नो सम ऑफ यू मैं नहीं यार ये नहीं करना, करो प्लीज करो, ओके? अवेयरनेस दो मिनट के लिए, मुद्दे आएंगे, डोंट वरी। अरे सर बताओ ना बात कैसे करनी है, सर बताओ ना एंग्री पेशेंट से कैसे डील करना है, वो करते हैं यार, डोंट वरी। उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, हमारा माइंड को थोड़ा आज अभी यू नो कहां कहां से आए हो, शायद से लंच पे आए हो, कहीं वार्ड में से आए हो, कई लेक्चर से खत्म करके आए हो, थके हो, माइंड अभी यहाँ वहां घूम रहा है, आधी बातें मेरी सुन रहे हो। एक 100 थिंग्स ऑनेस्टली, अगर आप वन ऑफ यू आर, योर माइंड्स आर नॉट 100% हियर, कोई कुछ और सोच रहा है, क्योंकि कोविड का कुछ कह दिया तो उसके बारे में माइंड किसी और जगह चला गया है, कोई घर शाम को मूवी है, पता नहीं मूवी चालू ही नहीं है, बट तो खाना जाने का सोच रहा है। इन दिमागों को पहले इधर ले आते हैं, केतकी हॉल में ले आते हैं, उनको शांत कर देते और फिर उसके ऊपर बात करते, बिकॉज अदरवाइज नहीं होगा। तो ऐसा करो, आंखें बंद करो, करो, सोना नहीं सो गए तो भी ठीक ही है, आंखें बंद करो, प्लीज प्लीज डू दैट, प्लीज डू दैट, जस्ट डू इट, जस्ट डू इट। आई टेल यू ऑनेस्टली, ब्यूटिफुल थिंग्स आर मिसिंग फ्रॉम आवर लाइफ। तो करो स्टूडेंट्स, क्लोज योर आईज, ओके, डोंट ओपन देम टिल आई टेल यू नाउ, क्लोज योर आईज। Take your awareness to your mind और अपने mind की तरफ देखकर सोचिए क्या हो रहा है। What is it making you think? या तो past, या तो future. Just bring it back. Let you do what you do, what you have to do. Bring the mind back to the present moment. ना करो प्लीज। और जैसे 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 माइंड सेटल होगा उसको वापस लेके आना, डोंट वरी, वो वापस भागना चाहेगा, वापस लेके आओ। नाउ टेक योर अवेयरनेस, don't change your breath, just think of your breath, think of the chest expanding and exhaling, just keep your focus on the breath, few seconds. I'll take you to the journey of the inner body now, okay? Keep your awareness. If your mind is wandering, bring it back. We are going ourselves to the single cell stage. As a single cell. It was not the name that you have today.
you started that journey to sell, four cells, eight cells. No physical appearance, no mind, mostly, no emotions, just pure nature. That's the purity with which each life begins. No contamination, pure nature. And then you became a six-week pregnancy. And everybody is looking for the heartbeat, and everybody is looking for the heartbeat, and it has come. Heartbeat has come. That heart has still not stopped since then. You waited. You waited. And you grow. Multiplying rapidly. You are very patient. 4 months. No, you can use them. You started kicking. Those hands and legs have not stopped since then. They are just doing what they have to do continuously. But patience was needed. You had to grow. There was no shortcut. So you continued. You grew further. Imagine that atmosphere. Calm, quiet, no stress, just pure human being. And then you came to the real world. Now you knew there's something more than what you've seen so far. Now what do you see? Oh, there's a life here. You start looking around. You start hearing, taste, touch, relations. Oh, everything is new. Oh, there's different here from that inside life. I've got a different life here. So you learn. Then you start seeing what is happening and learning. Data starts getting into you. You've acquired data. Visual data, audio data, tactile data, olfactory data. Taste. You know what is right, what is not, what is good, what is not. And you grew further with all that data. You did your education, and that data has brought you here today, taught you that you are not just about a human life. You are about money, comforts, luxury. Oh, I want more. The way I grew, I now want to grow, but grow in the outer direction. I want a lot of money. I want houses. I want cars. I want comforts. I want fame. And when you get there, oh, I thought this was enough, but maybe a little more. And that never finishes, and comes the day of the death. Imagine, just imagine. Was it about the name, fame, money? Qualifications, my skills, or my ego? Was it all about that? All about to become a zero. All those properties, names will be taken away. All the bank balance names, bank names will be taken away. All that will be left is a life that was acquired by you at some stage. The physical form will go. Mind will become a zero. Emotions will become a zero. All that you thought was bothering you will come down to a very big zero. And that day you would realize, my God, I have so much more to do. I could have done so much. I wish I realized this was not the game. It was a trap.
a trap of EMIs, a trap of the outer world. I got trapped there. I couldn't come out of the trap. I went deeper and deeper and deeper, not realizing that was not the game. It was too late. On the other hand, if you are one who has done everything absolutely wonderfully well and lived a full life, a proper nice life, and not got into the trap, and you will say, I'm quite happy to die. Let it come. Because there's nothing more I could have done. Full potential that I had abused. Not one more thing left to do. This is one of the most beautiful days of my life. Imagine being in that position. So what will you have to do when you rise gently? What will you have to do to see that? If death comes now, no problem. What I could do, if something happens after die, okay, but jahan tak mila wahan tak to kiya. But agar nahi aaya aur jitna to aur 100 ke 200 ke 400 saal usi 50 60 70 saal mein aap 1000 saal jiyoge aisa anand milega. Ye profession hai aapka, iska khara anand sach mein batau. Ek patient ghar jane se 2 4 saal baad aake apne aap ko badhai dene se kya jo anand aap 50 saal jiyoge. ट्यूनिंग अब मैं अगेन कह रहा हूं, अरे नहीं करना है तो चॉइस है, कोई नहीं करो तो बहुत सुंदर जीवन जियोगे और उसका फायदा बहुत अच्छा मिलेगा अपने को, अपने समाज को, ह्यूमैनिटी को. हम यहां आज खड़े हैं तो जलगांव महाराष्ट्र इंडिया नहीं, एज अ प्रोफेशन हम तो, हमारे कोई सरहद ही नहीं है, हम तो ह्यूमैनिटी की बात कर सकते हैं. आप बोलेंगे सर ये कैसे होगा, मैं बताता हूँ कैसे, बताता हूँ अगले 2-3 साल घंटों में, यही मेरा काम है. ओके, जो प्रवास भी किया हमने, जो जर्नी किया, फ्रॉम अ सिंगल सेल टू अ ट्रिलियन, अ लाइफ विदाउट इमोशंस एंड थॉट्स एंड एप्लीकेशंस टू अ लाइफ ऑफ कंप्लीट एप्लीकेशंस एंड स्ट्रेस एंड टेंशंस एंड ऑल द इलनेसेस. ये लाइफ का जो सफर किया, मैं सब हमारा क्या था, अकेले का क्या था, अगर समाज का क्या लेना देना, वहा क्या लेना. अरे सोचो 2 मिनट के लिए, क्या हुआ, थैंक यू. तो सोचो 2 मिनट के लिए, बचपन से जब शुरू हुआ यह सफर, तब तो आप इतने होशियार नहीं थे, किसी ने सिखाया, स्कूल के लिए जाने के लिए किसी ने बाइक बनाई, किसी ने कपड़े सिलाए, वो खरीद तो लिया आपने लेकिन किसी ने बनाया ना. स्कूल जाने के लिए रिक्शा थी, पेट्रोल पंप चला रहा था कोई बंदा बेचारा. अरे यहाँ तक की जर्नी में हर बंदे का सोचोगे तो रियलाइज करोगे हर समाज का क्या देना बनता है, क्या देना बनता है. सोचो, सच में बोलो, मेरी डिग्री मैंने कमाई है. अरे डिग्री कमाने के लिए पेपर किसने बनाया, पेन किसने बनाया, ये आज हम यहाँ बैठ खड़े हो कि आवाज़ का माइक्रोफोन किसने बनाया, इसकी मुझे अंदाजा भी है इसका नाम कौन है, ये बंदा इंटरनेट से ये लाइव जा रहा है यूट्यूब पे, इंटरनेट किसने बनाया, कंप्यूटर किसने बनाया, 4G किसने लाया. अरे एक का नाम मालूम है, हम तो ऐसे यूज़ कर लेते जैसे कि बस हमारी जायदाद है, हमारा तो हक बनता है इस पर. हमने पैसा दिया ना, 200 रुपये भरा है महीने का. सच में बोलो, 200 रुपये से उस बंदे का मेहनत का कीमत हुआ क्या, जो भी किया, जिसको आज अगर आप लग्जरी कहते हो, आज अगर मेरा चश्मा है जिसके मुझे दिखता है, तो हर एक का कितना देना बनता है यार, कितना देना बनता है. कल मैं इधर जलगांव स्टेशन से, हम लोग 3-4 लोग हम लोग आए स्टेशन से उतरे, और मैं हम लोग ब्रिज में से चल रहे थे, पता नहीं था होटल इस तरफ है उस तरफ है, तो ऐसे ही चल रहे थे ब्रिज से. मेरी नज़र पड़ी स्टेयरकेस के ऊपर, एक बूढ़ी सी औरत थी, 65-70 की होगी, 4-5 बैग्स थी और हाथ में काठी भी थी, डिसेंट सी लेडी, और तकलीफ दिखी मुझे. उतने में बगल से 3-4 लड़के हट्टे खट्टे चले भी गए, और वो लड़की औरत ने उम्मीद से देखा उनकी तरफ,
कोई आएगा क्या मदद करने के लिए? पूरा जीना उतरना था स्टेशन तक, वो चले गए उसके बगल से और मेरी नज़र पड़ी और मैंने इनको बोला हमारे साथियों को, यार क्या है वो औरत को शायद से मदद लगेगी क्या? तो बोले हाँ सर लगता है। तो मैं गया नीचे, मैंने उसे हाथ से बैग उठा लिए तो उसके चेहरे पे जो भाव आए, उसने जो मेरी तरफ देखा और कहा कि कहाँ से आए? तो उससे मैडम आज ही अभी आया हूँ, बम्बई से आया हूँ, नया हूँ जलगांव के लिए। तो उसकी आंखों में जो प्रशंसा थी उसने क्या दिया मेरे को? कुछ नहीं दिया, बट कुछ सिखा के गई कि जिंदगी में अगर आप ऐसा किसी का सोचो और किसी को थोड़ी मदद करो तो बहुत बहुत ऐसा कुछ पाओगे जिसका कोई मोल नहीं यार, कोई मोल नहीं है। बुरा क्या लगा पता है? मुझे 2 सेकंड लगे सोचने के लिए, मैं 2 सेकंड रुका उसको देखने के। 2 सेकंड क्यों लगे? क्यों नहीं तुरंत मैं पहले गया उसके पास, उसको नीचे उतार के दिया। मैंने वहाँ कहाँ जाना है? बोली अभी मैं यहाँ से चली जाऊँगी, थोड़ा एसी का डब्बा आगे होगा वहाँ तक मेरे बैग में ले जाऊँगी, उतना कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये लोग भी हमारे खड़े थे, रात को लेट भी हुआ था तो हम लोग निकल आए। बट इस तरह की छोटी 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 चीज़ यार, तो मैं अभी स्टेशन का बता रहा, आप तो लोगों की जिंदगियों के ब्लड प्रेशर उतार दोगे, नॉर्मल कर दोगे, कैंसर का ठीक कर दोगे, कितनी कुछ बीमारियों को आप इलाज करोगे, इसकी क्या दुआएं मिलेगी? आप बोले अरे भैया दुआ इस ज़माने में किसकी दुआ लेनी है, क्या फ़ायदा होता है? कुछ फ़ायदा नहीं होता, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। द होल एग्जिस्टेंस इज़ अ वाइब्रेशन। आई नो अभी थोड़ी मैं फिलोसॉफिकल बातें स्पिरिचुअल बातें करूँगा तो थोड़ा और शायद से आप पक जाओगे, सॉरी मैं कोशिश तो ज़रूर करूँगा लेकिन मेरी बात रखने का, मानना नहीं मानना वो आपकी बात होगी। वाइब्रेशंस, द होल थिंग इज़ अ वाइब्रेशन। और अगर अच्छे वाइब्रेशंस, देखो आप म्यूज़िक सुनते हो, मैं आई नो आई एम कमिंग टू द पॉइंट, कम्युनिकेशन पर ही आ रहा हूँ, पहले थोड़ा दिमाग खोल देता हूँ ना सुनने के लिए, डोंट वरी बहुत सुंदर कम्युनिकेशन करेंगे। म्यूज़िक सुनते हैं, मूड ख़राब है, एकदम टेंशन है, डिप्रेशन जैसा लग रहा है, डिप्रेशन तो आजकल पता है आप लोगों को, कोविड को लेके क्या हुआ है सबका, तो म्यूज़िक सुनते सडनली वो वातावरण क्यों हल्का हो जाता है, एकदम क्यों हाथ पैर अच्छे लगने लगते हैं, दिल एकदम ठंडा हो जाता है, मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं, टेंशन निकल जाता है, क्यों होता है? अच्छी म्यूज़िक जो भी हो, आप किसी को रॉक म्यूज़िक से अच्छा लगे, किसी को सितार से अच्छा लगे, वो अपना पर्सनल चॉइस है, बट क्यों होता है? वाइब्रेशंस मैच होते हैं, ब्रेन के वाइब्रेशंस और वो म्यूज़िक के वाइब्रेशंस मैच होने से सडनली ब्रेन स्टार्ट्स फीलिंग लाइट एंड एन्जॉयज़ द फीलिंग एंड सडनली दैट स्ट्रेस लोड कम हो जाता है। लेट्स मूव ऑन, स्टेजेस ऑफ लाइफ, एंट्री लिया है, एब्जॉर्प्शन किया है, कंसोलिडेशन करने जा रहे हो, डोनेशन शायद से सोचेंगे, मर तो जाना ही है। आई एम सॉरी, हर चीज याद दिलाने से अच्छा नहीं लगता, बट जब ये चीज हर रोज सुबह उठ के याद करोगे, यार जीवन मिला है, और एक दिन मिला है, चलो यार लेट्स एंजॉय लाइफ। अब एंजॉयमेंट में पार्टी करना है या पैसा उड़ाना है या दारू पीना है, वो तो चॉइस है हर एक, उसमें क्या बोलना है यार, बट ऐसा करके जो एंजॉयमेंट लेना है तो वो ले लो, मुझे नहीं मालूम। बट जिसको सच में एंजॉयमेंट लेना है उसको पता है इस दिन का, हर दिन का मोल क्या है, और एक दिन मिला, 24 घंटे मिले हैं। कल रात में बहुत से लोग उठे नहीं हैं, कल रात में बहुत से लोग उठे नहीं हैं, कोविड में कितने जो गए उनको मालूम नहीं था वो जाने वाले हैं, आई एम सो सॉरी। बहुत यंग लोग गए, बहुत होशियार कामयाब पैसे वाले ताकतवर भी लोग गए हैं कोविड में, और ये दिखा रहा है हमको कि हर दिन का मोल क्या है। वही आप और हमारे जैसे ही थे ना, शायद से मैं भी नहीं रहता आज, एब्सोल्युटली हो सकता था। तो हम अगर हैं तो हर दिन का मोल करने को होना है, एग्जिट फिक्स्ड है, बहुत लंबा नहीं है। ऐसा नहीं सोचो पीजी के बाद देखेंगे यार, फिर सोचेंगे, फिर लंदन जाएंगे, यूके यूएस जाएंगे और क्या क्या करेंगे फिर उसके बाद, तो और भी बहुत लाइफ है। नहीं है लाइफ ज़्यादा, मेरा तो एक्चुअली फोटो दीवार पे लगना चाहिए, बिकॉज मेरा एक एक्सीडेंट हो चुका है लंदन में, हेड ऑन क्रैश, कार क्रैश, 160 किलोमीटर्स पर आवर हेड ऑन, हेड इंजरी, एंकल फ्रैक्चर, रिप फ्रैक्चर, सब चीज, एंड इट वाज फिनिश्ड, आई मीन आई वाज अ मिरेकल टू बी सर्वाइविंग। तो ऐसा कभी भी होता है, बट ऐसा नहीं कह रहे कि उसके लिए डरना है, बट उसका एक एहसास चाहिए कि हमें जीते समय हर समय को इम्पोर्टेंस देना है। तभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको अवेयरनेस कराया, ब्रीदिंग के बारे में सोचने को लगाया। कितने लोगों ने सुबह से ऐसा सोचा होगा कि यार ब्रेथ की तरफ थोड़ा ध्यान दे यार, कितने लोगों ने सुबह से सोचा है कि ब्रेथ को मैंने थोड़ा सा आज सुबह से याद किया है,
आप तो ऐसा उसको टेकन फॉर ग्रांटेड है, जिसको देना है वो दिया है, आप उसकी प्रॉब्लम है, वो मेरा थोड़ी प्रॉब्लम है, नहीं है, प्रॉब्लम हमारा ही है। वो ब्रेथ अगर सही से करोगे तो माइंड हल्का हो जाएगा, ब्रेथ सही से। अभी मैं डॉक्टरों को क्या पढ़ाऊँ ये सर, अगर जनरल पब्लिक को पढ़ाना हो तो अलग बात है, यू गाइज यू शुड बी टीचिंग। तो मैंने कहा ना आर्मी बनानी है, मुझे आप लोगों को तैयार करना है, अगर आप लोग जुड़ जाएंगे तो हम ये सब गांव-गांव में जाके सबको सिखा देंगे, कितने प्रॉब्लम्स कम हो जाएंगे, ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स कम हो जाएंगे, ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा, साइकाट्रिक प्रॉब्लम्स कम हो जाएंगे, मेडिकल डिसऑर्डर्स कम हो जाएंगे, इस देश के 70% प्रॉब्लम ऐसे ही हम हल कर देंगे। इन लोगों को मैं बता रहा था हर एक के टूथब्रश कितने हैं आपके, आई एम सो सॉरी आई एम कमिंग टू वेरी बेसिक्स ना, टूथब्रश कितने हैं, वो टूथब्रश का सही इस्तेमाल स्कूल के बच्चों को अगर सिखा दोगे तो कितनी डेंटल प्रॉब्लम्स कम होगी, कितनी डेंटल प्रॉब्लम्स कम होने से कितना उसका खर्चा वेस्टेज कम हो जाएगा, और वो पैसा कितना और कामों में आएगा। इस देश के पास वैसा पैसा है क्या टू जस्ट गेट ड्रेन डाउन द ड्रेन फॉर नथिंग? 100 रुपये का टूथब्रश बहुत बहुत खर्चे बचाएगा, देश का बजट बचाएगा। ये अवेयरनेस हमें गांव-गांव में करना पड़ेगा, और इसके लिए आपको बहुत हमको आके आनंद लेने का तैयारी चाहिए, बस फिर हम करेंगे जो करना है वो करेंगे। आप जलगांव से हैं, कोई अहमदनगर से आएगा, कोई धुड़े, अरे हम गए पूरे पूरे महाराष्ट्र में, मैं कभी घुमा नहीं था ऐसे, गांव-गांव गए, मज़ा आ गया, नेवर हैड आई सीन महाराष्ट्र लाइक दिस, बट बहुत मज़ा आया। अभी लंदन में रह के आया था तो ये सब थोड़ा कभी कभार लगता था कि कहाँ जाएंगे कहाँ रहेंगे, आदत हो गई, मज़ा आने लग गया हर चीज़ में, अंबाजोगाई में कोई होटल में ये नहीं था वो नहीं था, चलो कोई बात नहीं यार मज़ा आया। इसका आनंद लेने को आपको आना चाहिए, मैं आपको वो रास्ता दिखा दूंगा अगर आप मेंटली रेडी है। तो ये तो हमारा जीवन है ऐसा, इसको हम बदल नहीं सकते, ये तो ऐसा ही होने वाला है। अब बस 20 मिनट इन्वेस्ट किए हैं अगले 2 घंटे के प्रयास के लिए, बिकॉज अगर उसको मैं सिर्फ कहूँ ऐसा बैठो ऐसा बात करो, पेशेंट के बारे में सोचो, एम्पथी दिखाओ, उसका क्या मतलब निकलता है? और एम्पथी दिखाओ तो क्या मैं क्या बुरा डॉक्टर हूँ क्या? एम्पथी के बगैर थोड़ी ना काम करता हूँ मैं। आपके पास शीट्स हैं ओके, आपके पास मैंने वर्कशीट्स दिए हैं, लिखो राइट, जिसको नहीं लिखना है मत लिखो, कोई प्रॉब्लम नहीं। देखो आज मैं जो भी कह रहा हूँ ना, मैं कोई यहाँ पे अभी सर की तरह मैं पावरफुल तो यहाँ नहीं हूँ कि आपको मैं डांटूँ या कुछ बोलूँ, न कि पास फेल है, अरे नहीं लिखो क्या प्रॉब्लम है, मुझे नहीं यार ये सब कुछ नहीं इंटरेस्ट ही नहीं, दैट्स फाइन, अपनी लाइफ है, कीमत तो चुकाओगे ज़रूर चुकाओगे, बट ज़बरदस्ती कोई नहीं है। वॉट इज़ माइंडफुलनेस, वॉट इज़ इमोशनल इंटेलिजेंस, वट इज हेल्थ, सोचो 2 मिनट, मैं तो दे दूंगा सब डेफिनेशन दे दूंगा, हर चीज को मैं गहराई से समझाऊंगा, मुझे पता नहीं इसमें से कितनी चीजें आपके बुक्स में हैं, मुझे नहीं पता। बाय द वे बुक्स के याद आया, हमने बुक भी लिखा हम इस अभियान को लेके, कालिदास चव्हाण सर रजिस्ट्रार ऑफ महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी एंड माई सेल्फ एंड डॉक्टर सुनील थित में मिलकर हमने किताब लिखी है इन एस्पेक्ट्स के ऊपर, ABCDE, जो बियॉन्ड मेडिसिन है, वो हमारे किताबों में नहीं, हमारे ट्रेनिंग में नहीं है, अभी आई नो सिलेबस में आया है, मार्क्स है, यू पीपल हैव गॉट सम एग्जाम्स ऑन दैट आई नो, बट स्टिल दैट्स लॉट मोर देन दैट। तो ये थोड़ा थोड़ा 2 मिनट ले लो, लिखो जो भी मन में आए, माइंडफुलनेस, इमोशनल इंटेलिजेंस, व्हाट इज हेल्थ, एंड थोड़ा इन्वॉल्व हो जाओ तो अच्छा लगेगा, नहीं तो वेस्ट हो जाएगा आपका अपॉर्चुनिटी, मेरा कुछ नहीं जाएगा। सर ने हमें बुला के इनवाइट करके, हमने यहाँ आने से हम मिलके आपके एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट किए हैं, इतना हमने अपना काम किया, अभी आपको अपना काम करना है। माइंडफुलनेस, इमोशनल इंटेलिजेंस, और जब मैं ये डेफिनेशन आपको बताऊंगा तो अपने आप को कंपेयर कर लेना, मेरे मन की डेफिनेशन क्या थी और एक्चुअल डेफिनेशन क्या है, क्यों समझना ये जरूरी है। एक माइक्रोफोन देना होगा, एक माइक्रोफोन रोटेट करो, एक मिनट तैयार रहो बस, डोंट टेक टू मच टाइम, हमारे टाइम की एक लिमिट है। रुको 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 साहब, मैं वैसे कोई नहीं बोलेगा, जबरदस्ती से बुलवाना पड़ेगा।
Okay? Some of the most intelligent people are in this country are sitting in front of me, and I'm sure our medical teams have proven themselves to be where they are. ऐसे नहीं आए यहाँ पे तो एक पीछे से किसी ने volunteer किया उसके लिए round of applause दे दें. अरे ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा गलत होगा ना, दो लोग हंसेंगे. अरे बेटा कोशिश तो करने का आनंद लेना, क्या प्रॉब्लम है, बोलो. आपको पहले नाम बताओ एंड देन यू टेल मी आप कौन से MBBS में हो या जो भी, थोड़ा बैकग्राउंड भी देना एंड देन टेल मी व्हाट इज योर व्यू अबाउट माइंडफुलनेस. सर माय नेम इज जुनेद मनियार, आई एम फ्रॉम अकोला एंड आई एम फर्स्ट ईयर MBBS स्टडिंग इन UPMC. माइंडफुलनेस अकॉर्डिंग टू मी इज द एबिलिटी टू बी अवेयर एंड हैविंग द पावर ऑफ रीजनिंग, वेदर पावर ऑफ रीजनिंग means something is there but thinking about it, whether it there is some background behind it, means having power to think about some concept, means it is not just there must be some reason behind you. Are very much close. Ek point hai, means that ye sahi hai ke aware to ये सही है. अब ये मायने रखता है हमारे काम के लिए, ये कोई मैं स्पिरिचुअल टीचिंग नहीं कर रहा आपको. दिस इज व्हाट यू हैव टू डू डेली कि व्हेन यू टॉक टू द पेशेंट, ये इसको माइंडफुलनेस कहते हैं. और हमारे 10 कचरे वाले विचारों को लेके वो माइंड नहीं काम कर रहा जैसा उसको ऑन द स्पॉट काम करना है, ये बात हो रही है. सो एनीबडी एल्स, वन पॉइंट यू वांट टू मेक, एनीबडी एल्स से वन थिंग अबाउट माइंडफुलनेस. एक तो था कि अवेयरनेस शब्द आया, मैंने थोड़ी देर पहले जो आपको एक एक्सरसाइज कराई जो शायद से किसी को अच्छी भी ना लगी हो, आई एम सॉरी अबाउट दैट. क्या पर्पस था उसका, बोलो जोर से, इधर दे दो माइक्रोफोन, आई थिंक शी इज सेइंग समथिंग. अरे हाय, बोलो ना प्लीज. सॉरी आई डिडंट सी यू आर रेजिंग योर हैंड. सो दैट माय नेम इज संगीत जोशी फ्रॉम फर्स्ट ईयर MBBS. द मेन that exercise was to keep our mind calm, so that first of all we should control our mind and then we can control anything else. Great. So wo kaise control hua, wo jo kiya usse kaise control hua? Thoughts, dimag overthink kar raha tha to wo kam ho gaya. Dimag ho gaya kya, sach mein pehle batao, ho gaya kya? Kaafi had se, kaafi 80% 20% ki baat nahi ho rahi hai. 1% hua kya? Haan. बराबर. क्यों हुआ, वो पॉइंट पे आ रहा हूं मैं, क्यों हुआ? बिकॉज यू वर इन द प्रेजेंट मोमेंट. व्हेन यू आर रियलाइजिंग दैट यू आर नॉट प्रेजेंट, यू आर प्रेजेंट. ओके, when you are realizing that you are not present, you are present. मतलब जिस moment में realize होता है यार mind भटक रहा है, that means you are present now. You bringing it back. वापस वही करेगा वो. तो ये exercise कितना जरूरी है पता है, मैं capacity की बात कर रहा था ना, capacity building के लिए इस mind को थोड़ा शांत करना दिन में आधा घंटा, 20 minutes, 10 minutes, I know busy हो आप लोग, अरे 10 minutes mind को शांत करने के लिए, किसी और के लिए नहीं, हम अपने लिए बात हो रही है. और देखो उसका मजा, देखो क्या आएगा. डू इट, जस्ट डू व्हाटएवर आई एम टेलिंग यू ना. अब आई नो ये सब बोलेंगे सर कैसे सीखेंगे, वो भी सिखाऊंगा, ऑनलाइन भी करेंगे हम लोग. अब साहेब जो पीछे बैठे हैं उनकी मदद से हम लोग हर रोज सुबह दोपहर में भी शाम को भी 6:30 से 7:30 हर रोज ट्रेनिंग देंगे ऑनलाइन फ्री दुनिया भर को. अब जिसको करना है करो, नहीं करना है दैट्स ओके. अब और क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन दरवाजे में घर पे मोबाइल पे लाके रखा दिया आपके हाथ में, अब पैसा भी नहीं लेंगे. अब और क्या वजह बची, समय ही नहीं सर, टाइम इज योर एनिमी. इस स्टेटमेंट को कोई एक्सप्लेन कर पाएगा, टाइम इज योर एनिमी, टाइम इज योर एनिमी.
Sunan Shahid say, why is time your enemy? Anybody explain? Time is enemy. जब हम पास्ट में दिमाग खो देते हैं, फ्यूचर में खो देते हैं, मतलब क्या कर रहे हैं? टाइम है ना, वो टाइम, यू कीप गोइंग बैक टू द पास्ट और द फ्यूचर. अरे मेरा कल ये हुआ, परसों वो हुआ, वो पेशेंट का वो हुआ, अरे कल मेरे को एग्जाम है, परसों मेरे को यहाँ करना है, वो इसका बैंक में जाने का है, व्हाटएवर. दिमाग जो कर रहा है ना बार बार, ये टाइम के साथ खेल हो रहा है. और अगर टाइम नहीं आ जाए और अब की प्रेजेंट मोमेंट में दिमाग को फिक्स करो, देन यू आर लिविंग लाइफ. अब मानो ना मानो, द मोमेंट यू ड्रिफ्टिंग, ये देखो ह्यूमैनिटी ने इवोल्यूशन करके मिलियंस ऑफ ईयर्स में ये पाया है, ब्रेन तेजी से, वो कुत्ता नहीं सोचता, वो एंट नहीं सोचती कल बैंक में क्या करना है. वो कुत्ता नहीं सोचता, यार वो कल मेरे ऊपर इतना भोका था, इसने मेरे को पत्थर मारा था, अब इसको देखता हूं मैं आज. वो लाइफ जीता है प्रेजेंट मोमेंट में. मारा पत्थर, पैर दुख रहा है, बट ठीक है मैं आज जी रहा हूं. सोचो दो मिनट के लिए, क्या हम ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्या कुत्ते से या एंट से? नहीं है. प्लीज आई एम सॉरी, हाँ मतलब मैं आपकी भावनाओं को अगर ठेच लगा रहा हूं तो सॉरी, मुझे माफ कर देना. बट मैं देखता हूं कि कोई कोई लाइफ हमसे कम या ज्यादा नहीं है, एब्सोल्युटली इक्वल है. तो हम लोगों ने जो पाया है, शायद से नेचर ने हमको चुना है हमको, कि ऐसी तेजी का याददाश्त दिया है कि 20 साल पहले की चीज याद आती है, 30 साल बाद में क्या होगा, ये मोबाइल कैसे, मतलब हमारी माँ गुजर गई 2 साल पहले, लेकिन मुझे तुझे आते मोबाइल मधे तू कसा बकतो, उनको समझ में नहीं आता था क्या मैजिक है ये. आप भी जब 50 साल बाद आओगे ना, 100 साल बाद आओगे ना, सोचो क्या होने वाला है, बहुत अलग होगा. अगर हम गए होंगे इस दुनिया से और आएंगे तो बोले क्या यही है क्या वो दुनिया जो हम जीते थे पहले, बहुत अजीब होने वाला है सब. डॉक्टर की शायद जरूरत भी नहीं पड़ेगी. सोचो तुम्हारा जॉब क्या होने वाला है फ्यूचर में. आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आया है, आ नहीं रहा है, आया है, हेल्थ में बहुत बड़े लेवल पे आएगा. आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आने के बाद तुम्हारा क्या होने वाला है, हमारा रोल क्या है? घर बैठ के वो लोग सब अपने पैरामीटर्स देख लेंगे, BUN ये वो सब आएगा घर पे, उन्हीं को रिपोर्ट, उधर ही से उसका एक डायग्नोसिस भी चला आएगा. सोचो सोचो क्या होने वाला है. हमारी माँ को जैसे एक मोबाइल और इंटरनेट का हैरानी थी, तुम लोगों को भी बहुत हैरानी होने वाली है जो चीज आने वाली है 20 सालों में, बहुत अलग होने वाला है. अच्छा गलत नहीं बोल रहा हूं, सही गलत की बात नहीं करो, चाहो ना चाहो आने वाला है, बहुत कुछ आने वाला है, बहुत बदल जाएगा. अब उस दिन के लिए तैयार हो जाओ यार. उसमें हमको क्या चाहिए? 20 years later, what do you want? You want good human beings with a good brains, mindfulness to be able to handle themselves. ये capacity वाले लोगों की जरूरत पड़ने वाली है 20 साल बाद, because machines तो सब कर लेंगे, artificial intelligence will take over, गाड़ियां भी अपने आप से चलेगी, बहुत बदल जाएगा. आप just 2 मिनट के लिए इमेजिन करो, और अगर 100 साल पहले भी जाके देखो, आज हम इतना हैरान सच में हो सकते हैं कि अब 100 साल पहले क्या था. ओके, सो माइंडफुलनेस की बात हो रही थी, प्रेजेंट मोमेंट में जीने की बात हो रही थी. इसके लिए अगर आप कुछ नहीं कर रहे हो तो मैं आपको बस चेतावनी दे रहा हूं कि कीमत चुकानी पड़ेगी. आपके प्रोफेशन के लिए वो इतना आसान नहीं है कि आप इतना लोड झेल पाओगे. हमारे शरीर में नेचर ने वो कैपेसिटी दी नहीं है, नहीं दी है. मैं आज अगर यहाँ आ रहा हूँ, कल हम लोग ट्रेन से आए हैं, एक दो दिन यहाँ से करके जा रहा हूँ, तो इसका तकलीफ नहीं होता. सर थोड़ी देर पहले बता रहे थे पैसा के हमने कुछ नहीं उम्मीद रखी, आनंद ही आनंद है, कोई परेशानी ही नहीं है. नींद नहीं हो गई तो भी चलेगा, मज़ा आ गया, जलगांव देखा, 4 लोगों से बात की. कल की वो लेडी की बात कर रहा था, अरे क्या अनुभव, मेरे लिए रखा था शायद से भगवान ने एक सीन बना के रखा था, तू जाके देख उधर ये क्या करता है. अब इसके मैं पास हो गया कि फेल हो गया वो मेरे को तय करना है. आप सोचो यार, हर चीज़ का कोई मतलब है, छोटी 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 चीज़ का मतलब है, उसको आप ऐसे जियो तो लाइफ का मज़ा बहुत है. सो माइंडफुलनेस इज द बेसिक ह्यूमन एबिलिटी टू बी फुल्ली प्रेजेंट इन द मोमेंट, इन द मोमेंट, अवेयर ऑफ व्हाट वी आर डूइंग, वेयर वी आर, एंड नॉट गेट ओवरवेल्म्ड बाय वो एंग्री पेशेंट सामने है. कितना भी एंग्री होने दो, आपका अंदर से इतना शांत है, कितना भी एंग्री होने, यू आर रॉक सॉलिड. वो थोड़ी देर में देखेगा भाई ऐसे तो उसको कुछ हो ही नहीं रहा है, ये डॉक्टर रिएक्ट ही नहीं कर रहा है, एक हाथ उल्टा चीज बोल दे, देखता हूं मैं इसका भी. आप कुछ नहीं कर रहे हो, शांत है, थोड़ी देर में एंगर भी जाता ही जाता है. बड़ा आप उस आग में तेल मत डालना, वही मत करना,
कम्युनिकेशन का इतना ही एक सिंपल सा मैसेज है कि हमें अपने आप को अंदर से रॉक सॉलिड रखना है। वो इतना आसान नहीं है जितना सोचोगे। इमेजिन करो, अब अगर मैं आप में से किसी एक को इधर बुला लूँ, ऐसी इंसल्ट करो तो कुछ भी बोलूँ तो आप तो ऐसे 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 हो जाएंगे, क्या बोल रहे सबके सामने मेरा सब ये कर दिया। घर जाके बोलेंगे वो डॉक्टर ने आज मेरे को स्टेज पे बुला के सबके सामने ऐसा कर दिया। आप मैंने अगर कुछ भी बोल दिया और एकदम ऐसे रॉक सॉलिड रहे। एक एग्जाम्पल देता हूँ, मैं परसों एक दिन फेस्टिवल के दिन ऐसी पुणे गया था और पुणे में पहुँचते पहुँचते एक ट्रक, हमें टैक्सी में बैठा था और एक ट्रक ओवरटेक करने के लिए आ रहा था हमारी टैक्सी के ऊपर और टैक्सी वाले ने हॉर्न बजा दिया जोर जोर से। तो उसको रियलाइज हो गया पीछे टैक्सी है, दो ट्रक एक सामने थे, तो वापस से वो जाने गया तो उसने वो ट्रक वाले को ठोक दिया, आगे वाले ट्रक को ठोक दिया, हमारी टैक्सी बाजू से जस्ट निकल गई। अब वो टैक्सी ड्राइवर मेरा एकदम ऐसा हो गया, अरे क्या हो गया, देखो मैं कितना हॉर्न मार रहा था, कितना गलत है, वो ऐसी आ रहा था। और मेरे चेहरे पे कोई फर्क नहीं पड़ा, मैं एक वर्ड भी नहीं बोला। एंड ही मस्ट हैव वंडर्ड, यार ये बंदे को कुछ फर्क ही नहीं पड़ता है। अब सोचो नहीं तो क्या होता, अरे यार क्या हो, सच में थोड़ी देर के लिए आप ऐसे ऐसे मुड़ के देखते, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता, हार्ट रेट बढ़ जाता, पसीना पसीना आ जाता, ऐसी केमिकल फैक्ट्री जल उठती अंदर से, केमिकल्स, वी आर ऑल केमिकल्स। वो केमिकल्स को कैसे कंट्रोल करना है, इमेजिन करो केमिकल्स अपने कंट्रोल में है, चाहे अंदर की सिचुएशन कुछ भी बाहर से हो जाए, अंदर से केमिकल्स आर अनडिस्टर्ब्ड। ये हो सकता है क्या? एब्सोल्युटली हो सकता है। तो ये है इमोशनल इंटेलिजेंस इज रेफरिंग टू द एबिलिटी टू आइडेंटिफाई एंड मैनेज वंस ओन इमोशंस एज वेल द इमोशंस ऑफ अदर्स टू गेट अ डिजायर्ड आउटकम। अगर पेशेंट गुस्से में है, पेशेंट डिप्रेशन में है, तो आपको लग रहा है कि उनका इमोशंस क्या हो रहा है, मेरे इमोशंस कैसे हो रहे हैं, अब मुझे नहीं लग रहा है, मेरे को मज़ा नहीं आ रहा है डिस्कशन में। बट आपको चाहिए क्या, आपको पेशेंट को मदद करनी है, वो पेशेंट को उसमें से बाहर लाना है। तो इन इमोशंस का असेसमेंट करके यू हैव टू रियलाइज व्हाट यू हैव टू डू एंड देन कम्युनिकेशन आसान हो गया। मोमेंट आपने अपने आप को प्रेजेंट मोमेंट में रखा है, माइंड को काम रखा है, अवेयर हो क्या चल रहा है, आपका कम्युनिकेशन आ गया। तो ये देखो क्या होता है, व्हेन वी आर माइंडफुल वी रिड्यूस स्ट्रेस, वी एनहांस परफॉर्मेंस, वी गेन इनसाइट अवेयरनेस थ्रू ऑब्जर्विंग, इंट्यूशन भी बढ़ता है, पता है इंट्यूशन भी बढ़ता है। अब आपने सुना होगा लोग किताबों पे हाथ रख के पढ़ लेते हैं, किताबों पे हाथ रख के कलर्स समझ लेते हैं बिना देखे। आप शायद से इन चीज़ों में बिलीव करो ना करो, इस तरह का इंट्यूशन भी है लोगों में। और हमारी ह्यूमन बॉडी की कैपेसिटी इतनी ग्रेट फैंटेस्टिक है कि ये सब हमारे लिए पॉसिबल है, बिकॉज वी आर अ पार्ट ऑफ द गॉड। आई एम सॉरी, अब एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स कर रहा हूँ मैं। जब मैंने आपको वो दुनिया में ले गया था, क्रिएशन में ले गया था, वन सेल से जो डेवलपमेंट हो रहा था वो कौन था, वो नेचर का क्रिएशन था। वो आप एक पेड़ को देखो और वो पेड़ बडिंग हो रहा है तो उसकी जो ग्रोथ हो रही है वो क्या है, एक फूल, ऐसा फूल आ रहा है, देख रहे हो हर जगह, वो फूल आया मर गया, दूसरा फूल आ गया, ये सब नेचर का क्रिएशन है, हम उसी का पार्ट है। लाइफ विद इन अस इज द रिप्रेजेंटेशन ऑफ द गॉड। बाहर क्या ढूंढ रहे हो, है अंदर ही है सब। बट ये कचरा जो आ गया, हम ह्यूमंस ने जो बनाया, ये जो जीवन का जीने का तरीका, इसमें हम भूल गए कि सुपरफिशियल थिंग्स शुडंट मैटर सो मच, आवर इनर डिटेल्स शुड मैटर। तो इन इट माइंडफुलनेस इंक्रीजेस आवर अटेंशन टू अदर्स वेलबींग, बिकॉज हम अपने अंदर से इतने काम और कंफर्टेबल रहते हैं कि हमें दूसरों का सोचने जैसा लगता है। देखो ऐसा है, एक माइंड अगर एकदम डिस्टर्ब है तो ऐसा है, माइंडफुल है, काम है, यहाँ वहाँ भटक नहीं रहा है, तो आपका माइंड ये होगा, इस तरफ जो दिख रहा है, क्लियर माइंड। मैंने थोड़ा एनालिसिस किया इस चीज़ का, सोचो जरा, देखो स्लाइड को देखो, आपको आंखें आ गई, आपको सुनने को आ गया, यू नो, आपको ये सब पैरामीटर्स, ये जो ऊपर वाले पांच और ये जो अपने सेंसेशंस है, ये आपको आ गए, एंड देन वॉट एवर डेटा वॉज कलेक्टेड दैट वॉज योर डेटा। अब हर एक का ब्रेन का डेटा अगर हमें अगर मिल जाता किसी हार्ड डिस्क में, तो हर डेटा अलग होता, हर डेटा का जो कलेक्शन है वो अलग अलग तरह से आया हुआ है, हाँ? तो वो डेटा को लेके आप सोचेंगे कि मुझे ये थॉट आएगा कि ये सब बराबर है क्या, मुझे करना है कि नहीं करना है, फिर आपका सबकॉन्शियस माइंड में इमोशंस भी आते हैं और नीचे जाके, मतलब डेटा आके थॉट्स जो अभी बनते हैं वो थॉट्स डेटा पे बनते हैं, फिर इमोशंस भी उसको लग के आ जाते हैं और फाइनली ब्रेन डिसाइड करता है करना है कि नहीं करना है। तो अगर थॉट्स गलत हो गए
इमोशंस गलत हो गई तो डिसीशंस एंड एक्शंस विल गो रॉन्ग. ओके, सिंपल एनालिसिस ऑफ आवर डे टू डे थिंकिंग. एक तरफ लॉजिक रीजन है, इंटेलेक्ट है, इमोशंस भी है, थॉट्स वो सब पूरा लेके काम करते रहते हैं. अब अगर ऊपर गलती हो गई, लॉजिक में गलती हो गई, डेटा में गलती हो गई, इमोशंस में गलती हो गई, तो नीचे एक्शंस में भी गलती हो जाएगी. ओके, सो नाउ इमोशनल इंटेलिजेंस, माइंडफुलनेस एंड सेल्फ कंपैशन ब्रिंग्स रेजिलियंस. हम अपना काम किया है, यू नो, अ लॉट ऑफ बर्नआउट, डोंट फील लाइक प्रैक्टिस बहुत हो गई, आई फील लाइक रिजाइनिंग एंड रिटायरिंग नाउ. बर्नआउट है, ज्यादा है, मजा नहीं आ रहा है, एंड देयरफॉर कैपेसिटी बढ़ाने का कोई दूसरा रास्ता नहीं है, अदरवाइज इज बर्न आउट. पढ़ो थोड़ा सा, यू आर अ जूनियर डॉक्टर इन मेडिसिन. ओके, 25 year old lady was admitted with severe urinary tract infection. You prescribed augmentin to her this morning but failed to realize that she is allergic to this medication. There was no severe reaction when the nurse administered the drug, but now she has allergy, now she has rash. Patient is angry that she was given this drug to which she has a known allergy. Gusse mein hai, gussa hoga naturally. Anyone come forward, koshish karo, आगे जाओ, क्या होगा? अरे दो लोग हंस लेंगे, पर हमको कोशिश करना है. हाँ, क्या प्रॉब्लम है? इंसान हूं, अगर कोई गुस्से में आया तो उसे बात करने में मेरे को उतना तो आता है, नहीं तो इतना यहां तक आए कैसे? तो ये एटीट्यूड रखना बहुत जरूरी होगा. देखो, डरना नहीं है, चार चीजें, डर, फियर, ग्रीड, फियर और ग्रीड नहीं चाहिए, पेशेंस और डिसिप्लिन, चार चीजों का याद रखना है. तो नो फियर, नो ग्रीड, lot of patience, lot of discipline. These are four things if you follow, no problem. So fear ko to aapne overcome kar liya hai. Ab patience ka bhi dekh lete. Okay? Situation samajh mein aa gayi? To aapko microphone mein baat karna hai. Aur wo madam aaye hain, baithe hain, haath ko rash aa gaya hai mere ko thoda sa. Aap karo. Aur aap log observe karo. Aapko mark sheets di hai. Assess. Aap happy ho kya? ये ठीक हुआ क्या? पास अपने लिए रखो, उसके लिए मैं उसको बेचारे को मैं दिखाना दूँ. बट वो तो पास हो गया, मेरी नज़र में तो पास हो गया, वो तो एकदम सुपर पास हो गया है ऑलरेडी, उसका तो फेलियर है ही नहीं. बट लिखो क्या, वो बिलो एवरेज, एवरेज सिंपल रखा हूँ मैंने, 10 पॉइंट नहीं दे रहा हूँ, बिलो एवरेज, एवरेज अबव एवरेज, इतना ही करो. कैमरा अगर बीच में आ रहा है तो उनको थोड़ा सा पीछे. अच्छा, ओके, सो आप एक काम करो, संगीत आप वहाँ खड़े हो जाओ एक मिनट कोने में संभल के. हाँ, आराम से पीछे देखो, हाँ आराम से. तो अभी यू आर गोइंग टू कम इनटू द सिनेरियो, ये वार्ड है, वार्ड में है पेशेंट, और वार्ड में वो ऐसे बुलाया गया है, पेशेंट थोड़ा नाराज है. इनका क्या, इनका माइक्रोफोन दिया क्या है ना, माइक्रोफोन एक ये ले लो. हेलो, हेलो, हेलो. गुड आफ्टरनून मैम, आप बेड नंबर 19 के पेशेंट हो, राइट? आपने बुलाया था. यस, गुड आफ्टरनून डॉक्टर. बताइए, आपको एक शायद प्रॉब्लम आ गई थी, राइट? आप कौन है? आप कौन? इनको यही पेशेंट है. सॉरी, आप कौन? हाँ, मैं डॉक्टर. डॉक्टर हैं आप? हाँ. ये उनको हाथ में जो सब आ गया, ये क्या है?
एक्चुअली आई एम रियली वेरी सॉरी बट एक्चुअली इसका क्योर है मैंने मेरी एक गलती हो गई थी इनको क्या एक गलती डॉक्टर मतलब मुझे नहीं समझ में आ रहा है नहीं नॉट अ वेरी बिग मिस्टेक क्यों कोई बहुत गलत नहीं हुआ है आपकी हंसी में तो नहीं लग रहा कि आपको कोई बुरा लग रहा है इसमें आप तो हंस रहे हो डॉक्टर मतलब इतना गलत काम किया आपके लोगों ने नहीं मुझे आप बता सकते हैं मुझे क्या मेडिसिन दिया गया था माइक्रोफोन मत बोले हो गए हैं सब नहीं नहीं एक्चुअली छोटी सी प्रॉब्लम हो गई है इट कैन बी क्योर्ड ठीक है एक छोटी सी प्रॉब्लम हो गई प्रॉब्लम क्योर का नहीं है हाँ ये होना ही नहीं चाहिए था हाँ बात आपकी एकदम सही है तो कैसे हुआ ये इसका एक्सप्लेनेशन दीजिए ना आप मुझे मतलब आप लोग क्या करते क्या है सर सर आप पेशेंट का लाइफ का ऐसा करेंगे तो कैसा चलेगा देखिए सर ये चीज एक मैं भी इंसान हूँ राइट गलती तो हो सकती है ठीक है अब बहुत मेरी कोशिश रहती है कि बहुत बड़ी गलती ना करूं ठीक है और अगर एक बार गलती हो गई है तो अगली बार ना करे ठीक है हाँ जी वो आईसीयू में जाके आ चुकी हैं इसी बीमारी से एक बार हाँ नहीं पर क्या दिया है आपने मुझे जो इसके वजह से इतने रैशेस हुए इट वाज जस्ट अ यूटीआई इन्फेक्शन तो ये इतने रैशेस क्यों हुए पर वो एरर हो गए हैं बट इट कैन बी क्योर्ड एरर आप बता ही नहीं रहे हैं बस घुमा फिरा रहे हैं कब से क्या मुझे पता है ऑगमेंटिन से मुझे एलर्जी है तो क्या आप लोगों ने मुझे ऑगमेंटिन दिया है हाँ दिस इज वेरी सीरियस डॉक्टर कैसे मतलब आपकी जिम्मेदारी नहीं है क्या कोई ऑफ कोर्स है सर ऑफ कोर्स है तो मतलब ये है कैसे एक्सेप्ट करेंगे ऐसा तो कितनों का होता होगा किसी की जान भी जाती होगी दिस इज टोटल नेगलिजेंस डॉक्टर आई कांट टेक इट ये क्या है सब मतलब इतनी बेसिक चीज हिस्ट्री नहीं पढ़ी है शायद मेरी मैं आईसीयू में जाके आई हूँ डॉक्टर आप क्या मुझे वापस वहाँ भेजना चाहते हैं नहीं बिल्कुल नहीं बिल्कुल तो इसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे आप गलती कर रहे हो आप किसी की जान जाएगी तो लेकिन सर गई नहीं है नहीं पर मुझे डॉक्टर मुझे कल एक इम्पोर्टेंट मीटिंग है आप समझ नहीं रहे मैं ऐसे सब दाग लेके नहीं जा सकती हूँ तो जान जाने पर सीरियस होता है क्या डॉक्टर सर वो बात नहीं तो अभी क्या करेंगे तो एक दूसरा ड्रग दे देंगे जिससे एलर्जिक रिएक्शंस कम हो जाएंगे मतलब वापस एडमिशन अभी And not a very big thing. थोड़ी देर की बात है हो जाएगी। आप नहीं समझ रहे एक important meeting है मुझे attend करना है मैं ये सब ऐसे हाँ तो उसके पहले आप ठीक हो जाओगे गारंटी है इस बात गारंटी है गारंटी अपनी गलतियों पे मैं सुधार कर लूंगा आप फिक्र मत नहीं नहीं डॉक्टर जुबान का पक्का हूँ मैं देखिए ये नेग्लिजेंस है आप समझ नहीं रहे हैं इस बात के लिए मैं सू कर सकती हूँ आपके हॉस्पिटल को हाँ मतलब इसका नुकसान तो आप लोगों को भरना पड़ेगा हमको तो कंप्लेन करना है बिकॉज ऐसा और किसी के साथ हो सकता है हाँ लेकिन हम ये एक गलती हो गई है तो अगली बार हम पूरा ध्यान रखेंगे ठीक है ये हमको कैसे विश्वास दिलाओगे आप कि ऐसा करेंगे ऐसा तो पहले भी बोला होगा किसी को आपने नहीं नहीं वो बात नहीं है सर वो बात नहीं है ओके राइट बेचारा संगीत को और तकलीफ नहीं देंगे बैठो एक मिनट उधर बैठो या गिव हिम अ राउंड ऑफ अप्लॉज प्लीज फॉर ट्राइंग हो सकता है ना अगर हुआ है लेकिन तो उसको कैसे आप हैंडल करेंगे पेशेंट तो गुस्सा करेंगे अभी एक एग्जांपल हुआ किसी और चीज़ से गुस्सा करेंगे किसी भी चीज़ से अरे मुझे बोला था लैप्रोस्कोपी के लिए एक ही दिन रखना था आपने तो दो दिन रख दिया मेरा तो ऐसा तैयारी नहीं था मुझे बोले थे वो भी करेंगे वो भी ऑपरेशन हो जाएगा वो भी नहीं किया आप लोगों ने कुछ भी हो सकता है ना तो ऐसे में क्या हैंडलिंग होगा अब इमोशंस का क्या होता है इमोशनल इंटेलिजेंस में सामने वाले की इमोशंस अगर ऐसे डिस्टर्ब्ड है तो आपकी इमोशंस को क्या हो रहा है इट्स अफेक्टिंग ना अंदर से स्टेबिलिटी जा रही है और वो स्टेबिलिटी को लेके बात करने का ही ऑलमोस्ट केम टू अ स्टैंड स्टिल अब ऐसे में अगर कोई इतना पुश कर रहा है मैं जानबूझ के आपको पुश कर रहा था
व्हाट इज राइटली सेइंग इज ये तो कुछ भी नहीं है, एक्सट्रीम चीज़ें होती हैं, इससे ज़्यादा बहुत कुछ होता है और वहाँ मर्सी नहीं होती, कोई आगे पीछे नहीं देखता, देन दे फॉरगेट दैट एक डॉक्टर से बात हो रही है, ऐसा कभी होता है, वायलेंस पे आ जाता है। तो मैं करता हूँ, आप इधर आइए। The nurse told me that you wanted to discuss something with me. Please tell me, kya baat hai? Yes, hi doctor. My name is Disha. You must be knowing my case as I was just admitted for a simple UTI infection. Yes. And see all these rashes that have come on my body all of a sudden. And it's really very uncomfortable for me, doctor. So can you just tell me, it's like what medications the nurse gave me? Yeah, for the infection, all that we had done, we had given you an antibiotic called Augmentin. And Augmentin you have given me, doctor? Exactly. How can you do this? You are so good. Okay, I'll tell you the Don't you know, doctor, that I am allergic to Augmentin? No, I can understand your story. Please, who are your brothers? अच्छा देखिए ऐसा है ना, ये इन्होंने बताया था ऑगमेंटिन जो ड्रग है उसकी एलर्जी इनको है, हमें इन्होंने बताया था और हमारे नोट्स में भी सब जगह पे ऐसा लिखा हुआ है और इसका ख्याल लेना था, लेकिन आप देख रहे हैं बहुत पेशेंट्स है वार्ड में, मैं आपको कोई एक्सक्यूज़ नहीं दे रहा हूँ, प्लीज़ हमारी बात समझने की कोशिश कीजिए। आई फील बैड कि ऐसा हुआ है, आई एम रियली सॉरी। तो बैड और बैड फील करने से ठीक हो जाएगी क्या? देखिए जो हुआ है अब वो तो हम नहीं कुछ बदल पाएंगे, लेकिन हम तुरंत मेडिसिंस देके इनको आराम दिलाएंगे। सॉरी, कितना टाइम लगेगा? अभी देखिए ऐसा हुआ है तो दवाइयाँ देने के बाद ही पता चलेगा, अगले 24 घंटों में अंदाज़ा आ जाएगा। 24 घंटे? अभी इतने टाइम तो हॉस्पिटल में रही वो, आप इतने टाइम क्या हो गया सर? देखिए ये मीटिंग्स वगैरह मैं समझ सकता हूँ, काम अपनी जगह इम्पोर्टेंट है, मैं सब समझ सकता हूँ, लेकिन अगर हमारी से देखिए आप एडमिट हुए थे तो एक अलग विषय था, अब ये जो दिख रहा है इसको लेके हमें जो करना पड़ रहा है वो हमें करना चाहिए ताकि तुरंत हमारी सेहत ठीक हो जाए। आई एम सॉरी, मतलब थोड़ा प्लानिंग बढ़ गया, टाइम बढ़ गया, बट ये ऐसा अगर हो गया तो हमें तुरंत इनको हेल्दी करना है ना, ये बहुत ज़रूरी है अभी, और इसके बारे में फिर बाद में हम चर्चा भी करेंगे, हम लिख लेंगे आपकी जो कंप्लेंट है। और ऐसी गलत दवाइयाँ डॉक्टर, फिर तो हाँ, फिर क्या फ़ायदा हॉस्पिटल आके? आवाज़ नहीं आते, सॉरी। तो देखिए आप ऐसा नहीं सोचिए, हम यहाँ लोगों का ख्याल रखने के लिए आए हैं, हम हर रोज़ कितनों को ठीक करके घर भेजते हैं, तो आप ऐसा मत सोचिए कि ये ऐसा हर एक के साथ होता है। होता है मानता हूँ, वो भी नहीं होना चाहिए, फिर आखिर में हमारे नर्सेस भी तो इंसानी है और वो इतने सब स्ट्रेस में काम करते हैं, तो थोड़ा डॉक्टर तो भगवान का रूप होते हैं ऐसा बोलते हैं, तो अब देखिए मैं मानता हूँ आपकी बात, और मैंने जैसे कहा ऐसा नहीं तो होना चाहिए, लेकिन एक आध बात अगर ऐसी हो जाएगी तो हमें पहले तो उसको निपटना है, हेल्दी करना है, रिवर्स करना है। और यस आपकी बात भी सही है, आपकी जगह मैं भी होता तो नाराज़ ही हो जाता, बट आगे से इतना मैं आपको रिएश्योर कर देता हूँ कि हम इस पे आपका कंप्लेंट लेकर हम उसको डिस्कस करेंगे, हमारे मेडिकल टीम की मीटिंग्स रहती है, इसमें भी ये विषय आएगा ऐसा क्यों हुआ, उसके रिलेटेड हम लोग कोई स्टेप्स मेजर्स बनाएंगे, और ऐसा आगे से नहीं होगा इतना मैं आपको रिएश्योर कर सकता हूँ, इतना तो ज़रूर करूँगा। एंड आई मस्ट थैंक यू कि आपके कहने से कम चार चीज़ें इम्प्रूव भी हो जाएगी, इतना तो करेंगे, ज़रूर करेंगे। तो अभी क्या, चलो देखते क्या मेडिसिंस और प्लीज़, सो हम आपको तुरंत ठीक करेंगे। एक और मौका दे रहा हूँ आपको। आई एम वेरी ग्रेटफुल, आप हमें एक मौका दे रहे हैं और हम इस मौके का पूरा फायदा लेके अच्छा काम करने की कोशिश करेंगे। चलो भैया, तो वंस अगेन वेरी सॉरी दिशा जी, और आई एम सॉरी सर ये ऐसा हुआ है, हम इसके रिलेटेड जरूर कदम उठाएंगे। ओके, थैंक यू डॉक्टर, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू।
संगीत कह रहा है कि तिकडून संगीत कह रहे हैं कि आप इतना पोलाइटली बात करेंगे तो मैं गुस्सा ही बढ़ा नहीं पा रहा था। तो यही टेक्निक होता है, देखिए सामने वाला का एटीट्यूड देख के हमें ही पता चलता है कि मैंने क्या गुस्सा का, मतलब मैं आग में पानी डाल रहा था, जितना पानी हो सके डाल रहा था मैं, और आग को बुझाने की कोशिश कर रहा था। अब कभी कामयाब हो गए कभी नहीं हो गए, उसके बावजूद भी उठा था कुछ मारने को मेरे को, ठीक है मारो भैया, अब क्या करूँ मैं, क्या कर सकता हूँ मैं तो नहीं मार सकता आपको, मुझे तो प्रोटेक्ट ही करना होगा खुद को। लेकिन पहला प्रोटेक्शन क्या होगा, एक सही एक्सप्लेनेशन देना। और अगर आपकी बातों में दम है तो सामने वाला सोचेगा ना यार ठीक है ये कितना लोग चल रहा है, क्या चल रहा है इनका, कितना है इनके पास काम, तो हो गया है मेरा क्या गया, ठीक है चलो तकलीफ हुई थोड़ी बट आई विल बी फाइन, ये भी रिएश्योर तो कर ही रहे हैं। तो धीरे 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 एंगरी पेशेंट का एक सिंपल चीज है, एंगर हैज टू सबसाइड। आप एंग्री होके देखो, एंगर को तो जाना ही है बट उसी एंगर के दौरान और भी चीजें उसमें डालो, गुस्से वाली चीजें, तो एंगर भड़कता जाएगा, इतना नहीं करना है। ओके संगीत कुछ कहना है और थैंक यू वेरी मच। अच्छा संगीत को एक छोटा सा गिफ्ट फॉर ट्राइंग, थैंक यू वेरी मच, वेल डन। ऐसा ही एटीट्यूड रखो, यू विल गो फार, बहुत दूर जाएंगे। ऑनेस्टली वो अनुभव बहुत कुछ उसको चाबी देगा, उसके अंदर से बहुत पोटेंशियल उभारेगा। वो कल वार्ड में जाते समय और थोड़ा सोचेगा कि मैंने क्या कैसे बोलना चाहिए, मेरे बातों का टोन, उसने जो कहा पोलाइटनेस कहा, मतलब क्या आवाज का टोन, आवाज का टोन, थ्रेटनिंग नहीं था, मैं सब में से भी था, मैं पोलाइट ही था, आप मुझे गाली तो कुछ भी दो मैं नहीं कुछ बोलूंगा, सामने वाला समझ जाता है ठीक है ना, लेट्स नॉट पुश इट फार, ऐसे करके बात निकल जाती है। मेरा रिमोट, ओके सो लेट्स गो नेक्स्ट, हाउ टू चेंज एटीट्यूड इज यू हैव ऑलरेडी फॉर्म्ड पीपल। ये जो भी बातें कर रहे इतना आसान नहीं है, मैं कहता हूँ ना ये सब स्कूलों में जाना चाहिए, वी हैव टू डू दिस इन स्कूल्स इन 7th, 5th, 10th स्टैंडर्ड, वहां से हमको शुरुआत करनी पड़ेगी, तब के एक अलग एटीट्यूड आएगा। इट विल बी डिफिकल्ट टू चेंज बट ट्राई, इट इज पॉसिबल। ओके नाउ लेट्स गो टू कम्युनिकेट, बाय द वे वी हैव डिवाइडेड इनटू 5 मॉड्यूल्स, ए इज एटीट्यूड, बी इज बिहेवियर लीडिंग टू वायलेंस, सी इज कम्युनिकेशन, डी इज डॉक्टर पेशेंट रिलेशनशिप एंड ई इज एथिक्स एंड नेग्लिजेंस। ये 5 हिस्सों में अगर आप लोग हर चीज को सोचोगे यू आर कवर्ड। आई डू बिलीव दैट दीज 5 थिंग्स आर नॉट सो वेल कवर्ड इन द रेगुलर ट्रेनिंग, एटीट्यूड बिहेवियर कम्युनिकेशन डॉक्टर पेशेंट रिलेशनशिप एंड एथिक्स एंड नेग्लिजेंस। तो ये जो बियॉन्ड मेडिसिन बुक, आई एम नॉट ट्राइंग टू प्रमोट द बुक, सॉरी मेरा कुछ नहीं उसमें, बट आई एम जस्ट टेलिंग यू कि ऐसा बुक लिखा है तो उसमें वो सब चीज़ें हैं, यू नो, तो वो सोचो थोड़ा आप लोग कभी उस तरह की बातों को आपको करना है। नेक्स्ट इज द 50-year-old man हु इज बीइंग डिस्चार्ज्ड फॉर मायोकार्डियल इन्फेक्शन एंड काउंसिल हिम अबाउट द मेडिकेशंस टू कंट्रोल हिज हाइपरटेंशन डायबिटीज दैट ही मस्ट टेक एंड ही नीड्स टू बी काउंसिल्ड टू गिव अप हिज हैबिट ऑफ स्मोकिंग। ये बोलना है, ऐसा कितने लोगों ने किया होगा, काउंसिलिंग फॉर समवन गोइंग होम विद अ पर्टिकुलर प्रॉब्लम, ट्रीटेड नाउ वेल गोइंग होम, जाते समय डिस्चार्ज के टाइम पे 4 चीजें बतानी है। अब बताओ कौन आएगा जल्दी, एनीवन एल्स, दिस इज नॉट एन एंग्री पेशेंट सो डोंट वरी, शांति से काम होगा इधर, आई एम श्योर इसमें कोई फिजिशियंस है, MD वाले मेडिसिन वाले हैं। अरे तुम लोग का हर रोज का काम है, क्या बड़ी बात है इसमें, एंड MBBS फर्स्ट MBBS ऐसा मत समझो कि हमारे दिस इज नॉट फॉर, अरे आके बोलना है कि आप दवाइयाँ खाओ, ब्लड प्रेशर ठीक रखो, आप ये करो वो करो, ये बोलने में क्या प्रॉब्लम है, जल्दी जल्दी जल्दी, डोंट वेस्ट टाइम, यू गॉट वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स टू डू, आई नो वी आर लिटिल स्लो इन द प्रोसेस बट समय लगता है। एनीबडी, यहाँ पे बहुत एक दूसरे की तरफ देखा जा रहा है, सोचा जा रहा है, इतना क्या सोचने का है। वेल डन, आइए, आपका नाम? समाधान बाहेकर। रमादान? समाधान बाहेकर। समाधान, राइट समाधान, सिनेरियो तो है, आप क्या करते हो, आपका क्या रेसिडेंसी? JR2 टू चेस्ट मेडिसिन। चेस्ट मेडिसिन JR2, आप तो इसके एक्सपर्ट हैं, तो ये तो आप रेगुलरली करते हैं,
Yes sir, I have been working in cardiology department for 5-6 months now. Right. I am quite used to these things. Sure. तो अभी हमने आप ऐसे को बुलाया है जिनको तो ये रोज का काम है. अब फर्स्ट MBBS वाले बोलेंगे सर हमने तो ये नहीं किया है कभी, तो आप हमसे कैसे उम्मीद करेंगे. तो ऐसे आप कैसे उम्मीद करेंगे हमसे, ऐसा मत सोचो. वो दिन दूर नहीं है जिस दिन यहाँ खड़ा होना है JR2, JR1 एंड नॉट ओनली हियर इन फ्रंट ऑफ द पेशेंट एज अ कंसल्टेंट फिजिशियन. और पेशेंट आपसे सब उम्मीद करेगा. पैसे दिए हैं आपको अभी, अभी आप बोलो हमको सब चीज़. अभी तो फिलहाल अलग है, ट्रेनिंग में हो, तो आप आ जाइए उस तरफ से. आई एम द पर्सन 51 ईयर ओल्ड एंड यू नीड टू वाइट कोट पहन लीजिए. और बाय द वे संगीत को वो जो मैंने टोमना मारा कि यार तुम कौन हो, बिकॉज ही डिड नॉट इंट्रोड्यूस हिमसेल्फ, उसका फीडबैक मैंने लिया ही नहीं आप लोगों से. एक्चुअली आई फॉरगॉट, सॉरी. इन व्हाइल ही गेट्स रेडी टेल मी, संगीत के परफॉर्मेंस के बारे में दो चीज कोई कुछ बोलना चाहेगा. एक तो इंट्रोडक्शन नहीं हुआ था, व्हाट एल्स हैपेंड विथ हिम, एनी कमेंट्स. संगीत एक छोटा आधा हाफ पास किया, उसने पास नहीं किया किसी ने. किस पॉइंट पे इंट्रोडक्शन नहीं हुआ, फिर थोड़ा सा एटीट्यूड वाला पार्ट एक हाथ दो बार आ गया, यू नो हमने तो किया है, जो भी होना था वो हो गया है, व्हाटएवर ही सेड. मरा तो नहीं पेशेंट. अब ये तो डेंजरस स्टेटमेंट था संगीत, आई नो मजाक में हो गया, थोड़ा मजाक में हो गया, बट डेथ तो नहीं हुआ, इतना क्या है. ऐसा इन शॉर्ट अगर बोलते हो तो वो नहीं चलता. आई नो इट वॉज अ लिटल बिट ऑफ अ लाइट मोमेंट यू मेड, बट कैन नॉट से दैट. और ये भी नहीं कभी कहना मैं डॉक्टर हूँ या आप डॉक्टर हो, जिसको समझता है ज़्यादा ये एटीट्यूड भी कभी मत दिखाना. अगर पेशेंट चार सवाल पूछते हैं और वो गूगल से आए हैं तो आपको तकलीफ होगी शायद से, अरे कितना है ये सब कैसे बता, नहीं हो सकते. एटीट्यूड नहीं दिखा सकते प्यार से, मैं बोलता हूँ हमारे पेशेंट को, नहीं हो सकते. एटीट्यूड नहीं दिखा सकते प्यार से, मैं बोलता हूँ हमारे पेशेंट को कि देखिए प्लीज़ एक कीजिए, गूगल मत जाना, मेरे से आके बात करो, जो है ना मेरे को पूछो. गूगल में मेरा प्रॉब्लम क्या होता है ना, आपने क्या क्या देखा है मेरे को मालूम नहीं, फिर आपके दिमाग में अलग अलग विचार आ जाते हैं, मुझे बहुत मुश्किल हो जाता है मेरा विचार आपको बताने के लिए. तो आप अपना मदद नहीं कर रहे, उल्टा काम हो रहा है. आप अगर सोचते हो गूगल पर देखने से आपका ट्रीटमेंट होने वाला है तो अलग बात है, तो करो, बट प्लीज़ डोंट. ऐसे मैं एटीट्यूड नहीं दिखा सकता प्लीज. कभी कभार ये भी कहता हूँ कि अगर आपकी खाद गाड़ी बिगड़ गई या कोई मशीन, कैसा पूरा विश्वास रहता है कि अपने के पास जब जाएंगे ना तो सब, मतलब ये नहीं होना चाहिए. Once you come to the doctor, then that's the doctor. अगर government ने training देके certification दिया है तो the doctor is the right job. Anyway, sorry. Good afternoon. मैं समाधान बाहेकर. थोड़ा working here as a cardiologist. Hello, doctor. अभी आप sorry. Observe carefully, okay? आप यहाँ पे दो दिन, तीन दिन पहले admit हुए थे. हाँ sir. आपको शायद पता नहीं है लेकिन आपको एक दिल का दौरा पड़ा था. पता है सर, बहुत दर्द हुआ था जिससे आपको बहुत छाती में दर्द हो रहा था और पसीना हो रहा था, ये सब चीज़ें हो रही थी. तो आपकी जो हार्ट की जो नसें होती है उसमें से एक नस जिसकी जो ब्लॉक हो गई थी उसमें हम लोगों ने स्टेंट डाल के उसे अभी ओपन किया है. लेकिन ये सब जो चीज़ें हो रही है वो आपकी जो बहुत दिनों से आपको हाइपरटेंशन है, बीपी की बीमारी है, और जो आप स्मोकिंग करते आ रहे हैं, जो आप बीड़ी सिगरेट स्मोकिंग कर रहे हैं. नहीं डॉक्टर, मैं ये तो बिल्कुल नहीं मानूंगा. हमारे कितने दोस्त हैं वो होती है, लेकिन कुछ लोगों को इसमें टाइम ज़्यादा लगता है, कुछ लोगों को कम लगता है. अभी आपकी जो नशे है वो स्मोकिंग करने की वजह से, स्मोकिंग मतलब आप जो स्मोकिंग कर रहे हो वही एक मेन रीज़न है जिसकी वजह से ये दिल का दौरा. ऐसा लग रहा है जैसे को आपको मेरे स्मोकिंग से ही एतराज़ है, आप तो मुझे डराने की कोशिश कर रहे हो. मेरे को स्मोकिंग नहीं छूटेगी, देखिए 20 साल से है और मैंने कोशिश भी किया दो तीन बार, बट नहीं होगा मेरे से. हाँ, स्मोकिंग छोड़ना इतना ऑब्वियस है कि आपसे इतनी जल्दी नहीं होगा, नहीं होता. और आप बंद भी नहीं कर सकते हो, लेकिन आप धीरे धीरे कम कर सकते हैं. और उसके लिए आप एक निकोटेक्स नाम की एक दवा आपको मिलेगी जो आपकी बॉडी की जो नीड है. अभी आपकी बॉडी की नीड बन गई है निकोटीन, जो आपको अगर आप स्मोकिंग नहीं कर रहे हो तो योर बॉडी विल क्रेव फॉर दैट. तो आपको उसके लिए एक दूसरी कोई चीज़ यूज़ करनी होगी, निकोटेक्स नाम की जो च्युइंगम मिलेगी उससे आपकी बॉडी निकोटीन के लिए इतनी इतनी मात्रा में उसकी डिमांड नहीं रहेगी. तो धीरे धीरे आप स्मोकिंग कम करते रहोगे. डॉक्टर, आप स्मोकिंग करते हैं?
नहीं मैं नहीं करते तो आपको पता नहीं है सच में ये क्या प्रॉब्लम है, मतलब निकोटिक टैबलेट्स बोलते हो वो तो बोलना आसान है भैया, बट पता नहीं कैसे होगा। लेकिन ये तो अभी आपकी ज़रूरत है, अगर आप अभी नहीं करोगे, अभी भगवान की कृपा से ऐसा हुआ है कि आप टाइम पे यहाँ पे हॉस्पिटल में पहुँचे हो, टाइम पे आप पे इलाज हुआ है और टाइम पे अब हम लोगों ने आप पे जो ऑपरेशन किया एंजियोप्लास्टी किया है उसकी वजह से अभी आपका जो हृदय है क्या किया है एंजियोप्लास्टी किया है जिसमें आपकी जो आपके हार्ट को जो ब्लड सप्लाई करने वाली नसें होती है उसमें से एक नस जो मेन नस है जो कि आपके 70% हृदय को सप्लाई करती है वो बंद हो गई, जो मेन नस है जो कि आपके 70% हृदय को सप्लाई करती है वो बंद हो गई थी और उसकी वजह से आपको जो दिल में छाती में दर्द हो रहा था ये सब चीज़ें हो रही थी उसी के वजह से हो रही थी। अच्छा। अगर ये 2 घंटे और आप अगर टाइम पे नहीं पहुँचते तो शायद आप नहीं रहते इस दुनिया में। क्या कहते हैं इतना सीरियस था? हाँ ये बहुत सीरियस बीमारी है, शायद आपको मतलब नहीं पता इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अभी इतने दिन आपने स्मोकिंग किया है लेकिन अभी वो वक्त आ गया है कि जब आपकी बॉडी ने आपको एक सिग्नल दे दिया है कि अभी इससे ज़्यादा मैं सह नहीं पाऊँगा तो आपको अभी से कम करना पड़ेगा। स्मोकिंग बंद करूंगा तो पक्का ठीक रहूंगा, फिर कुछ नहीं होगा मेरे को? इतना ऐसा नहीं है कि कुछ होगा ही नहीं, लेकिन जो होने वाला है। बोल रहे मैं इतनी मुश्किल से अगर स्मोकिंग छोड़ दिया तो मेरे को गारंटी चाहिए? फिर गारंटी तो आपको कोई देगा नहीं क्योंकि आपकी अभी ऑलरेडी एज हो चुकी है, आप मेरी एज हो चुकी है, मतलब उम्र भी हो चुकी है उम्र के हिसाब से जो बॉडी में 51 का ही हूँ। हाँ फिर भी जब बॉडी 45 या मतलब 45 से ज़्यादा हो जाती है तो बहुत सारी चीज़ें बॉडी को नेचुरली हो जाती है जैसे कि एज रिलेटेड जो चेंजेस, मतलब आप कह रहे हो कि अभी एज की वजह से ये सब प्रॉब्लम्स तो मेरे को रहेंगे? ऐसे प्रॉब्लम्स तो रहेंगे लेकिन अगर आप स्मोकिंग करना बंद कर दोगे तो शायद आपको उससे अच्छा लाभ होगा, जो भी आपकी जो आयु है वो बढ़ जाएगी थोड़ी ज़्यादा। अभी शायद कह रहे हो ना, तो मेरे लिए स्मोकिंग छोड़ना बड़ा काम है और इतना करके आप कह रहे हो कि फिर भी कोई फ़ायदा होगा शायद से नहीं होगा? ये मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि अगर आप स्मोकिंग छोड़ दोगे तो आपकी आयु कुछ दिन तो बढ़ ही जाएगी, अगर आप स्मोकिंग करोगे तो उसकी वजह से आपकी जो ऑलरेडी नसें बंद हो रही है, ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने एक जगह पे उसको खोला है तो अभी आगे वो वैसे नेचुरली जैसी नॉर्मली रहती है वैसी है, आगे भी प्रॉब्लम्स है लेकिन उतनी नहीं है जिसकी वजह से आपको एंजियोप्लास्टी की ज़रूरत पड़े। लेकिन अगर आप अभी दवा टाइम पर नहीं लोगे और अगर आप स्मोकिंग नहीं छोड़ोगे, डॉक्टर प्लीज़ सीधे सीधे बोल देना, मैं मर जाऊँगा क्या? क्या लगता है आपको, मतलब मेरे को डेथ आएगी क्या ऐसे सबसे? ये सब डेथ को सभी को आनी है, कोई ऐसे मतलब ऐसा नहीं है कि किसी को डेथ नहीं होगी, लेकिन आप अगर स्मोकिंग करना छोड़ दोगे और टाइम पे दवा लोगे और अगर आप अपनी खाने पीने की अच्छे से ध्यान रखोगे तो आपकी जो आयु है वो डेफिनेटली बढ़ जाएगी, आप जितने दिन जीने वाले हो नेचुरली जितना दिन मतलब जी सकते। मैं ये पूछ रहा हूँ कि मुझे डरने जैसा कुछ है क्या? डरने जैसी चीज़ है, डरने जैसा ही है, अगर आप दवा नहीं लोगे टाइम पे या फिर आप अगर स्मोकिंग, तो मैं अगर कुछ स्विमिंग कर रहा हूँ, गाड़ी चला रहा हूँ या कुछ कर रहा हूँ तो क्या अचानक से कुछ होके मैं कुछ ऐसा बेहोश हो सकता हूँ क्या? हाँ अगर आप, मैं वही बता रहा हूँ, अगर आप ये सब चीज़ें का ध्यान नहीं रखोगे तो ये सब तो चलो रखा मैंने, स्मोकिंग छोड़ा ये किया, लेकिन ड्राइविंग कर रहा हूँ तो मेरे को डरना चाहिए क्या ड्राइविंग करते? नहीं ऐसे डरने की कोई बात नहीं है, ऐसे आपको डरना नहीं चाहिए, अगर आप इन सब चीज़ों का ध्यान रख रहे हैं तो आपको डरने की कोई ज़्यादा, हर रोज का रूटीन में एकदम कोई टेंशन नहीं रहना चाहिए मेरे को? टेंशन तो हाँ मतलब आप टेंशन नहीं लेना चाहिए वैसे तो, क्योंकि अगर आप स्ट्रेस लोगे तो उसकी वजह से ही आप एंग्जाइटी या फिर ऐसी चीज़ों, स्ट्रेस तो आजकल के जीवन में डॉक्टर साहब ये सब तो आप जानते हो, पैसे का प्रॉब्लम है सब है, घर पर भी प्रॉब्लम्स रहते हैं, तो ये टेंशन तो है डॉक्टर साहब, अब टेंशन को क्या करूँ मैं? तो आप उसके लिए कुछ बिहेवियरल कुछ मेडिटेशन वगैरह आप कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं या फिर यू कैन ट्राई कुछ एक्सरसाइज, लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन, ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं, उसकी वजह से इससे फ़ायदा होगा, इससे आपको फ़ायदा, मतलब कोई ऑयली चीज़ें नहीं खाते हो या फिर नमक कम खाते हो या फिर वेजिटेबल्स और फूल फल ज़्यादा अच्छे से खाते हो तो इन सब चीज़ों का आपको फ़ायदा होगा और जो आपकी बॉडी जो स्मोकिंग की वजह से जो चेंजेस हुए हैं, जो नसें बंद हो रही है उसमें थोड़ा सा ढीला, मतलब ज़्यादा दिन आप जी पाओगे। चलिए ठीक है, तो ये सब मैं सोच लेता हूँ डॉक्टर साहब। यस आप कहते हो तो अगर इतना लाइफ का इम्प्रूवमेंट होना है तो मैं ज़रूर कोशिश करूँगा, लेकिन पता नहीं मेरे से क्या हो पाएगा। आप कोशिश कीजिए, आप धीरे धीरे जब कोशिश करना चालू करोगे आपको पॉजिटिव लगने लगेगा कि नहीं मुझसे ये हो रहा है, अब ये तो समय ही बताएगा ना। यस आपसे होगा, डेफिनेटली होगा, और मैं बताता हूँ अगर आप ये करोगे तो आपको इससे फ़ायदा होगा ही होगा। ठीक है, तो और कुछ बोलना था आपको? मैं जा सकता हूँ? बस इतना ही बोलना था, अपना ध्यान रखना और टाइम पे
चेकअप करते रहना, दवाई। मुझे आपका मोबाइल नंबर मिल सकता है डॉक्टर? या डेफिनेटली यू कैन। तो मेरे को कभी प्रॉब्लम आ गया तो आपसे डायरेक्टली बात, आप बात कर सकते हैं मुझसे, कोई दिक्कत नहीं। ठीक, ओके डॉक्टर साहब, थैंक यू। थैंक यू। बहुत ही पसंद आ गया लगता है, बहुत दोस्त है आपके, इधर आइए। वेल डन, कम। राइट, सो एनी फीडबैक? मास्क, हाउ डिड यू डू? इंट्रोडक्शन तो किया, बॉडी लैंग्वेज कैसा था? पोलाइट था, बहुत पोलाइट नहीं था बट था, पोलाइट था, मतलब बहुत प्यार नहीं कर रहा था मेरे से, थोड़ा अंतर था, गैप था। चार में से तीन दीवारें तो गिर चुकी थी, एक दीवार रखा था उसने, मतलब अपना भाई करके नहीं बात हो रही थी, समझ रहे ना मैं क्या कह रहा हूँ? वो टिपिकल मेडिकल बात हो रही थी, बट यस, इन्फॉर्मेशन वॉज राइट, नो डाउट, दैट्स इज डेली जॉब। तो बॉडी लैंग्वेज, आई कॉन्टैक्ट, बीच बीच में थोड़ा पेपर में काफ़ी कुछ लिख रहे थे, तो पेपर में ड्रॉ करेंगे तो थोड़ा वो होता है, आई कॉन्टैक्ट तो टूटता है, बट फिर भी आई कॉन्टैक्ट थोड़ा इम्प्रूव और हो सकता था, थोड़ा उसमें इन्वॉल्वमेंट विद द पेशेंट, जैसे मैं मेरी फिक्र दिखा रहा हूँ, मरूंगा क्या मैं ड्राइविंग कर सकता हूँ क्या, जेन्युइन फियर है मेरी अभी कि मैं चलाऊँ कि गाड़ी नहीं चलाऊँ, आगे की लाइफ के इम्प्लीकेशन जो मैं उसमें किए, बहुतों को ये प्रॉब्लम होता है, और यू नो वट, हमने कितनों को ट्रीट किया है और बहुतों का अनुभव है हमें कि, मैं जो कह रहा हूँ आपको सच में कह रहा हूँ, आप ये सब ख्याल रखोगे ना तो ये सब, मुझे तो नहीं लगता आपको कुछ भी होगा, बट गारंटी तो नहीं दे सकते, अब बॉडी है, बॉडी की बातें हैं, तो सपना सब कंट्रोल अपने हाथ में है नहीं, थोड़ा ऐसा ऐसा ये एंगल थोड़ा, तो चौथी दीवार भी गिर जाती, और मुझे लगता यार डॉक्टर तो मेरे लिए कितना बोल रहे, तो मुझे तो इनकी बात सुननी चाहिए, और कितना रीअश्योर कर रहे हैं वो मेरे को, थोड़ा सा रीअश्योरेंस 10 में से 9, 8.5 रीअश्योरेंस आया, 1, 1.5 थोड़ा और आ जाता, मज़ा आता, मैं वो लेवल की बात कर रहा हूँ, रेगुलर तो क्या आप गोल्ड मेडल ले जाते हैं एमडी की एग्जाम में, बट अगर वो डॉक्टर बनना है ना जो अपने को यार क्या डॉक्टर मिला था आज, तो एक लेवल हो, थोड़ी लेवल, अब है ना ट्रेनिंग का पार्ट है ये लाइफ ही बताती है कि हर चीज़ कोई पहले बुक आती है एमडी ट्रेनिंग में नहीं आता, एंड यू विल डू इट, बट उसको आपको क्या समझना है, ये अपने आप से नहीं आएगा, इसको दिमाग खोलना पड़ेगा, इसको वो बैरियर्स तोड़ने की तैयारी रखनी पड़ेगी, आएगा वो। रुणाल, ओके, वन मोर राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर हिम प्लीज, थैंक यू, वेल डन, थैंक यू, थैंक यू, ओके, राइट, बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें और भी करनी है आज हमको, बहुत इंटरेस्टिंग, जो पहली बार ऐसा कभी हुआ नहीं है, सर्टन थिंग्स वी आर डूइंग हियर टुडे हैव नेवर बीन डन बिफोर, आज पहली बार कुछ करने जाएंगे, देखो क्या लगता है आपको, बताता हूँ, जल्द समझ में आएगा। ये था हमारा इमेज 100-200 साल पहले, अ डॉक्टर हैड अ लॉट ऑफ प्लेस इन पीपल्स हार्ट, के घर की हर चीज़, डॉक्टर साहब घर खरीदना है, क्या करो, इतना लोन चलेगा, आपको क्या लगता है, मेरी बेटी की शादी करनी है, ये यहाँ का लड़का है, आपको क्या लगता है, यहाँ तक लोगों ने हमें प्यार दिया था, और हम लोगों के दिलों में यहाँ तक थे, डॉक्टर साहब बोले तो एक था वो मस्त इमेज था, अनफॉर्चुनेटली कुछ कुछ हुआ, हर चीज़ सही गलत में नहीं देखी जा सकी, हुआ जो हुआ, और विश्वास टूट गया, आप समझते हैं मैं क्या कह रहा हूँ, होती है चीज़ें गलत जो हम समझते नहीं होना चाहिए कोई चीज़ें, अब इन चीज़ों को जब होते हैं तो हमें सीखना क्या है उससे, कि वो नहीं चलता, नहीं चलता, अभी आज की दुनिया में सबको सब पता है, कोई चीज़ छुपी नहीं है, सो वी हैव टू बी वाइटर देन वाइट, दूध से ज़्यादा सफ़ेदी अब होनी है, अब ये चैलेंज है आपका, ये चैलेंज है आपका, आप आए हो ना इस प्रोफेशन में, तो अगर अच्छा काम करना है तो यू विल हैव टू गेन द ट्रस्ट ऑफ पीपल, और ट्रस्ट गेन करना इतना आसान नहीं है, स्पेशली जब उसको ठेस लगी है, ठेस बहुत बुरी लगी है, ट्रस्ट को ठेस बहुत बुरी लगी है,
प्लीज रियलाइज करो, आपके जैसे ही हमारे वो 135 करोड़ लोग हैं जिनको भी डॉक्टर को प्यार करना है, डॉक्टर को रिस्पेक्ट देना है, लेकिन ठेच ऐसी लगी है कि यार पता नहीं क्या है ये सब, बिकॉज वो भगवान थे, वो भगवान थे, और अगर भगवान कैसे हमसे ये कर सकता है, कहाँ भगवान को कहाँ तक दिल में जगह दी थी हमने, और उन्होंने क्या किया ये हमसे, ऐसा हुआ है। अब हमको दोबारा भगवान तो बन भगवान नहीं बनना चाहते, बट एक इमेज बनाना है, एक रिस्पेक्ट क्रिएट करना है, ट्रस्ट होगा, डॉक्टर ने बोला है ना, हाँ वो होगा, हाँ बाय द वे, बट अपने आप से नहीं होगा। अब अगर आप इस चीज़ को ऐसे ही छोड़ दोगे ना यहाँ पे, वो बहुत बुरा हाल है, बहुत बुरा हाल है। आई कैन टेल यू आई एंजॉय अ लॉट ऑफ ट्रस्ट, आई डू, व्हाई, मेरी प्रैक्टिस डायरेक्ट प्रैक्टिस है, डायरेक्ट 100% डायरेक्ट। जो पेशेंट कोई हमारे पास आते हैं तो एक पूरा विश्वास, मज़ा आता है, मुझे पता है कि वो विश्वास वाला इशू नहीं है इधर, मेरा तो IVF है, यू नो मेरा IVF है, IVF में सक्सेस रेट, फेलियर रेट, खर्चे का ट्रीटमेंट, इंटेंसिव ट्रीटमेंट, महीना डेढ़ महीने का ट्रीटमेंट, 10-15 साल की शादी, इमेजिन द स्ट्रेस एंड टेंशन एंड एंग्जाइटी। 4-5-6-6 फाइलें लेके आते हैं, सामने बैठते, सर पैसा नहीं है, सर बहुत मुश्किल है, सर घर में टेंशन है, XYZ कितना होता है। ऐसे में विश्वास अगर नहीं रहा तो मैं क्या करूँगा। तो ऑनेस्टली मैं जो भी कह रहा हूँ वो सब बहुत मुमकिन है, बट अपने को एक स्किल्स डेवलप करने पड़ेंगे, वो स्किल्स इस रूटीन ट्रेनिंग में उतनी आसानी से नहीं आते, वो स्पेशली अगर गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में हो या प्राइवेट हॉस्पिटल्स में हो, ट्रेनिंग में दौरान जितना भी पेशेंट लोड है उनको लेके एक लेवल तक इंट्रैक्शन होता है, बट एक पॉइंट के बाद इंट्रैक्शन वो लेवल नहीं जाता और वो अपने आप से नहीं आने वाला। यू हैव टू मेक एन एफर्ट, आएगा तो हर एक को आएगा, बट एफर्ट के बगैर नहीं आएगा। वॉट यू जस्ट नाउ सी इज द टिप ऑफ द आइसबर्ग, और सफर समंदर के उस लेवल के नीचे बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। ये हर कोई पत्थर नहीं उठाते, हर कोई बोतल से नहीं मारते, बट जाते जाते डीन सर के ऑफिस में जाके, सर आपके यहाँ पे बहुत बराबर नहीं हुआ ट्रीटमेंट, हमारा भाई का तकलीफ हुआ, हमारी बहन को देखा नहीं उस दिन, राउंड पे कोई आया नहीं, ऐसे बहुत होता होगा। तो वो अंडर द सरफेस वाली नाराजगी भी तो नहीं चाहिए हमको, क्यों, बिकॉज हम लोग कितना काम करते हैं, यू नो क्या, ये PG वाले भी लोग जानते हैं कि वार्ड में क्या लेवल का इन्वॉल्वमेंट रहता है, क्या लेवल का कमिटमेंट है, दिन रात खाना नहीं देखा है, सोया नहीं है। तो सर मुझे याद है KM हॉस्पिटल में हम लोग इमरजेंसीज करते थे, वो बगल में धारावी का वर्कलोड था, रात में कोई बेबी का हाथ पर बाहर आया है, कोई कैसा आया है, कोई कन्वर्जन से, और उठकर दिन भर रात भर इधर एक वाड़िया हॉस्पिटल में 30-30 डिलीवरीज होते थे, इधर एक डिलीवरी उधर एक 1-2 सेक्शन फोरसेप्स वो काम करते समय, हम देखते नहीं है सुबह शाम है, भूख लगी है कि सोया है नहीं सोया, हम करते हैं बस जो करना है करते हैं। अब ऐसा लेवल पे अगर हम लोग कोई काम करते, दिल से काम जब करते हैं तो कहाँ पर आ गई बात कॉम्प्रोमाइज की। जरूरी नहीं है, वो प्रोफेशन वैसा ही है, काम वही है। इमेजिन करो वी आर एक, देखो ऐसा मैं अभी आप सुबह से क्या बता रहा हूँ आपको, सुपर मशीन ऑफ द वर्ल्ड, इस दुनिया का कोई मशीन अगर है वो है ह्यूमन बॉडी। अब जो फर्स्ट MBBS वाले जब एनाटॉमी में जाएंगे ना, प्लीज कल से जब नाइफ चलेगी ना तो याद रखना ये इंसान था, ये इंसान जिंदा था, ये इंसान, मैं बताऊं आपको, मैं इंग्लैंड से निकलते हुए मेरे मन में यही था कि यार इंडिया में एक बंदे ने मुझे मरने के बाद सिखाया है, मुझे जाना है वापस। वो एहसास था कि मैं आज अगर डॉक्टर हूं तो एक डेड बॉडी ने हर जान जाने के बाद उसकी बॉडी का मैंने कट करके हर मसल देखा है, उसका हार्ट निकाल के देखा है, क्या फर्ज बनता है मेरा, मेरा क्या देना बनता है। तो उस एनाटॉमी डिसेक्शन हॉल में जाते समय हमारी भावनाएं कैसे होनी चाहिए, क्या हम वहां पर कॉस्मेटिक्स लगा के जा सकते हैं, क्या हम वहां पे गप्पे शप्पे करके टाइम पास लाफिंग वो डेड बॉडी के बगल में ये सब कर सकते हैं क्या, कैसा हमारा मन चाहिए। अगर हम सेंसिटिव डॉक्टर बनना है तो शुरुआत वहां से हो रही है, कट करते समय हाथ कैसा काटेगा, कौन सा मसल कितना काटेगा, वो कोई टिश्यू खींचना है तो कितना खींचेगा, एज इफ उसको पेन होने वाला है, क्या वो एहसास हम रख सकते हैं क्या, सोचो। आज जो अवेयरनेस है, हमको पता है हमारे पेट में दर्द होगा तो क्या होगा, आज कोई मुझे काटेगा तो क्या होगा, तो वही अगर किसी डेड बॉडी का है तो उसका हक नहीं बनता कि सेंसिटिविटी रिस्पेक्ट से वो काम किया जाए।
तो कॅडावर इज युअर फर्स्ट टीचर, कॅडावर इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट टीचर. और हर एक अपना कैडेवर, अपने दिमाग का क्या करूं यार, दिमाग से कुछ नहीं बना मैं, वो कैडेवर ने मुझे नहीं होता तो क्या मैं डॉक्टर बनता, किताबें पढ़ के डॉक्टर बनता क्या? तो इसका जो एहसास अगर अंदर से ऐसा कोट कोट के भरा होगा ना जब, तब हर चीज़ सही होगी. एक अवेयरनेस जगेगा, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का एहसास हमेशा रहेगा कि मेरा क्या कर्तव्य बनता है, मैं क्या कर सकता हूँ दूसरों के लिए. अगर एक आदमी जान जाने के बाद मुझे बना दिया डॉक्टर, तो मैं जिंदा रह के क्या कर सकता हूँ? ये एहसास जब आएगा ना, देखो कैसा कैसा हाथ चलेगा, कैसा दिमाग चलेगा, कैसे लोग आपके पीछे लगेंगे, यार ये डॉक्टर चाहिए मेरे को, वो डॉक्टर चाहिए, आज नहीं है क्या ड्यूटी पे, मैं कल आता हूँ, फिर वही चाहिए मेरे को, होगा तो वो प्यार मिलेगा आपको. तो ये अपने कुछ बदलना है. कैसे करना है अवॉइड? पर्सनैलिटी डेवलपमेंट करना है, गुड मेडिकल ट्रीटमेंट देना है, हॉस्पिटल्स बनने हैं, इंक्रीज नंबर ऑफ डॉक्टर्स, इंक्रीज गवर्नमेंट डॉक्टर बनाओ, अस्पताल बनाओ. अरे क्या डॉक्टर बनाओ यार, पेशेंट कम बनाओ ना, पेशेंट कम करो ना. पेशेंट कैसे कम करेंगे, उसके बारे में क्या हो रहा है. प्रिवेंटिव सोशल मेडिसिन तो सबसे लास्ट इंपॉर्टेंट पोस्ट ग्रेजुएट सब्जेक्ट है. समय आएगा पीएसएम विल बिकम द मोस्ट इंपॉर्टेंट पीपल डॉक्टर, समय आएगा. कोरोना ने उतना भी सिखा दिया कि प्रिवेंटिव एंड सोशल मेडिसिन विल बिकम वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स ऑफ मेडिसिन. होना भी चाहिए, क्योंकि प्रिवेंटिव इज बेटर देन क्योर बोलने की क्या जरूरत है क्या? तो हम अगर डॉक्टर चाहिए, अस्पताल चाहिए, तो वो कभी पूरी बात नहीं होगी. 125 करोड़, 135 के, 150 के, 200 के, 400 करोड़ के लिए कहां से अस्पताल बनाएंगे? प्लीज टेल मी, कहां से अस्पताल बनाएंगे? और सच में इंग्लैंड और अमेरिका ये सब करके सक्सेसफुल हो पाए हैं क्या? हैव यू वन द बैटल अगेंस्ट डिजीज? अरे डिजीज ही मत करो, लाइफ को इजी करो ना. उसका तरीका अगले अभी दो मिनट में हम बता देंगे आपको. कितना भी गवर्नमेंट सोचे, कितना भी हम लोग करें, कम्युनिकेशंस करें, यू नो, कितने भी कायदे बनाओ, चाहे जेल में डालो, प्यार को जबरदस्ती नहीं करा सकते आप. रिस्पेक्ट जबरदस्ती नहीं आएगा, रिस्पेक्ट लाना है, ट्रस्ट लाना है, प्यार रिश्ते में लाना है, तो वो हमारे से ही होगा. हमें ही वो समझना पड़ेगा कि हमें वो करना है, हमारी जिम्मेदारी रहेगी. अवेयरनेस भी करेंगे, मैं कहता हूँ ना, मिलकर टीम बनाते हैं. पूरी महाराष्ट्र में तो करना ही है अपने को, टीम बनाते हैं और गांव गांव में, घर घर में जाके क्या मदद करना है देखते चलो. है तैयार तो बोलो, मैं एट द एंड ऑफ द सेशन मुझे बोलना कौन तैयार है करने के लिए. चल पड़ेंगे और फिर दिखा देंगे. हमें और कुछ नहीं बोलना, हमें बोलने से कुछ नहीं करना, काम से दिखा देना है कि हम क्या कर सकते समाज के लिए. है वो जुनून तो बोलो, आई एम सीरियस. ओके, करेंगे. किसके लिए करेंगे यार? अपने लिए ना, अपने लोगों के लिए, अपने घर के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए. जब हम अपने आप को इतना प्यार करते तो जो करोगे अपने फायदे का ही रहेगा. कम्युनिकेशन इज अ टू वे प्रोसेस, रीचिंग म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग इन विच पार्टिसिपेंट्स नॉट ओनली एक्सचेंज इन्फॉर्मेशन, आइडियाज, मैं जो अभी बता रहा था ना, इमोशंस, वो थोड़े भाई जैसी बात करो, एक और लेयर ड्रॉप करो. घर वाला, अभी कल ही मेरे को एक पेशेंट का फीडबैक आया, पॉजिटिव आया, जयपुर से आके ट्रीटमेंट किए थे, आईवीएफ का ट्रीटमेंट था, 38-39 की उम्र थी और बहुत मुश्किल था. एएमएच, जो भी थोड़ा बहुत जानते हो, एएमएच लेवल लो था, एक्स कैपेसिटी कम थी, 39 की उम्र आई थी और सक्सेस रेट 5-10-15% ऐसा था. सक्सेसफुल हो गया ट्रीटमेंट, मैंने, वो जयपुर चले गए थे, मैंने फ़ोन पर खबर दी, सर मैडम आपका रिपोर्ट आया है एंड दैट्स गुड न्यूज़, टेस्ट इज़ पॉजिटिव. तो उनका कॉमेंट ये था कि सर जब हम करते थे ना आपके साथ तो बड़ा भाई बात करता है ऐसा लगता है. मैं आई एम नॉट जोकिंग, मैं अपनी बड़ाई नहीं कर रहा हूँ, बट आपको जब बता रहा हूँ कैसे पेशेंट्स, ऐसा लगा ही नहीं कभी डॉक्टर से बात कर रहे थे, ऐसा लगा घर का कोई बड़ा भाई अपने से बात कर रहा है. तो वो है, बाय द वे ये तो सक्सेसफुल हुआ तो अच्छा बोलते हैं ये लोग. फेलियर का भी फीडबैक लेते हैं हम लोग, आईवीएफ फेल जब होता है तभी भी फीडबैक लेते हैं. आप बोलता क्या लगता है आपको, तो ऐसा नहीं होता उसमें कभी कि हाँ तुम लोगों ने काम नहीं किया, तुम्हारा कुछ गलत हुआ होगा, ऐसा कभी नहीं आता. तो ये ट्रस्ट आप मिला सकते हैं. आई नो बड़े बड़े अस्पतालों में बहुत होता है, बहुत लोड है और कहाँ कौन किसको समझता है, कौन किसको जानता है, बट आप लोग अकेले पढ़ोगे एक दिन, वहाँ पर वो सब बाहर आएगा स्किल्स. आपको एक सेंडर है, आपको कुछ एक मैसेज देना है, जो हमारी ये बातें चल रही थी, वी वॉन्ट टू टेल समथिंग टू द पेशेंट, एक मैसेज है, कोडिंग दिया है, भाषा यूज़ की है, बॉडी लैंग्वेज यूज़ किया है, बीच में बहुत बैरियर्स है, वो पेशेंट विश्वास नहीं रख रहा है, वो पेशेंट को कुछ डाउट है,
उसको किसी ने कुछ कान में भर दिया है, ये झूठा ऑपरेशन है, ये नहीं करना चाहिए, क्या क्या डाल दिया है, तो आप जो बोल रहे हैं वो सुन नहीं रहे हैं, बहुत बैरियर्स है। अब फिर भी एक मैसेज जाना है और फिर उसका मतलब निकालेंगे, मतलब निकाल के रिस्पॉन्स देंगे, ये साइकिल अगर हमेशा पूरा होता गया क्या प्रॉब्लम आएगा? कुछ भी होने तो कुछ नहीं होगा, नेवर विल देयर बी अ प्रॉब्लम, नेवर। तो इसमें रिटर्न कम्युनिकेशन होता है, वर्बल होता है, नॉन वर्बल होता है, इमेजेस को लेके, देयर टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन एज यू नो। और अगर मेनली तो वर्बल जो है उसमें प्रेजेंटेशन काम करता है, हाउ आर यू प्रेजेंटिंग योर सेल्फ, डू यू गो टू द वार्ड ऑन चप्पल्स, जीन्स, टी शर्ट्स, यू नो, लॉट ऑफ फ्रेग्रेंस, लॉट ऑफ कॉस्मेटिक, लॉट ऑफ ज्वेलरी। अब दो मिनट के लिए बेड में बैठ के देखो, पेशेंट देख रहा है वहां से, यार मेरे को बहुत दर्द हो रहा है, एंड वहाँ डॉक्टर आते इतना फ्रेग्रेंस आ रहा है, वो सब मेकअप में ज्वेलरी दिख रहा है, तो क्या वो सही शुरुआत हुई? लेडी डॉक्टर के, हाँ आई लाइक द डॉक्टर, ये पहला इंप्रेशन होना ही पड़ेगा। आधी बैटल तो उधर ही जीत ली कि उनको ठीक लगा आपकी तरफ देख के, आंखों का पहला कॉन्टैक्ट जो हुआ वो कॉन्टैक्ट में उनको लगा कि यस सही है, वो पहला फीलिंग। ये जो ह्यूमन क्रिएशन है ना हमारी बॉडी की, शायद से आप लोगों ने इतना गौर से देखा नहीं अपने आप को, बट आंखों में जो दम है, सुनने की जो ताकत है, बोलने की जुबान की जो ताकत है, यार वो क्या है मालूम है क्या? उसको सच में हमारे एजुकेशन ने दिया क्या? मैं तो जाने वाला हूँ स्कूलों में, स्कूलों में जाना है, स्कूलों में जाने के बच्चों से बात करनी है, पांचवी से लेके बच्चों से बात करनी है, यार चलो क्या लाइफ है सीखना है हमको, वो बच्चों को ऐसा जगाना है ना, एंड यू कैन ओनली इमेजिन क्या बनेंगे वो, क्या बनेंगे वो, ऐसे बनेंगे एक एक ना कि मतलब हमारा देश था वहाँ पे, मैं बार बार वहीं पे आ रहा हूँ, 2-4-5 हज़ार साल पहले ही हम वो मुकाम पे थे, जो नॉलेज इंडिया में था वो कहीं नहीं था, बहुत कुछ था जो गया है, चलाया गया है, अब हम उसको कहीं ना कहीं खोज के निकाले तो हम वही लोग हैं अंदर से, बट सिचुएशन बदल गई, बदलाई गई है, और आज के बाद तो हम ऐसे ही रहेंगे, अगर आप लोग नहीं उठेंगे तो हम ऐसे ही रहेंगे, एक मार्केट बने हुए रहेंगे दुनिया के लिए, 135 करोड़ का मार्केट, उसमें तरक्की वाला, क्रिएटिविटी वाला कुछ नहीं है, बस वो बनाएंगे हम खरीदेंगे, वो बनाएंगे हम खरीदेंगे, जिंदगी भर के लिए नौकर रहेंगे हम, आपके गुलाम रहेंगे, है गुलामी ही है, समझ लो, समझ लो। तुम्हारे थिएटर्स में कितने फॉरेनर्स खड़े होते हैं सीखने के लिए, तुम्हारी कितनी किताबें हैं जो इंग्लैंड में यूज़ की जा रही है या अमेरिका में यूज़ की जा रही है, क्यों नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता, कितना है तुम्हारे पास नॉलेज, पेशेंट लोड, क्लिनिकल एक्सपीरियंस, कितना है, पर हम बस वो उसी में लगे पड़े हैं, भागा दौड़ी प्रैक्टिस क्लिनिकल ये वो, फाइनेंशियल मैनेजमेंट कुछ आता नहीं है, बाय द वे जस्ट आउट ऑफ द वे, कोविड में मैंने बहुत कुछ किया है, कोविड के समय में लॉकडाउन था, अस्पताल 4 महीना बंद था, मैंने क्या क्या सीखा पता है, और मैं आपकी बॉडी की काबिलियत के बारे में क्यों बता रहा हूँ, बिकॉज मैंने डीप डाइव लेके देख लिया मेरे वैसे क्या क्या और आया, मैं वीडियो एडिटिंग कर सकता हूँ, ये पावर पॉइंट प्रेजेंटेशंस में आजकल जरा और गहराई में जा चुका हूँ, फाइनेंस, मैं पैसे की नहीं बात कर रहा हूँ, पर्सनल फाइनेंस मैनेजमेंट, मेरे को कभी पता ही नहीं चला ये क्या होता है, प्रोविडेंट फंड, पेंशन स्कीम्स कैसा रहता है, ये कैसा मैनेज करना है, तो आपको अगर दूसरों को मदद करना है, पैसे को मैनेज करना है, तो फर्स्टली यू शुड नो योर फाइनेंशियल मैनेजमेंट बेसिक। मैं बताता हूँ चैलेंज देके, 50% लोगों को आपके मालूम नहीं है फाइनेंस कैसे मैनेज करना है, चैलेंज देता हूँ, कितना इंश्योरेंस चाहिए, लाइफ इंश्योरेंस चाहिए कि नहीं चाहिए, हेल्थ इंश्योरेंस कब लेने का चाहिए, कि कौन से हेल्थ इंश्योरेंस क्या क्या पैरामीटर्स होने चाहिए, पेंशन स्कीम्स क्या होती है, रिटायरमेंट के लिए क्या प्लानिंग बनाई है। आप सोचोगे सर कितना पेंशन मिलता है, अरे हमको स्टाइपेंड 2000 रुपया था, 2000 रुपया, 2000 में से कैसे करके 200-400 रुपये बचाते थे, वो बहुत था 2000, अब आई नो आई डोंट नो, अच्छा 2 का 40 हुआ 50 हुआ मुझे नहीं मालूम, जो भी है जो भी है, इनफ है, सच में इनफ है, मैं किसी की तरफदारी नहीं कर रहा हूँ, मैं किसी को आपको अगेंस्ट नहीं बोल रहा हूँ, बट जो भी है यार, बट प्रॉब्लम क्या है, है प्रॉब्लम, अब उसमें ज़्यादा नहीं समय है जाने के लिए, लेकिन मैं जाने वाला हूँ अगले हफ्ते MUHS में, और मैडम कनिटकर मैडम से बोलने वाला हूँ कि मैडम प्लीज़ हमको जरा और भी करना है, ये अवेयरनेस क्रिएशन का एक अलग एंगल भी लेके जाना है कॉलेजेस में, तो आपको एक समझ आ जाएगी, ऑनेस्टली मैं कह रहा हूँ, वेरी सिंपल, बदलता नहीं है, बस घर लेना है,
अरे घर लेना है कितना ईएमआई कितना परसेंट होना चाहिए तुम्हारी इनकम का, अरे पता नहीं, वो ईएमआई के पीछे जान चली गई। फिर क्या है, 4 BHK, अरे क्यों चाहिए 4 BHK, क्यों चाहिए वो मर्सिडीज अगर कोई सोचता है तो, या इवन बड़ी गाड़ी चाहिए, अरे कुछ नहीं है वो गाड़ी में, वो यहाँ से वहीं ले जाएगी ना, वो गाड़ी क्या अपना औकात तय करेगी क्या? ऑनेस्टली मैं बोल रहा हूँ, मैंने सब बेच दिया है, गाड़ी वाड़ी बेच दिया है, घर भी बेच दिया है, सिंपल। अब नजरिया बदलो, जरूरतें बदलो, सब सिंपल होता है, सडनली यू फील अरे यार कुछ टेंशन ही नहीं है। फिर आप बोलोगे यार फिर किस लिए जी रहे हैं, अब बताता हूँ किस लिए जी रहे हैं, पैसे के लिए नहीं जी रहे हैं, ये सुपरफिशियल मटेरियलिस्टिक आनंद के लिए नहीं जी रहे हैं। मैं नहीं कह रहा हूँ सही गलत, आप करो, करके देखो, मैं गलतियाँ कर चुका हूँ, मेरे घर है, लंदन में भी घर है, इंडिया में है, वो सब कर चुका हूँ, और मैं कह रहा हूँ आप लोगों को कि इस रास्ते मत जाना, उसके नीचे कभी मत जाना, सिंपल। अपनी ज़रूरतें क्या है, मुझे एक छत चाहिए, मुझे बेसिक कम्फर्ट चाहिए, मुझे लाइफ में जो जितनी चीज़ें चाहिए वो कम्फर्टेबली चाहिए, उसके बाद मुझे पता है मुझे वो सब नहीं चाहिए, उसके बाद मुझे कुछ अलग देखना है, तब देखो मज़ा कैसे आएगा। अगर हम टीम बना पाएंगे ना और इस तरह का लॉजिक पे हम सब लोग चल पाएंगे तो ये प्रोसेस मैसेज आगे जाता जाएगा, ये नए नए मेडिकल स्टूडेंट्स हैं उन तक जाएगा। मेरे को तो फर्स्ट MBBS सेकंड MBBS पे मेरा नज़र है, इन लोगों को अगर चाबी बैठ गई ना तो मेरे ख्याल से वो सही रास्ता पकड़ लेंगे। ओ उसमें फाइनेंशियल मैनेजमेंट भी सिखा दूंगा, योगा भी सिखा दूंगा, ये तो मेडिकल वाला तो छोड़ दो, वो तो आप लोग MD MBBS में सीख ही लेंगे, बट अपने को तैयारी रखनी पड़ेगी। ये सुपर मशीन जो है ना, ये हैरानी है सच में, क्या बनाया है, मतलब हमारे अभी ये योग के साहेब जो अभी थोड़ा देर में डेमो करने वाले हैं वो आपको दिखाएंगे ट्विस्टिंग कैसा होता है, हमारे स्पाइन में कितने मसल्स हैं, वो मुझे उन्होंने परसों इक्वेशन दिखा दिया, सर 120 छोटे छोटे मसल्स हैं हमारे स्पाइन में, 120, और ये जो ट्विस्टिंग मोशन हम लोग जो शायद से दिन भर में कभी करते नहीं हैं, इसकी वजह से वो छोटे छोटे जो पैरास्पाइनल इंटरकोस्टल इंटरस्पाइनल सॉरी जो मसल्स हैं सब वो डीजनरेट हो गए हैं, उन तक ब्लड सप्लाई ही नहीं जा रहा है, उनको ऑक्सीजन नहीं पहुंच रहा है, वो मर गए हैं। अब हमारे 600 प्लस मसल्स के में से 120 मसल्स अगर हम मार रहे तो हमने क्रिएटिविटी वाला क्रिएटर बोलेगा यार तुम लोगों को इतना कुछ दिया है, तुमको उसका कुछ है ये नहीं है क्या, वैल्यू नहीं है, तो मरो, फिर बैकएक आएगा, फिर बुढ़ापे में वो सब होगा, मेरे भी आएंगे डोंट वरी, बट मैं सोच रहा हूँ कि वैसा आने नहीं देना चाहिए, तो आपको भी नहीं आना चाहिए इसके लिए, इस सुपर मशीन के डॉक्टर हैं आप लोग, गाड़ी नहीं ठीक कर रहे हो, क्रिएटर की सुपर मशीन जिसके अंदर झांक कर देखते हो जब एनाटॉमी में डिसेक्शन हॉल में, तब पता चलता है कि ये क्या बनाया है यार, क्या है, क्या लिवर है ये, क्या किडनी है, कैसे ये काम कर रहा है, क्या कम्युनिकेशन है पूरी बॉडी के अंदर, ये क्या है क्या, तो हैरानी हो के कैसे हमने करना चाहिए कि यार आई एम द डॉक्टर ऑफ दिस मशीन, दैट इज व्हाई दे कॉल यू गॉड, कि भगवान की गई क्रिएशन के रखवाले बन गए तो क्या बन गए, चाहे वो साइकाइट्री हो, चाहे वो एनाटॉमी सर्जरी हो, फिजियोलॉजी जो भी हो, ये मशीन के रिलेटेड अगर फिर योग भी कर लिया और ऐसा बहुत कुछ कर लिया और इतना कुछ सीखा मैंने, मजा आ गया, आई टेल यू ब्यूटीफुल, और सब ऑनलाइन होता है आजकल, सब ऑनलाइन, यू डोंट हैव टू गो एनीवेयर। तो एम्पथी क्या चीज़ होती है, लोगों से जैसे मैंने अभी बताया इनको कि थोड़ा सा एम्पथी और आ जाती, एम्पथी कि मेरी प्रॉब्लम्स को लेके मेरे से कनेक्ट थोड़ा और हो जाते तो थोड़ा और मज़ा आ जाता, उसमें जो कह रहा था ना मैं कि पार्टनरिंग करना, अरे यार ऐसा कह देता ना, अगर ऐसा कह देते आप बहुत डरे डरे लगते, क्या बात है, ऐसे क्यों डरते हो, है ना, हम लोग आपको कोई प्रॉब्लम है तो हम करेंगे ना ठीक, अरे क्या मज़ा आता, अगर आप उस इमोशन को नेम करते ना, अरे क्यों डरते हैं आप, हमने बहुतों को ठीक किया है, और मैं नहीं कहता मुझे नहीं पता क्या होने वाला है, लेकिन मुझे विश्वास है कि आप मेरी बातों को मानोगे ना तो आप अच्छे हो जाएंगे, मुझे मैं तो कोशिश करूँगा, और कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो हम है ना, क्या टेंशन लेते, ऐसी बात करो ना, मज़ा आता है। तो दीवारें सब टूट गई यार, तू तो मेरा बड़ा भाई निकला, हाँ तो मैं करूँगा, अब बोल क्या करना है, ऐसे होता है। तो वो नेम द इमोशंस, अरे डरे क्यों हो, मैं समझ सकता हूँ आप कैसे फील कर रहे हो, आपकी जगह कोई भी होगा तो ऐसा ही फील करेगा, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, सपोर्ट है ना, हम है ना। अब होता क्या है ना, हमारे ये मेडिकल ट्रेनिंग के दौरान ये सब इतना देखा रहता है कि देखते देखते हमारे एम्पथी कम हो जाती है, हमको लगता है क्या कल भी 10 पेशेंट के हाथ पैर टूटे देखे हैं, कल भी किसी का ब्लड देखा है,
में क्या है, ऐसे करके धीरे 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 कुछ नहीं रहता इसका। तो आई कॉन्टैक्ट जरूरी है, कैसे आप पेशेंट की तरफ देखते हो, कैसा स्माइल है, कैसे अपना दुख दर्द पीछे छोड़ के सामने एक अलग फेस है, इसको प्रोफेशन कहते हैं। प्रोफेशनल्स हैं जो अंदर का कुछ बाहर दिखाएंगे नहीं, चाहे कुछ भी हुआ हो। बॉडी लैंग्वेज बहुत कुछ कर देती है, लिसन करना है। अभी थोड़ी देर पहले एक था मजाक मजाक में, संगीत को मैं बहुत ही पुश कर रहा था, अब संगीत बोला जाने दी इसकी कुछ बात सुनेंगे ही नहीं, वो अपनी चल पड़ा। मैं बोला डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब डॉक्टर साहब, मैं चार बार चिल्ला रहा हूँ, डॉक्टर साहब तो कुछ सुनने को तैयार नहीं है, हो ही नहीं सकता संगीत। मैं कह रहा हूँ डॉक्टर साहब तो फट से बंद होना है, नो वे, उसके बाद आप कुछ बोल ही नहीं सकते। अरे क्या बात है, कुछ बोलना है आपको, ऐसे आपको रुकना ही है, आप कितना भी डर जाओ, कितना भी लगे कि ये मेरे को और तकलीफ देगा, इसको बोलने को ही नहीं उसका एटीट्यूड ये था कि इसका आवाज ही बंद कर देते हैं ताकि मैं इसको दबा दूं, वो नहीं चलता। नॉन मेडिकल लैंग्वेज थोड़ा एंजियोप्लास्टी स्टेंट वगैरह में तुरंत पीछे मुड़ के दो शब्द दो स्टेप्स पीछे लेने। देखिए एंजियोप्लास्टी जो है ना, मतलब क्या किया हमने, वो आपकी ब्लड वेसल जो है ना जहाँ से खून जाता है ब्लड में, वो बॉडी लैंग्वेज में भी आना है। टोन भी आवाज का ऊपर नीचे होना है, थोड़ा टोन वेरिएशन आ जाता ना तो और भी उसका इम्पैक्ट आ जाता। पॉइंट तो सब था, नॉलेज इन्फॉर्मेशन तो सभी था, थोड़ा सा और कनेक्ट होने की ज़रूरत थी और वो और आ जाता। दिमाग ठंडा और जबान पे शक्कर, ये फोटो याद रखोगे, कभी भी दिमाग गर्म हो जाएगा तो सोचना है ठंडा करना है जबान। ऐसा होता है कभी कभार सामने वाला पेशेंट को देख के बहुत कभी कभार इरिटेशन आ जाएगा, बहुत ऐसा लगता है क्या बोलूं मैं, याद दिलाओ कूल डाउन अंदर से वो करते रहना अपने आप को। स्पेशल सिचुएशंस में बैड न्यूज होता है, एक बैड न्यूज कर लेते हैं एंड विल कम देयर। टाइम 4:45, सॉरी आई नीड टू लुक एट द टाइम बिकॉज हम लोग पहले पूरा दिन करते थे पता है, शुरू जब किए थे ना तो सुबह 9 से लेके, पर प्रैक्टिकल इश्यूज आते थे, फिर लंच टाइम को लोग जाते थे प्रॉब्लम होता था, तो अभी हमने 3-4 घंटे में एक स्क्वीज किया है। लेट्स सी, ओके प्रणाल आइए। ब्रेस्ट बायोप्सी हुआ है, बायोप्सी का रिपोर्ट कैंसर करके आया है, ये खबर उनको पता नहीं है, खबर देनी है, जल्दी जल्दी करो समय कम है। एनीवन गुड, अरे दो दो हाथ, आई एम सो हैप्पी, ग्रेट, वेल डन। आइए अब लेडी को लेते हैं, थैंक यू, गिव अ नाइस राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर हर प्लीज, थैंक यू। इधर आइए, आपका नाम? माय नेम इज शिल्पा सेंटा, आई एम फ्रॉम सेकंड ईयर एमबीबीएस डीयूपीएमसी। शिल्पा सेंटा, हेलो मैम। हेलो, हेलो सर, हेलो, माय नेम इज शिल्पा सेंटा, आई एम अ डॉक्टर एट डीयूपीएमसी। हेलो शिल्पा। हेलो डॉक्टर, आपको कौन सी लैंग्वेज कंफर्टेबल होगी? कोई भी चलेगी, हिंदी भी ठीक है, इंग्लिश भी ठीक है, मराठी थोड़ा सा, इंग्लिश हिंदी ठीक है। आप 2 हफ्ते पहले आए थे यहाँ पे? यस डॉक्टर। तो हमने आपकी बायोप्सी की थी। यस yes. तो बायोप्सी मतलब कि आपके जो ब्रेस्ट छाती होती है वहाँ से थोड़े से सेल्स लिए थे एंड हमने माइक्रोस्कोप में स्टडी किया कि मतलब कि वो कैसे है। ओके okay. वही तो हमें बुलाया था आज, वही आज रिपोर्ट देने वाला, रिपोर्ट आने वाला था। तो हम सब ठीक है ना डॉक्टर? हाँ, वैसे डरने की कोई बात नहीं है, रिपोर्ट आ गई ना? हाँ रिपोर्ट आई है, उतना तो टेंशन नहीं है। तो आप मतलब आपकी तबीयत कैसी है अभी 2 हफ्ते से? आपको लम्ब था, कुछ ऐसा दुख रहा है क्या अभी कुछ ज़्यादा? नहीं वैसे दर्द वगैरह तो कुछ नहीं है, मैं एब्सोल्युटली फाइन हूँ।
तो मतलब आप घबराइए मत, थोड़ा सा मतलब हमको कुछ बोलना है आपको। घबराइए मत, इसका मतलब क्या हुआ मैडम? सब ठीक है ना? अभी आप तो कह रहे हैं सब ठीक है, वैसा कुछ है नहीं। क्या बात है डॉक्टर साहब, जो है बताइए, मतलब क्या बात है? मेरे मतलब दिल की धड़कन बढ़ रही है। नहीं नहीं नहीं, जवाब ही नहीं। क्या बात है, बहुत घबराहट हो रही है अंदर से मुझे। नहीं मतलब घबराने की कोई बात नहीं है, ऐसा होता है कोई कोई केसेस में जल्दी होता है, कोई कोई केसेस में बाद में होता है। क्या मतलब पर क्या होता है? आपको आपकी छाती में जो गांठ थी उसमें थोड़े से सेल्स अबनॉर्मल हो गए, मतलब कि थोड़े अलग हो गए। मतलब तो नहीं, मैं डॉक्टर सॉरी मैं समझ नहीं रही हूँ। तो उसको मतलब सिर्फ डायग्नोसिस ऐसा है कि आपको अभी ब्रेस्ट कैंसर है क्या? हाँ कैंसर, इनको कैंसर हुआ है? कैंसर मतलब कि कैंसर कोई बड़ी बीमारी नहीं है, कैंसर ये हर कॉमन चीज है, बस अपने जो सेल्स है वो थोड़ा ज्यादा प्रोलिफरेट हो जाते हैं, मतलब कि थोड़ा ज्यादा काम करने लगते हैं। डॉक्टर हम लोग जहाँ तक जानते हैं कैंसर से तो डेथ ही हो जाती है, तो डेथ हर केस में नहीं होती। एंड बहुत से हमने बहुत से पेशेंट को ठीक किया है, हम बहुत से मैं आप मुझे बता रहे हो मेरे दो बच्चे हैं घर में, मैं भी एक औरत हूँ, तो मैं भी मर जाऊंगी? नहीं नहीं नहीं, मैं भी एक औरत हूँ, मैं समझ सकती हूँ कि आपको क्या लग रहा है, आपके घर में बच्चे हैं, पर ये बस आपको इसमें मरने की कोई बात नहीं है। लेकिन हम आपको ठीक करेंगे, हम आपके साथ है। नहीं डॉक्टर, जब तक मुझे विश्वास नहीं हो रहा है। रिपोर्ट गलत हो सकता है। क्या हम दोबारा रिपोर्ट कर सकते हैं? हाँ, आपकी भी तो गलती होती है। हाँ, नहीं नहीं, आपकी आपकी सिक्योरिटी या आपकी शांति के लिए हम दोबारा भी कर सकते हैं, पर हमने किया है दो बार, तीन बार किया है। हम सीधा ऐसे हम नहीं बोल सकते कि आपको कैंसर है, हम दो तीन बार कंफर्म करने के बाद ही किसी को डायग्नोसिस देते ऐसे। पर अगर आपको ऐसा लग रहा है तो हम डॉक्टर साहब इस उम्र में कैसे हो सकता है? क्या बोल रहे हैं आप? ये थोड़ी लाइफस्टाइल की वजह से होता है, अपने जो बॉडी में थोड़े से केमिकल्स है वो थोड़े ऊपर होते हैं नीचे होते हैं, उसके वजह से हो जाता है। तो क्या हमारे कुछ करने से हुआ है? मतलब इसमें मेरी क्या गलती है डॉक्टर? मैं तो लाइफस्टाइल पे भी ध्यान देती हूँ, खाना पीना मतलब भी अच्छे से किए डॉक्टर, मैं तो लाइफस्टाइल पे भी ध्यान देती हूँ, खाना पीना मतलब भी अच्छे से। अवॉइड किया जा सकता था? अवॉइड कुछ केसेस में हो सकता है, कुछ में नहीं। कुछ में जेनेटिक होता है, मतलब कि आपके फैमिली में कोई हिस्ट्री होगी। मेरे फैमिली में ऐसी कोई हिस्ट्री है ही नहीं डॉक्टर। नहीं मुझे तो ये सच नहीं लग रहा है, ये झूठ हो सकता है। तो क्या मुझे अभी केमोथेरेपी सर्जरी ये सब में से अब क्या होगा? आगे क्या होगा? आगे इसको हम कोई तो मतलब कि सर्जरी से हम रिमूव कर सकते हैं, या तो हम उसमें प्रिवेंटिव मेजर्स आपको दवाइयाँ देंगे, कीमोथेरेपी करनी पड़ेगी तो हम देखेंगे। ये इतना एडवांस नहीं है, आप दो हफ्ते में डिटेक्ट हो गए, आप थोड़े अर्ली स्टेजेस में आए हो, इसलिए थोड़े से हम कर सकते प्रिवेंट। अब इतना ये एडवांस स्टेज नहीं हुआ है। अच्छा, तो एडवांस नहीं है। हाँ, चलो उतना तो है, मतलब ऑपरेशन से हो जाएगा। हाँ, क्या ऑपरेशन भी अवॉइड कर सकेंगे? मेडिसिन लेके हो सकता है, मेडिसिन्स भी दे सकते हैं, पर जहाँ तक हो सके वहाँ तक थोड़ा सा ऑपरेशन करना। बताइए डॉक्टर साहब, हम लोग पहले भी एक डॉक्टर के पास गए थे और उनको भी दिखाया था, तो उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा था, है ना? उनको कुछ नहीं बोले थे, सब उन्हें बोले सब ठीक ही है। आप दो हफ्ते पहले आए थे ना, तो वहाँ अभी बायोप्सी हुए, तो अभी अभी कैंसर डिटेक्ट हुआ है, मतलब वो इतना एडवांस नहीं हुआ है। दो हफ्ते पहले आपने बायोप्सी की थी। महीने भर पहले ही गए थे दूसरा ओपिनियन के लिए, तो उन्होंने कुछ नहीं कहा था, और हमें कोई दर्द भी तो नहीं है। उनका गलत था क्या? मतलब नहीं गलत नहीं है, पर अभी अभी स्टेज में, अभी पहले आपने नॉर्मली सेल्स थे, अभी डिटेक्ट हुआ है, तो ये अर्ली स्टेज है, तो अर्ली में हो सकता है। कैंसर अचानक से हो जाता है, उन्होंने तो नहीं कहा था। क्या उन्होंने नहीं कहा था कैंसर है? वो हमने अभी आपकी बायोप्सी की है, तो आपकी बायोप्सी की है तो फिर हमको पता चला है कि कैंसर का केस है, मतलब ज्यादा एडवांस नहीं है, पर बस लो लेवल पे है, फर्स्ट ग्रेड है। ये रिपोर्ट गलत होने का चांसेस तो नहीं है, हम ऐसी ब्रेक करने मतलब ऐसी न्यूज कभी बिना कंफर्म किए नहीं भेजते कोई भी। लैब से तो गलतियां होती है ना मैडम, लेकिन मेरे तो जीने मरने का सवाल है। लैब ने तो क्या है जो है रिपोर्ट दे दिया। नहीं किसी का जीने मरने का सवाल है तो हम दो तीन बार इसको कंफर्म करेंगे, वो रिपोर्ट को कंफर्म करेंगे। डॉक्टर साफ साफ बताइए, मतलब इनका डेथ नहीं ना होगा, मतलब ऐसा तो नहीं ना?
मतलब जो है बताइए, देखिए मतलब छुपाइए मत कुछ। हो रही है डॉक्टर, ब्रेस्ट कैंसर में कुछ हेल्थ इन्होंने कुछ नहीं किया है, थोड़ी जेनेटिक इश्यू होती है, कोई एक्वायर्ड होता है, मतलब कि नहीं, बट जान बचेगी ना, जान हम जान ब्रेस्ट कैंसर में ये नहीं है कि किसी की जान जा सकती है। हम आपको जितना हमसे हो सकेगा हम कोशिश करेंगे कि आप जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए। ठीक है, ओके डॉक्टर, थैंक यू। इट्स नॉट इजी, इतना आसान नहीं है वो, इतना 150 लोगों के सामने बैठ के तो आसान। आइए इस तरफ, वेरी रियली वेल डन कंसीडरिंग द फैक्ट दैट सेकंड एमबीबीएस में अगर ऑलरेडी वो कॉन्फिडेंस आ सकता है तो सोचो आगे जाने तक। अब वो चेयर वाला थोड़ा ज़्यादा ड्रामा रहे जब मैंने चेयर का इंडिकेशन पहले आ गया था कि कुछ अजीब बात है। एनी फीडबैक, एनीबडी फील्स एनी कमेंट्स? ये मास्क क्या है? मार्क्स पास, पास पास तो मैं जरूर करूंगा, एब्सोल्युटली। अब बाकी तो चलो, मेडिकल नॉलेज नहीं है, सब सर्जरी का डिटेल्स नहीं है, मैस्टेक्टमी कब करते हैं, कीमोथेरेपी क्या, वो सब नहीं है, तो बातों में वो तो क्लैरिटी नहीं आ सकती। लेकिन समझदारी क्या हो सकती है? यू नो व्हाट, मैं जूनियर डॉक्टर हूँ यहाँ की और ये सब मेरे को नहीं मालूम है, बट हमारे सीनियर भी आपसे बात करेंगे, ये डिस्कस होगा, हमारे पास बहुत एक्सपर्टीज है, इस अस्पताल में सब सुविधाएँ हैं, ऐसा हमने बहुतों का ठीक किया हुआ है, ये सब आना चाहिए ना। आप अकेले के सर पे क्यों ले रहे, पूरा टीम है, यू नो, तो यू ऑलवेज ऑलवेज गॉट हेल्प, ये याद रखने का, ये एक का काम है ही नहीं। और हमने ऐसा बहुत देखा है, बहुत किया है, इसके लिए मैं आपको कह रही हूँ कि आप डरो मत। अब क्या, बाय द वे गारंटी भी मत देना कि आप कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, एडवांस नहीं है क्या, जनरली क्या होगा, देखो अभी टेस्टिंग होगी, स्टेजिंग होगी, उसके बाद मल्टीडिसिप्लिनरी टीम का मीटिंग होगा और उसमें वो सब तय करेंगे, तो वो सब थोड़ा सा अवेयरनेस आपको रखना है कि हर चीज़ कोई आपको स्पेसिफिक नहीं बोलनी है, अगर मालूम नहीं है तो झूठ भी तो नहीं बोलना है, गलत भी तो नहीं बोलना है, यू नो व्हाट आई मीन। सो यू डिड रियली वेल आई मस्ट से, सच में कोशिश बहुत अच्छी की इन्होंने, और डिफिकल्ट बात होती है सामने वाला, इमोशनल ब्रेकआउट इज़ नॉट ईजी, एंग्री वाला नॉट ईजी, मारामारी वायलेंस तो छोड़ ही दो, वो तो भले भले की हालत ख़राब हुई है जब 10 लोग उठ रहे हैं मारने को, कुछ नहीं हो सकता। यस, थैंक यू। तो शिल्पा के लिए वन लास्ट राउंड ऑफ अप्लॉज, थैंक यू, वेल डन, ये दे दो, थैंक यू, चलिए बाय बाय, थैंक यू, वेल डन, ओके। हेलो, let's go fast. Now here we go. Basically remember please, jo main even sabko keh raha hu, body language non verbal becomes the most important part. Verbal mein 5-7%, voice tonation mein jo main thodi der pehle keh raha tha na, voice tonation 38%, speed, pause, tone, volume बहुत मायने रखता है। अब अगर मैं उधर बात करते रहता हूँ उनको, अगर कैंसर का, शिल्पा कहाँ गई, हाँ थैंक यू शिल्पा, तो मैं क्या करता, जब वो कहते ना सब ठीक है ना डॉक्टर साहब, तो एक पॉज ले लेता, ये फायरिंग शॉट्स है, पेशेंट को समझ में आ रहा है मेरी तरफ देख के क्या हो रहा है, हाँ मतलब है कुछ आपको बताना पड़ेगा, कुछ इम्पॉर्टेंट खबर है, क्या मैं आपको बता सकती हूँ, तो यहीं पे आधा पात पेशेंट को पता चल चुका है कुछ खबर अच्छी नहीं है, तो फायरिंग शॉट्स जिस तरह से कहते हैं, या तो आप ऐसा भी पूछ सकते हैं कि आपको कितना पता है इसके बारे में, हमने बायोप्सी क्यों की थी, हाँ वो मुझे बोल रहे थे कैंसर या ऐसा कुछ, तो ऐसा अगर आपने सुना तो यू आर राइट, हम उसी के लिए कर रहे थे, उसका रिजल्ट आज आया है, और बहुत इंपॉर्टेंट बात, आपके साथ कोई है ना तो ये खबर शेयर करनी थी आपसे, करूं मैं आपको बता दूं इसके बारे में, हाँ हाँ डॉक्टर साहब, तो इनवाइट द पेशेंट
take the invitation from the patient to share that information. तो इसमें negotiation करना है, verbal non-verbal पे ध्यान देना है. तो इसमें देखो ये खबर देते समय setting क्या है, OPD में आवाज़ ज़्यादा है क्या, privacy है क्या, patient का perception आप कितना जानते हैं. मैं बताऊँ आपको invitation लेना है, spikes करके उसका mnemonic है, फिर देना है देखिए ऐसा हुआ है, ये खबर है, don't worry हम है. फिर emotions को manage करना है, थोड़ा emotional management नहीं हुआ शिल्पा, फिर आप brother के साथ बात करने में busy हो गए और बीच में वो patient रो रही है, तो आपको वो ब्रदर का ज़्यादा ध्यान ना देके इमोशंस का ध्यान देना चाहिए था, उधर बहुत इंपॉर्टेंट था, वो मिस किया थोड़ा आपने. एंड देन स्ट्रैटेजी चलो छोड़ो ना, उसमें क्या है. तो बैड न्यूज़ का ऐसा होता है देखो, फायरिंग शॉट्स देने हैं, और अगर पेशेंट को थोड़ा बहुत अंदाजा है तो यू गो विद द पेशेंट्स पेस, दैट्स फाइन, दीज आर फाइन स्किल्स. ये नहीं आएंगे बिना प्रैक्टिस किए, नहीं आएंगे, प्लीज़ समझ लो मेरी बात. एंग्री पेशेंट, आप कभी कभार क्या इसमें गुस्सा होने की क्या बात है, आप ऐसी क्या बात कर रहे हो, आप समझ लो किससे बात कर रहे हो, हम डॉक्टर हैं, आप उपकार नहीं कर रहे हमको, खत्म, गेम ओवर, नहीं कर सकते. चाहे आपको कितना भी अच्छा ना लगे, यू हैव टू बी स्टिल कंटिन्यूअसली इन द सेम पोस्चर, कंटिन्यूअसली डिफेंस चाहिए. यू कांट बी बीटन और वायलेंटली अटैक्ड, यू कांट डू दैट. डिफेंस है बट डिफेंस वर्बल में नहीं लाना चाहिए. वो रिटन कम्युनिकेशन बेसिक चीज़ें लिखो, सब चीज़ें सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव असेसमेंट प्लान, मतलब हिस्ट्री एग्जामिनेशन डायग्नोसिस, वो तो आपको प्लीज़ नाम लिखना, ब्लीप नंबर लिखना, सिग्नेचर करना एंड में, टाइम, ऑल दैट वेरी इंपॉर्टेंट. टेलीफोनिक कम्युनिकेशन इज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, वे यू हैव टू इंट्रोड्यूस योर सेल्फ. आप एक सर्जरी वाले मेडिसिन वाले एक दूसरे से बात करेंगे, यार मेरे पास एक पेशेंट है, आई थिंक इट्स प्रोबेबली अपेंडिक्स, मैंने नहीं सोचा था वो होगा, मुझे लगा कुछ एक्टॉपिक होगा, तो क्या आके देखेंगे एक्स वाई जेड. तो एक दूसरे का कम्युनिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है. बैरियर्स में क्या क्या हो सकते हैं, क्लास ऑफ पेशेंट, पुअर पेशेंट है, समझ नहीं है, एकदम गरीब है, तो आप उसकी तरफ देखेंगे बोलेंगे यार क्या बताऊं मैं अभी इनको, कैसे समझेगा, यू नो एक बैरियर आ सकता है. या पेशेंट एकदम कुछ बहुत कॉस्मेटिक्स है, एकदम हाईफाई स्टाइल में आए हैं, तो आप सोचेंगे पता नहीं यार ये लोग अभी कि मेरी बात कितनी मानेंगे. ये बैरियर्स बन जाते हैं, यू नो आपकी खुद की मतलब जेंडर डिफरेंसेस की बैरियर्स होती है, फिजिकल सेपरेशन, अंतर जब ज़्यादा है तब. मोबाइल्स हैज बिकम अ इशू, मोबाइल्स हैज बिकम एन इशू. मोबाइल अगर आप लोग ओपीडी में है तो वो साइलेंट पे जाना ही है, अगर बहुत इंपॉर्टेंट है तो. आप मोबाइल में पेशेंट के सामने बैठ के बातें नहीं कर सकते, बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो परमिशन लेनी पड़ेगी. वुड यू माइंड, मुझे ये फ़ोन लेना पड़ रहा है. हाँ नहीं डॉक्टर साहब बोल बोल लीजिए, देन यू कैन बी ब्रीफ इन क्विक. बट ऐसा मत अपनी छूट समझ लीजिए कि पेशेंट तो बैठेगा और बस मोबाइल पे, हाँ बोलो यार क्या हुआ, गाड़ी ठीक हो गई क्या, हाँ भेज देना घर पे, वो सब नहीं चलता. हम लोग अगर करेंगे सोचेंगे पेशेंट को क्या है, समझना पड़ेगा, वो नहीं चलता. अब इसमें थोड़ा मैं फास्ट जा रहा हूँ इंफॉर्मेशन के लिए. आपको क्या करना है, देखो डॉक्टर पेशेंट रिलेशन में यू टेक अ हिस्ट्री, इनिशिएट द सेशन, गैदर इन्फॉर्मेशन, फिजिकल एग्जामिनेशन एंड ऑल दैट विथ अ व्यू टू हैव अ शेयर्ड अंडरस्टैंडिंग. बाद में आप क्या बोलेंगे, देखिए मेरी राय में आपको पेन की वजह अपेंडिक्स हो सकती है, तो मेरे को आपको एडमिट करके एंटीबायोटिक देके, पेन किलर देके आराम दिलाना होगा, और सर्जरी की जरूरत भी कभी आ सकती है, लेकिन हमें ये ऐसा प्लान बनाना है. आपको क्या लगता है, नहीं डॉक्टर साहब मैं नहीं एडमिट करना चाहता. अरे लेकिन अगर अगर प्रॉब्लम बढ़ गया तो, कॉम्प्लिकेशन हो गया तो, अच्छा ऐसा हो सकता है क्या, हाँ ना, तो वही तो है, आपको मेरी राय में एडमिट होना. तो ये शेयर अंडरस्टैंडिंग चल रही है. आप ऐसा नहीं कह सकते देखो अब यहाँ से जाके तुरंत एडमिट हो जाना उधर, डॉक्टर साहब मेरे को तो एडमिट नहीं होना, तो जाओ चलो अपना करो देख लो, तो तुम्हारा देख लो, ये नहीं हो सकता. यू कांट, एटीट्यूड नहीं बदल सकता, वो आपको शांति से ही काम लेना है. तो पेशेंट का सोचो, एक प्रॉब्लम आ गया है, वो अपने खुद के आइडियाज एक्सपेक्टेशंस और कंसर्न्स को लेके आपके पास आए हैं, कंसल्टिंग में आए हैं, फिर फॉलो कर रहे हैं एडवाइस, गुड आउटकम हो रहा है. कि पॉजिटिव साइकिल जितनी बार होगा आपका भी विश्वास बढ़ेगा, पेशेंट को भी आपके बारे में अच्छा लगेगा. हम पुराने ज़माने में जनरली यहाँ फोकस करते थे, डिफाइन द प्रॉब्लम, मेक अ डायग्नोसिस, सीवियरिटी देखो, ट्रीटमेंट कर दो, चलो हो गया काम, हमारा काम हो गया. अब वो ऊपर से इंट्रोडक्शन, लिसनिंग, समय देना. अब शायद से आप बोलोगे सर ओपीडी में 200 पेशेंट, हमने KEM में किया है 100-200 पेशेंट्स है, बहुत बिजी रहते हैं तो उसमें समय नहीं मिलता, अग्री. बट क्या वही होगा बाद में, क्या आप प्राइवेट में जाएंगे तो यही होगा, नहीं, वहाँ पे पेशेंट्स आपके साथ एक्सपेक्ट करेंगे. तो वो और नीचे फिर एक्सप्लेन द प्रॉब्लम,
मेक एन अंडरस्टैंडिंग एंड समराइज द ट्रीटमेंट. ये सब इम्पॉर्टेंट पार्ट आजकल ज़्यादा हो गया. तो आप लोग सोचते हो ये क्या है ड्रामा सब, ये क्यों करना है. अब ज़रूरत है, लोगों की उम्मीदें हैं, एक्सपेक्टेशंस है, अब क्या करेंगे. आप बोलते हैं इसमें समय जा रहा है, बट उनकी ज़रूरत है तो अगर नहीं करोगे तो नाराज़ी आएगी. वही हो रहा है. अरे हम अपना काम किए हैं, ऑपरेशन किए, ट्रीटमेंट कर रहे हैं, आप ठीक हो गए, चले जाइए प्लीज़, अभी क्या है उसमें. नहीं है वो, दैट्स नॉट इनफ, सेटिस्फैक्शन नहीं है. तो ये कंट्रोल जो है ना, वो लास्ट कॉलम इम्पॉर्टेंट है, म्यूचुअलिटी, कि पेशेंट का भी कंट्रोल है, डॉक्टर का भी कंट्रोल है, न कि बस पेशेंट ही बोले जा रहे हैं बिल्कुल नहीं, आप ऑपरेशन करेंगे ही नहीं, तो वो थोड़ा अलग होता है. या डॉक्टर ही बोल रहे हैं बस, मैं कहता हूँ वैसा करो, नहीं तो अपना आप करो, जाओ जो करना है करो, वो भी नहीं चल सकता. सो इट्स नॉट, इट इज़ गॉट टू बी अ बैलेंस्ड अप्रोच. हाँ, अभी हम बैड न्यूज़ का देखे हैं, एंड डेप्थ इज द अल्टीमेट एक्सट्रीम. व्हाट्स द टाइम, टाइम 5 सर, क्या बात है. इफ वी ओवर रन अ लिटल, बिकॉज आई हैव गॉट अ वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन टू कवर, हाफ एन आवर 40 मिनट्स का. तो बैड न्यूज़ तो कवर हो चुका है, डेथ स्किप करना है क्या, क्या आपको क्या लगता है, आपको जाना है 5:30 बजे जाना है, तो दैट्स ओके. डेथ, क्राउड चाहिए, मॉब चाहिए, करेगा कोई, परफॉर्म करेगा तो फट से करेंगे. एनीबडी विलिंग टू परफॉर्म, जल्दी जल्दी बोलो, मेरा समय नहीं, देन वील डू समथिंग. अरे ग्रेट, राउंड ऑफ अप्लॉज प्लीज. इसके लिए तो जिगर चाहिए. My name is Mohammad Nazif. I'm a second year MBBS student at DUPMC Jalgaon. Any four of you, come fast. आ जाओ. चार ही रिश्तेदार हैं हमारे. थोड़ा मॉब बना देते तो मोहम्मद के ऊपर टेंशन डालते. Guys, come on, hurry up. जाने दो, चलो. अरे आ जाओ संगीत, आ जाओ. शुभम, आ जाओ. जस्ट खड़ा रहना है, कुछ नहीं. जस्ट कम, पीछे से आवाज करना है बस. मयूर, शुभम, come on, कोई भी चलो, show some participation guys, come on, don't worry, चलो थोड़ा सा पूछना है बीच में, कैसे हुआ ऐसे सब थोड़ा. Right Mohammad, as and when you're ready, so we are outside the ICU and you're going to tell us this news. Good afternoon everyone. Good afternoon doctor. So I'm the ICU doctor currently working here. My name is Mohammad Nazif. There's some important news that I have to share with you guys. How is my mother, doctor? First you'll have to calm yourself down. There's been a situation in the ward, and I think you guys need to prepare yourselves for an important news. What do you mean are you saying? My mother, how is she? So, you must be aware that she was in a very critical state when we admitted her into the ICU. But she was stable. I mean, when she was fine. She was fine. Last night she was. Yeah, last night she was fine. Yes, but there has been an unexpected situation in the ward, and sadly we couldn't save her. What? We tried our best. My mother has died. Yes. How? No, it can't be possible, doctor. How? You calm down, okay? No, it's not possible, doctor.
See, she was well last night. हाँ मतलब कल रात को बात कर रही थी वो. Yes, but it was an unexpected emergency. We tried our level best and. क्या unexpected? कैसे आप बोल सकते हो? हमने आईसीयू में एडमिट किया था. सुबह से कितनी दवाइयाँ ला के दी है. 2-4 हजार का तो दवाई दिया है. ऐसा नहीं हो सकता. अरे डेथ कैसे हो सकता है? आप लोगों ने कुछ किया होगा. No, इन्हीं no, का no, कुछ no. होगा. इनका ही तो गलती हुई. सर काम हमारी मदर तो बहुत अच्छे थे. नो नो देखिए डॉक्टर साहब आपसे हमसे कुछ छुपाइए मत. प्लीज जो है बोलिए. हमारी मदर को देखना. आप प्लीज आपके किसी सीनियर को बुलाइए यहाँ पे. हमें आपसे कोई बात नहीं. मैम आप काम डाउन करके आप सिचुएशन को समझिए. ठीक है. क्या समझना है डॉक्टर? हमारी माँ खो गए हम लोग. आप बोल रहे हैं हमारी माँ की डेथ हो गई. क्या समझना है सर? एक इम्पॉर्टेंट एक मेडिकल इमरजेंसी थी ये. हमने जब आईसीयू में उनको एडमिट किया था जैसे कि आपने बताया था शी वॉज ऑल राइट. पूरा का पूरा उनके साथ ध्यान रखा गया हमने. बट कुछ कॉम्प्लिकेशंस अराइज हुई सडनली. अरे फिर कुछ कॉम्प्लिकेशन तो आईसीयू में और क्यों नहीं आप लोग मैनेज किया? नहीं थे उनको कोई बीमारी नहीं थी. ऐसे कैसे आप कॉम्प्लिकेशंस बोल रहे हैं मैम? अरे वो सब और 10 लोगों को बुला यार. अपने सब रिश्तेदारों को बुला लो सबको. मैम क्या है ये सब? मैम सर अभी हमें एक न्यूज मिला है. वी आर जस्ट ब्रेकिंग द न्यूज टू यू. नहीं हमको अपनी मदर को देखना है. हमको बिल्कुल विश्वास नहीं. हम आपको जरूर दिखाएंगे. हमको अंदर जाके मदर को देखना है. वेट सर पहले आप. नहीं चलो आप समझिए जरा. नहीं आप आराम से. नहीं डॉक्टर साहब ये हम ऐसा हम चुप नहीं बैठने वाले. पता है मैं कौन हूँ? पता है मैं कौन हूँ सर? हमें पता है. आप बुलाएंगे अभी 100 लोग आ जाएंगे. सर आप पहले बैठ कर बात थोड़ा इनका सब सर चलो आ जाओ. मैं सॉरी इट्स नॉट ईजी ना. इट्स नॉट ईजी. आपने दिल से काम किया है. बहुत कोशिश किया है और कुछ हुआ है. और ये हर चीज़ आसानी से समझा नहीं सकते. बिकॉज मैंने कहा ना सुपर मशीन द मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड मशीन ऑफ दिस प्लैनेट को मैनेज करना. वहाँ गहराई तक हम क्या समझ पाए हैं उसको. तो वैसे होता है वो. एंड देन ऑफकोर्स इमोशंस जाग उठते. तो ऐसे में शांत रहना. वन थिंग ही कुड हैव डन. आप बताओ आप लोग बैड न्यूज़ ब्रेक किए होंगे या पीजी डॉक्टर्स हैं. क्या चीज़ें अलग कर सकते थे वो? इट्स नॉट ईजी फॉर एनी वन. वॉट कुड हैव यू डन डिफरेंटली? कम्युनिकेशन हुआ क्या? मैसेज देना है. कोडिंग किया वो रिसीवर ने सुना. उसका साइकिल बना. बना क्या साइकिल? क्यों नहीं बना? आपको क्या लगा? Were you winning the battle or losing the battle? You are losing. He was honest to say he was losing the battle. तो ऐसे में फिर वो बात हाथ से निकल जाती है. First of all ऐसे में you have to come prepared with all the information कि क्या हुआ. कुछ हुआ ऐसा नहीं. आपको मन में बताना है कि exact explanation जाना चाहिए. Exactly क्या हुआ होगा. फिर 4-10 लोगों को लेके नहीं करना है. आपको एक सही माहौल बनाना है. In a proper room जहाँ पे टिश्यू बॉक्स है, पानी रखा हुआ है, शांति है, आवाज़ नहीं है, 10 लोग नहीं है, बगल में 4 लोग सुन नहीं पा रहे हैं. ऐसा आईसीयू के कॉरिडोर में नहीं बता सकते. फिर 10-10 लोग रिश्तेदारों को लेके बात करोगे तो किससे बात कर रहे हो? यहाँ से वो चिल्ला रहे हैं, वहाँ से वो चिल्ला रहा है. देयर इज़ नो कम्युनिकेशन. तो आप क्या कहेंगे? ऐसा मैसेज भेजेंगे, मैं ऐसी खबर भेजने जा रहा हूँ, देने जा रहा हूँ, प्लीज़ नर्स आप मेरे साथ आइए और इनको भी बता के रखिए मैं ऐसा देने जा रहा हूँ. जस्ट सो दैट एवरीबडी इज अवेयर कि एक हाथ सिचुएशन खड़ी हो गई तो दे नो दैट दिस इज हैपनिंग. और जब आप वहाँ जाओगे तो आप भी उनके 2 इम्पॉर्टेंट रिश्तेदारों को बुला लेंगे ताकि सही बात हो जाए. तो आप एक मैसेज भेजेंगे. अच्छा मिसेस एक जो भी है मालती भाई है उनके 2 इम्पॉर्टेंट जो सीनियर रिलेटिव्स हैं उनको ज़रा बुला लीजिए. तो दोनों को ही बुला लिया पहले. अब अगर दोनों से बात हो गई, दोनों को समझा के मना लिया है, समझा दिया है, उनको समझ में आया तो दे कैन गो एंड टॉक टू अदर्स. फिर वो कहेंगे क्या है वो है. धीरे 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 यू विल बी एबल टू एक्सप्लेन इट प्रॉपरली. बट इसके बावजूद भी बात हाथ से निकल गई तो यू विल हैव टू हैव एन इमरजेंसी बेल. यू विल हैव टू हैव एन एग्जिट रूट.
उसमें से बाहर निकलने के लिए भी अपने को सोच के रखना पड़ेगा कि ऐसा बात हाथ से बाहर जाएगा तो हम क्या करेंगे, वो भी एक लास्ट पार्ट है. ओके सो दैट्स फाइन, मैंने अच्छा झट से कवर कर लिया. या थैंक यू मोहम्मद, आपके लिए एक छोटा सा टोकन. थैंक यू, वेल डन, थैंक यू. जिसका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा है वो ऐसा लाइटेड बल्ब जैसा है, जो नहीं है वो एक बुझा हुआ दिया है. तो अपना जो दिया है वो जलाओ, यू नो. ये देखो, हमारे मेडिकल एजुकेशन में नॉलेज का देना बहुत होता है, स्किल्स ट्रेनिंग बहुत होता है, लेकिन हार्ट का, इमोशंस का, रिश्ता बनाने का ट्रेनिंग नहीं था. आया है सिलेबस में, अभी अभी आया है. तो अभी ये आज का प्रयास ये था कि हार्ट को जगाना था और सेंसिटिविटी, बॉन्डिंग, कनेक्टिंग टू पीपल, दिल से काम करना. और मुझे बता रहे थे, स्वामी विवेकानंद जी भी बोल रहे थे कि हार्ट शुड डोमिनेट इन सो मेनी वेज, और उसका अगर डेवलपमेंट नहीं हुआ तो फिर यही लेवल पे काम रहता है, और हार्ट का इन्वॉल्वमेंट होना बहुत ज़रूरी था. तो हमारे मेडिकल ग्रेजुएट्स इंडिया के, अभी जो लास्ट पार्ट है मेरा, ये तो ठीक है कम्युनिकेशन में आप सब चीज़ें समझ रहे हो, आई नो यू विल डू इट, बट सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है कि इस कंट्री के लिए क्या डॉक्टरों, कैसे डॉक्टरों की ज़रूरत है. वो जो है कि कम्युनिकेटर है, क्लिनिशियंस है, लीडर्स है, टीम प्लेयर्स है, लाइफ लॉन्ग लर्नर्स है, प्रोफेशनल है, ये बनाने के लिए ये कोशिश कर रही है कंट्री. अब क्या उसमें आपका इस बड़े सीन में एक छोटा रोल है, क्या वो रोल आप कर पाने वाले हो? इतने लोगों से कम्युनिकेट करना है, टीम में काम करना है, एनएसएस है, नर्सेस है, वार्ड बॉयज है, मौशीज है, सिक्योरिटी है. क्या हम लोग वार्ड में नर्सेस के साथ वो रिश्ता कर रहे हैं? सोचने वाली बातें हैं. इट्स अ फैंटास्टिक वे ऑफ वर्किंग विद वेरियस पीपल. सो मच वर्क यू डू, सो मच कोऑर्डिनेशन एंड कम्युनिकेशन. मैंने कहा जैसे कि एज अ लीडर यू नीड टू नो टाइम मैनेजमेंट, यू नीड टू नो फाइनेंशियल मैनेजमेंट, एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स, लोगों से बात करना, पीपल मैनेजमेंट स्किल्स, ये सब हमारा काम है. आगे जाके आपको पता चलेगा. ओके सो द डिफरेंस बिटवीन हु यू आर एंड हु यू वॉन्ट टू बी इज वॉट यू डू नाउ. तो अब क्या करेंगे? अपार्ट फ्रॉम गोइंग टू द वार्ड्स, अपार्ट फ्रॉम लिसनिंग एंड ट्राइंग टू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग, और क्या करेंगे? अब ये वीडियो जरा देखते हैं. ओके जरा ध्यान से देखो, जरा ध्यान से देखो, टू पुट द होल थिंग इन द राइट कॉन्टेक्स्ट.
last part that I'm going to talk to you about is what we should do as medical doctors with the responsibility of creating health of the nation. What are things that we can do which are not done yet in that way? Hum hospitals chalate hain, healthcare dete hain, but isse is daire ke bahar ja sakte hain. To abhi hum ye jo health wala angle hai grapple karna. To sahib aa jaiye. Abhi let me explain to you. Jab hum yoga ka training kar rahe the Kaivalya Dham Lonawala mein, to ye sahib jo the wo demo kar rahe the wahan pe, aur unka skills. हमारा वो जो ट्रेनिंग सेशन था वो खत्म हो गया शाम को. डॉक्टर साहब कहते हैं कोलकाता, वेस्ट बंगाल में रहता हूँ मैं. तो मैंने पूरी बात उनकी सुन ली. मैंने कहा आप अच्छा इतना सुंदर कर रहे थे तो मुझे लगा आप वहाँ वहीं के हो. नहीं नहीं, मैं ट्रेनिंग खत्म करके अब घर गया हूँ. आगे क्या करोगे? आगे तो अभी मैं ज्वाइन करूँगा कोई ट्रेनिंग सेंटर या कुछ, उधर जाना. अच्छा उनको वहाँ देखना, दैट्स फाइन, सॉरी करें. मैं सोचा सामने ही देख रहे हैं. तो मैंने उनको कहा देखिए मेरा एक सपना है, मुझे कुछ करना है, और आप जैसे लोग अगर साथ में जुड़ जाएंगे तो अपन कुछ करने को शुरू करते हैं कि हेल्थ के लिए, माइंड मैनेजमेंट के लिए, योग मेडिटेशन प्राणायाम और डाइट और हर चीज़ को लेके कितनी कुछ अवेयरनेस करने का काम बाकी है. तो क्या हम ये काम शुरू करेंगे? तो आप क्या सोचते हैं? सर मैं आ रहा हूँ. तो आ जाइए. तो आप जैसे लोग अगर साथ में जुड़ने लगेंगे, प्रोग्राम फॉर ओवरऑल हेल्थ ऑफ द नेशन, ऐसा अगर हम लोग एक टैगलाइन लेके चलने पड़े तो मुझे लगता है बहुत लोग जुड़ जाएंगे, मेडिकल नॉन मेडिकल, और रिस्पेक्ट जो है वो दिख जाएगा लोगों को कि हम है क्या चीज़. ये दिख जाएगा, यही एक ही रास्ता बचा है तुरंत ट्रस्ट हासिल करने का, तुरंत रिस्पेक्ट मिलने का. बिकॉज दिखना चाहिए, दिखावे के लिए भी नहीं, हमको दिल से चाहिए कि हमको ये करना है. तो मैं अभी दो मिनट के लिए हट जाता हूँ बिकॉज ही हैज समथिंग एक्स्ट्रॉर्डिनरी टू डेमोंस्ट्रेट. साहब आप पहला कौन सा स्किल दिखाएंगे? सुपाइन पोजीशन में. नाउ जस्ट वॉच. और बाय द वे आजकल तो योगा को लेके तो एक्सरसाइज बना दिया. फॉरेनर्स ज़्यादा कर रही है सब, यूके यूएस में ज़्यादा हो रहा है, इंडिया से ज़्यादा. जो इंडिया का था वो एक ज़माने में वहाँ से आ रहा है और एक्सरसाइज हो रहा है, बट द स्पिरिचुअल द माइंड मैनेजमेंट एंगल इसमें नहीं है. फिलहाल आप इसको एक एग्जांपल करके देख लीजिए, विल डिस्कस दैट लेटर. सो ही इज गोइंग टू फर्स्ट डेमोंस्ट्रेट द सुपाइन पोजीशन एंड यू कैन डू एट योर ओन स्पीड. साहब थैंक यू. आप थोड़ा सा बाजू में आ जाइए, थोड़ा जस्ट वॉच. This is called Yoga Mudra. Nidra. और उसके पहले जो उन्होंने किया था वो अर्ध हलासन at 90 degrees. Now you will wonder, यार joints कैसे होते हैं, muscles कैसे काम कर रहे हैं. Try करो बाद में, बाद में ट्राई करो और देखो कहाँ तक पैर उठते हैं. और यही जो क्रिएटर की क्रिएशन है, इसका हमने कितना इस्तेमाल किया है, हमारी फिजिक को क्या किया है, सोचने की बातें हैं. तो ये था सुपाइन पोजीशन में. अब वो प्रोन पोजीशन में
शलभासन दिखाएंगे जस्ट टू शो यू कि बॉडी में क्या क्या क्षमता है. दैट इज मकर आसन. That was Shalabhasana. I will let him have some rest and then he'll show you one or two more. And then I want to discuss something with you. Ke ye kya hai aur kaise isko humko samajhna hai. Fitness ko leke hum logon ka sehat dekhna chahte hain. Khud ke bare mein humne kya kiya hai. Personal question to each of you. If I am going to look after people, have I looked after myself first? Up sitting position mein. Pehle to wo dandasan kiye the. अभी वो पद्म भकासन करेंगे. Sahib, well done. Let him, his muscles have to relax, and then he will show you one more in the standing position. You take your time. Kaisa hai na, koi magic nahi hai. Sab hamare aap mein bhi ye kabiliyat thi. Absolutely 200% hamare aap mein bhi thi ye sab. But humne uska kabhi khyal liya nahi. Humne apne body ki flexibility ko leke, fitness ko leke, breathing ko leke, सोचा ही नहीं कभी. वी लेट इट बी, जाने दो यार, किसको पड़ा है. इसकी कीमत चुकाएंगे 60 के बाद, 70 के बाद. सॉरी इज डूइंग. द ट्विस्ट इन द स्पाइन, द मसल्स दैट वी हैव नेवर यूज्ड, यू नो. तो एट 60s, 70s, 80s जब हमारा बॉडी हमें साथ नहीं देगा, सोचना है थोड़ा. हाँ, आज अगर अपने बारे में कुछ भी करने को शुरू नहीं करो तो फिर मेरे शब्द आपको याद आएंगे. जब 60s में चलने को नहीं होगा या 70s में पीठ दर्द ऐसा होगा कि गोलियों के बगैर नहीं हो पाएगा, ये सब आएगा. एंड यू नो एज डॉक्टर्स व्हाट आई एम टॉकिंग. तो मेरे ख्याल से ये चीज़ों को हमने इग्नोर किया था. जल्द ही हमें यह सब इंट्रोड्यूस करना चाहिए ताकि जो सब बीमारियां हैं वो आगे जाके हम अवॉइड कर सकें. काफ़ी लंबर स्पॉन्डिलोसिस, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, बहुत कुछ चीज़ें हैं अवॉइड कर सकते हैं. एंड वील डू वन मोर लास्ट वन. किसी को आके इनके साथ एक ट्राई करना है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं. किसी को आके कुछ अपना, एनीबॉडी डज योगा हियर इन द रूम रेगुलरली. संगीत तो चलो आ जाओ, संगीत तो एकदम मल्टीपर्पज है. अब ही इज डेमोन्स्ट्रेटिंग, आप उधर आ जाइए उस तरफ, चप्पल निकाल दीजिए. नहीं मैट, अच्छा दे दो, संभालो वायर, एक मिनट. हाँ,
आराम से, बस एक वृक्षासन करना है, आप देख लो पहले उनको, आप करते हो शायद से सूर्य नमस्कार करते हो, बट अभी ये जो करने वाले हैं वो थोड़ा ट्राई करो, डोंट वरी सिंपली है, बाय द वे जितना होगा उतना ही, कुछ भी करने का नहीं है आपने, कुछ भी करने का नहीं है, बट समझना है क्या क्या हो सकता है और उसका एक प्रोसेस होता है धीरे धीरे डेवलप करने का, वो करना है तो कर सकते हो. लेट्स सी वृक्षासन नेक्स्ट. Let's see. Thank you, sir. पैर को एक पैर पे जाने का है. Well done. A round of applause for both of them, please. अब संगीत is doing some exercises. He could perform that well. आप लोग अपनी फुर्सत में जाके थोड़ा try कर लेना कि बैलेंस कितना है, मसल्स में स्ट्रेंथ कितना है, रिदम कैसा है बॉडी का. ये जो बता रहे थे इसमें बैलेंस जो है सेरिबेलम का, बेजल गैंग्लिया का डेवलपमेंट है और आपके पोस्चर का, वॉकिंग का रिश्ता सब इन चीज़ों से है. तो जितना ऐसे जो चीज़ें करेंगे उतना ब्रेन का डेवलपमेंट बेटर होगा, बैलेंस आएगा. तो दैट्स गुड. लेट्स गिव अ राउंड ऑफ अप्लॉज प्लीज फॉर बोथ ऑफ देम. थैंक यू वेरी मच. वेल डन. थैंक यू. तो नाउ द पॉइंट आई एम मेकिंग हियर इज, वो लगाना था, एज डॉक्टर्स अगर प्रिवेंटिव हेल्थ केयर की तरफ हम ध्यान देते हैं तो मेरी राय में बहुत लोगों को ये फायदा होगा. और प्रिवेंटिव में जाने का है तो वी हैव टू मेक अ मूवमेंट कि इसको कैसे करना है. लाइफ स्टाइल अरेंजमेंट कहते हैं, जैसे थोड़ी देर पहले आप बता रहे थे लाइफ स्टाइल चेंज करो, मतलब क्या करो, हर रोज का आधा घंटा. डू वी डिजर्व, डज आवर बॉडी डिजर्व हाफ एन आवर डेली? Are you giving that daily half an hour? Mind management, calming down, breathing, इसी के साथ में other exercises, pranayam, whatever other things that we can teach you. तो हम लोग कल से, मतलब कल नहीं कहूँगा, 15 दिनों से ये करने वाले हैं. तो in case you want to join online, you can get attached. By the way, ये करके अगर हम लोग एक टीम बनाएंगे जो इस तरह की अवेयरनेस का काम करना पसंद करेंगे तो यू कैन कम फॉरवर्ड एज अ वॉलंटियर अपनी फुर्सत में, अपने समय में. अगर आप लोग जुड़ना चाहेंगे तो हमें बता दो. आप जो फीडबैक फॉर्म लोग देने वाले हो उसके नीचे चाहे सिर्फ लिखो इंटरेस्टेड, नॉट इंटरेस्टेड, ऐसे कुछ अगर है तो वी विल कॉन्टैक्ट यू. एंड इन पीरियड ऑफ टाइम स्लोली देखो, ये अगर इतना आसान हो गया होता ना तो अब तक लोगों ने किया होता, कोई कर नहीं रहे हैं बिकॉज इट विल टेक अ लॉट ऑफ एफर्ट. हमको ये जो रिस्पेक्ट है, ये जो हम यहाँ जो आराम से बैठे हैं और एंजॉय कर सक रहे हैं जिनकी बदौलत, वो भी तो ऐसे ही लोग हैं जो कमिटेड हैं, एक टीम में काम करते हैं, ईमानदारी से काम करते हैं, कोई शक नहीं है. हम भी हुई लेवल पे काम कर सकते हैं इंटरनली बैक्टीरिया के खिलाफ. तो ऐसे में मुझे ये आप लोगों को मिला के एक टीम बनानी है, इफ़ यू पीपल आर on for it. There are animals who are keen to come and listen. Givers and takers, वो giver ले takers कहलाएंगे, जो देना पसंद करते, लेना बनना है अगर तो आप slide please, क्या उसको commercial कर देना है या of course तो नहीं करना है कभी, but commercial fair free, ये आपका बार बार उठने वाला सवाल आपके सामने आएगा. एंड आई नो मोस्ट ऑफ यू माइट से हाँ तो मतलब स्किल्स है, हम यहाँ काम करेंगे तो लेवलीहुड है तो उसके हिसाब से हम पैसा तो लेंगे. फेयर पॉइंट, वो तो कोई कहेगा नहीं ना पैसा मत लो, बट कितना होना चाहिए और हमें कितना ज़रूरत है, उसके बाद क्या हम समाज का सोच सकते हैं क्या. आई नो दो घंटे में ये सब बातें करना आसान नहीं है, बट आई जस्ट थॉट लेट मी टच दीज इशूज़ बिकॉज इट्स हाई टाइम दैट वी हैव सम आदर्श डॉक्टर्स. ये हमने पुरस्कार किया था थाना में. And there are some great doctors there, Ahankari sir, Dhamane sir, Dr. Kole, you know, they are great doctors with a lot of contribution to the society. So, aise adarsh agar hum log samne rakh sakte hain,
तो सवालों के जवाब मिलने लगेंगे. एंड आई कैन टेल यू, साथ में लाइफ भी अच्छी रहेगी. इट्स नॉट लाइक यू हैव टू लिव अ वेरी पुअर लाइफ एंड डिस्मल लाइफ, यू विल हैव अ गुड लाइफ. बट डू वी वॉन्ट टू वर्क इन दैट मैनर? दैट्स द डिटेल्स ऑफ ओरिजिन फाउंडेशन. और हम लोग ये करने चले हैं, जैसे मैंने कहा कल से, वी विल बी कमेंसिंग दिस मूवमेंट. एंड टफ आई नो, यू माइट से नहीं यार मेरे को मेरा ही बहुत हो गया, दैट्स ओके. तो जो भी करने को आगे आएंगे, मुझे उनको एक तरह से मिला के, मान लो वी हैव गॉट 500 और 1000 पीपल अक्रॉस महाराष्ट्र, वी हैव डन दिस कोर्सेज फॉर अबाउट 2000-3000 पीपल, ओके, थ्रू ऑल द मेडिकल कॉलेजेस. तो इफ वी आर एबल टू गेट कॉन्ट्रीब्यूशन फ्रॉम 500 टू 1000, तो हम टीम्स बना सकते हैं. वो टीम्स करके, ऑफकोर्स एवरीथिंग विल हैव टू बी फ्री, एवरीथिंग विल हैव टू बी सोशल फॉर पब्लिक बेनिफिट. और इसमें फिर हम लोगों को, आपको भी अगर किसी को कुछ स्किल्स सीखने हैं तो वो स्किल्स भी सिखाएंगे. आप डाइट का एक पूरा ऐसा मॉड्यूल बना सकते हैं, फिटनेस का मॉड्यूल जो हर इंसान को फॉलो करना चाहिए, कि क्या लाइफस्टाइल, जो लाइफस्टाइल बड़ी बातें करते हैं हम लोग, लाइफस्टाइल अच्छा करो मतलब क्या करो, यू नो, लाइफस्टाइल अच्छा करो मतलब क्या करो, ये सब हम उनको बता सकते हैं उस मॉड्यूल के अंदर, कि कैसा खाना चाहिए, खाने में क्या होना चाहिए, सब चीज़ों का गाइडेंस हो सकता है. एक्सरसाइज करने हैं तो इसके बारे में ट्रेनिंग दी जा सकती है. बाय द वे, ये तो फिजिकल पार्ट हुआ, और जो दूसरा है, जो प्राणायाम या ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस, एब्सोल्युटली अमेजिंग. 5000 साल पहले ये इंडिया के कल्चर में था, वहाँ से ये नॉलेज आया था, और आज भी हम उसको नहीं एक्सेप्ट कर पा रहे, बहुत रिलक्टेंस, रेजिस्टेंस है. प्लीज रियलाइज करो, इट्स नॉट दैट यू शुड, ये हमने पकड़ना है उसको वापस से. अमेरिका, यूके में काफ़ी, बाय द वे मैं जो कोर्स किया इनके साथ कैवल्या धाम में, जापान, यूके से लोग कनेक्टेड थे, और इंडिया वाले भी तो थे, बट लॉट वर फ्रॉम अब्रॉड इनके योगा के रिलेटेड. तो ये ऑनलाइन हम करेंगे 6:30 to 7:30. अब 15 से 20 दिन लगेंगे साहेब, बिकॉज आई जस्ट फील समटाइम्स कैसे करना है. तो अगर आप जैसे डॉक्टर्स इसमें इन्वॉल्व हो सकेंगे तो आपके कंसल्टेशंस में आ सकता है, आपके ओरिएंटेशन में लोगों को आ सकता है, कि आपने डाइट करना चाहिए, आपने खुद को आधा घंटा देना चाहिए. इमेजिन इन 24 आवर्स, कांट वी इवन गिव हाफ एन आवर फॉर दैट होल बॉडी, ऑन द एक्सपीरियंस ऑफ लाइफ विच डिपेंड्स ऑन दैट बॉडी, उसके लिए आधा घंटा नहीं दे सकेंगे. वेल, यू हैव अ क्वेश्चन टू आंसर टू योरसेल्फ, डू आई वॉन्ट टू लिव अ लाइफ लाइक दिस, एम आई फिट इन माई माइंड, इमोशंस, बॉडी, and most importantly my life energy within me that is beating, am I doing enough to keep this life strong? ये सवाल हम सब के लिए है, और अगर इसका जवाब ढूंढना है तो फिर अपने आप को पूछो. अगर कुछ कर नहीं रहे हो तो मैं आज आपको चेतावनी दे रहा हूँ, बहुत बुरे दिन आने वाले हैं, बिकॉज लाइफ स्टाइल्स और ख़राब होने वाली हैं. ये लग्जरीज और कम्फर्ट्स और मोबाइल्स के, इंटरनेट के चलते हमारी लाइफ्स बहुत बहुत आर्टिफिशियल हो गई हैं, और आगे जाके इसके परिणाम बहुत बेकार हैं, आप लोगों को एज डॉक्टर्स देखने हैं. तो जल्द से जल्द अगर अपने को बदलना है और अपने कंट्री की हेल्थ को बदलना है, मुझे दो लोगों की सख्त ज़रूरत पड़ेगी, डॉक्टर्स एंड टीचर्स. ये दो लोग चाहिए अपने को. ऑफकोर्स बाकी सबका रोल है, नो डाउट, बट डॉक्टर्स एंड टीचर्स आर टू प्रोफेशंस which can change any country. वो टीचर्स जो मोटिवेट कर सकेंगे स्टूडेंट्स को, वो जान दे पाएंगे बच्चों के दिमाग में, और वो डॉक्टर जो हेल्थ दे पाएंगे. ये दो प्रोफेशंस अभी फ़िलहाल बहुत सख्त ज़रूरत है, जो कमर्शियल एंगल से उठकर देखने की काबिलियत रख सके, ऐसे बहुत ज़रूरी है. तो ऑन दैट नोट, मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ फीडबैक फॉर्म्स भर के एक कमेंट दीजिए. आई नो आई एम सॉरी पुट यू थ्रू लॉट दिस आफ्टरनून, लंबा सेशन रहा, एंड इट इज़ नॉट ईजी आफ्टर अ टायरिंग डे टू गो थ्रू दिस, एंड आई मस्ट गिव शेयर माई फीलिंग्स विद द डिपार्टमेंट्स ऑफ, मतलब द डीन सर एंड देशमुख सर एंड सो मेनी ऑफ योर कॉलेज हॉस्पिटल पीपल हु अलाउड अस टू कम. I wish to thank Saheb for his demonstrations. Yeah, we can give him a round of applause.
उनको भी अच्छा लगेगा. टू माई टीम, दिशा, मृणाल, जो एक्टर्स हमारे जो एक्टिंग कर रहे थे, दीज आर माई कॉलेज हॉस्पिटल टीम मेम्बर्स. ओके, ये लोग भी आते हैं अपने समय में आते हैं. वी डोंट लुक, अभी कल भी अगर पहुँचेंगे उधर ट्रेन से उतर के सीधा काम पे चले जाएंगे. कोई छुट्टी बिट्टी एक्स्ट्रा नहीं मांगता, कोई पैसा वैसा नहीं मांगता कोई. हाँ जी सैलरी है ना, हम दैट्स ओके. ये ऐसा एटीट्यूड है कि बस करना है. अब आप लोग उनका क्या रिश्ता है, क्यों आना है इधर, घर बार छोड़ के, बच्चों को छोड़ के इधर क्यों आना है. अरे चलो यार, जाके एंजॉय करते, चार लोगों से मिल के आते हैं. तो ये लोग ऐसा काम कर रहे हैं. ऑल दोस पार्टिसिपेंट्स इन दीज इवेंट्स टुडे, ऑल दोस परफॉर्मर्स, मोहम्मद है, शिल्पा है, आप, आपका हर बार नाम मैं मिस कर रहा हूँ. सेटिस्फैक्शन, दैट माइट बी इजियर, सेटिस्फैक्शन. एंड ऑफकोर्स संगीत एंड ऑल दोस हु गॉट इन्वॉल्व, थैंक यू. द कैमरा टीम, आई एम श्योर दिस इज अ वंडरफुल सेटअप. पीछे वॉल्स, यू नो हम जब अम्बाजोगा ही जाते थे, बीड़, कोल्हापुर, सोलापुर, नागपुर, सब जगह कोई एलईडी वॉल्स नहीं थे. हम लोग अपनी एलईडी वॉल बनाते थे, फिर वो ज़्यादा होता था, बहुत ज़्यादा होता था, बिकॉज वो बड़ा इवेंट होता था सीन के पहले बड़ा. ऐसा अगर एलईडी वॉल कहीं मिल जाए तो कितना सुंदर होता है, कितनी आसानी से आप वहाँ से देख पाते हो. तो टेक्नोलॉजी का रोल है तो ह्यूमैनिटी को सर्व करने का है, हमको उसका सर्व नहीं बनाए. वी डोंट बिकम स्लेव्स ऑफ टेक्नोलॉजी. तो एनीबडी, आई हैव नॉट सेड माय थैंक्स टू इवन द इंटरनेट टीम, मे बी यूट्यूब पे कोई देख रहे हैं, उनको भी मेरी तरफ से थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड बीइंग अ पार्ट ऑफ दिस सेशन. इट इज़ अ न्यू एक्सपेरिमेंट, आप अपना फीडबैक दे दो मुझे. और जाते जाते हमें थोड़ा सा अगर कॉमेंट्स दे पाओगे वीडियो पे, तो मृणाल आपके वीडियो कॉमेंट्स लेना चाहेंगे. आपने देखा पहले के अभियान से लोगों की राय लेकर थोड़ा अच्छा लगता है, फीडबैक मिलता है. तो प्लीज़ थोड़ा अपना राय दे दीजिए दो चीज़ों के बारे में, कम्युनिकेशन के बारे में क्या लगता है, और हेल्थ ऑफ नेशन को लेके क्या करने का कुछ जुनून है क्या मन में, कुछ कर सकेंगे क्या. ये दो चीज़ों पे कमेंट दे दो और मैं उसको देखूंगा बाद में कि क्या कहते हैं अपने स्टूडेंट्स. भविष्य के डॉक्टर्स, भविष्य की सेना हमारी कैसी है, ये अंदाज़ा लेना पड़ेगा. और अगर ये सेना चल पड़ेगी तो मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि हम बदल देंगे, सर सब बदल देंगे. अब मुझे 100-200 हज़ार की भी ज़रूरत नहीं, बस दो चार आ जाओ यार, कोई बात नहीं, एक एक से लेके काम करेंगे. बट करेंगे, हम तो आनंद लेंगे. 20-25 साल का आनंद तो मैंने तो तय कर लिया है. साहेब आए हैं, कोलकाता से आए हैं, और हम अभी अभी शुरुआत कर रहे हैं. मेरा प्रैक्टिस चालू है बाय द वे, अभी हॉस्पिटल में ऑपरेशन है, कल जाके भी ऑपरेशन है. एंड वी कीप डूइंग आवर वर्क ऑल्सो एट द सेम टाइम, फुल फ्लेज्ड हॉस्पिटल. तो ये रजिस्ट्रेशन का जिसका जिसका नहीं हुआ है तो डाल देना प्लीज़. और जाते जाते कहाँ लेने वाले हो मृणाल इंटरव्यू, इधर बैनर के सामने खड़े होके. तो प्लीज़ इफ़ यू डोंट माइंड डू गिव सम कमेंट्स, एंड इफ एनीबडी वांट्स टू से एनीथिंग यू आर वेलकम टू मेक एनी कमेंट्स ऑन योर व्यूज एंड इन केस एनीबडी हैज़ टू से एनीथिंग. किसी को कुछ कहना है, एनीबडी हैज़ टू से एनीथिंग? ओके फाइन, इन दैट केस we will declare that the session is ended. Mohammed, sorry, aiye, the session is over. We have a vote of thanks ceremony for you. Okay. So that was a wonderful session, and I'm sure, sir, that we have all learned something valuable here, that is to live in the present, be in the present first, then worry about the future, because if the present is secure, then definitely our future will be wonderful as well. So for the ending of for the session, I would like to invite Ms. Shivani Chaudhary to give the vote of thanks. Everyone, please give her a big round of applause. As we have reached the end of the session, I'd like to thank Dr. Sandeep Mane sir, Disha Ratnani ma'am, Mrinal Ghanekar ma'am, and Sahib Malik sir, for being a part of this and for sharing this valuable time with us and guiding us on this, without whom this program wouldn't have been as fruitful. And I'd like to thank our teachers for spending their time with us. And last but not the least, I'd like to thank all the students who are here and have participated in this. Thank you so much for coming. I just said thank you very much, everyone, for giving us the time and making the effort to sit here and listening
और इसमें कुछ भी चीज़ सही नहीं लगी तो भूल जाना, कुछ नहीं, इग्नोर कर देना, और कुछ ठीक लगे और कुछ करने जैसा लगे तो सोचना, हमारे से कनेक्ट करके कुछ डिस्कस करना है, यू वेलकम, कुछ आइडियाज़ देने, यू वेलकम। एक एक आदमी का काम नहीं है, दिमाग लगाओ, सबके पास बहुत दिमाग है, और अगर दिमाग एक साथ मिल जाएंगे तो हम बहुत कुछ कर पाएंगे। तो कंट्रीब्यूट करने को शुरू करो, प्लीज़ अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलो, इतना ही अगर कहूँ मैं। और खुद का ख्याल ले लो पहले, फिजिकली मेंटली सब तरफ से खुद को फिट करो, फिर दूसरों के लिए आप तो तैयार हो जाएंगे। थैंक यू। I welcome respected Dr. Ullas Patil sir, Dr. N.S. Arvikar sir and Pramod Burar sir to end of this session, and I request sir to please sit down. I request Dr. Ullas Patil sir, please have honor to Dr. Sandeep Mane sir with a memento. I request Dr. Ullas Patil sir to honor Disha Ratnani madam. I request sir again to honor Mrunal madam. I request respected Ullas Patil sir to honor Sahib Malik sir. He is an expert in yoga and physical training. At last, reflection by the institute. I would like to conclude in 2 minutes only. Sir, respected Dr. Sandeep Mane sir has a conclusive, inclusive, original, decidable and responsive speech and workshop here on. Since 2 p.m. non-stop, this respected dignitary and global personality has delivered he's a tremendous skill to our budding doctors and the postgraduate students. We admire
that this idea was initiated, that personality development in our campus at Jalgaon Khurd by the global personalities, and that opportunity is awarded by yourself, that is our institute. The institute name doesn't mean that the infrastructure. It means the one brain is having initiation of thousand brains and imagination and ideas. And that era is placed with respect to Dr. Ullas Patil, sir. He is having huge respect because at this stage, the person who told that he is in house in London itself, still despite that he is saying that, I don't want this. And we are all eager to have the same pace. Ultimately, sir has placed a good team. What an expertise was there in the yoga. Same pace we want to inculcate in our this campus, sir. And so many efforts you are taking. So this global personality, again I welcome, and all the PG students, UG students will have definitely the change in their lives, in the educational, health, or also the art is there of living, survival, or life. That is most important thing. Lastly, he said that all is art to survive, to have life. And that is missing by the physicians or the doctors. And the main aim of sir was that to inculcate or incorporate, our seeding is there. And that's our institute. Honor again, all the team of, entire team of Dr. Sandeep Mane, sir. He is having the Sushavad Abhiyan with his foundation, Origin Foundation, which is placed at the Thane. Henceforth, upcoming years, we will need of viewers in the campus. So I request Ullas Patil, sir, to have few words about this occasion. Thank you, Dr. Bite, sir. At the end of 3 hours session, I can notice a wonderful transformation in Dr. Bite, sir. Because I have seen him conducting programs at various levels, but the confidence and the energy which I have been observing now is the effect of, post effect of Sandeep Mane sir's lecture. So congratulations. Sir is a gynecologist, that too Dr. Jayanta Deshmukh, our Vice Dean, sir, and members.
responsibility when we get caught up in situations that happens in hospital, like when we have to tell about death of a person, or when we have to consent someone about the different laparoscopy techniques. But it is not like that. There is always team members behind us. We should always remember them. We should always concern our higher professionals, and then take decision. This is what I got from this session, that you should not only take in charge. There is always someone behind you. You should not be panic and think that how can you do it, because there is always someone behind that. They will help you come out of the situation also. Thank you. And thank you, Sandeep Mane sir, for this wonderful session. Thank you so much. चलेगा, हिंदी चलेगा, कैसे भी चलेगा, वन बाय वन करके आ जाइए। आपको कैमरा की तरफ सीधा देखना है, स्ट्रेट। हेलो, हाउ वाज टुडेस सेशन? मैम, सेशन बहुत अच्छा था, और सर ने जो बताया कि किस तरह अपने को पेशेंट्स के कंडीशंस, मतलब जिस तरह वो रिएक्ट करते हैं उसको किस तरह हैंडल करना है, वो आजकल के समय में बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत से केसेस अपन देखे जहाँ पे बहुत से वायलेंस हो रहे डॉक्टर के अगेंस्ट वगैरह, तो इस सारी चीज़ों को कवर अप करने के लिए किस तरह हमको हैंडल करना है, या फिर कोई मतलब किसी को बैड न्यूज़ देनी है कि उनके रिलेटिव्स चले गए या मर गए, तो उसको किस तरह हैंडल करके उनको बताना है कि ताकि वो भी सीधे शॉक में नहीं है। अपन जैसे किसी पेशेंट को बोल रहे कि किसी का एक्सीडेंट हुआ, फोन उन्होंने पूछा कहाँ है, सीधे आईसीयू में, वो डेफिनेटली एक टेंशन में आएंगे। हमें बताना है कि कुछ मतलब ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, जल्दी वो ठीक हो जाएंगे, बट थोड़ी कंडीशन खराब है, तो इस समय फिलहाल आईसीयू में रखा है, हम जनरल वार्ड में भी उसको शिफ्ट कर देंगे। तो ये सारी कंडीशन हमको मतलब उनको हैप्पीली फील कराना, उनको ऐसा कि वो अपने भाई जैसे के रिलेटिव जैसे, और इस और ट्रीट ऐसे करना है कि जैसे हम मेडिकल, क्योंकि हम उनका दर्द यदि अपने ऊपर लेंगे कि उनको कुछ हुआ उनके रिलेटिव, तो हम इमोशन में बह जाएंगे, तो वैसा नहीं करना हमको, सिर्फ उनको दिखाने के लिए कि हाँ हम उनके साथ है, लेकिन ट्रीट एकदम मेडिकल प्रोफेशनल जैसे ही जो करना है, जो सर ने बताया था। और योगा और मेडिटेशन के बारे में क्या ओपिनियन? योगा और मेडिटेशन के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, अभी जो हमारे गवर्नमेंट है उन्होंने भी इंटरनेशनल योगा डे रखा है, तो इन सब के थ्रू हम जो हमारे पुराने कल्चर जहाँ पे योगा करते थे, बाबा रामदेव है वो भी योगा के बारे में मोटिवेट करते हैं, और ये सब करना चाहिए क्योंकि इम्पोर्टेंट है, और डेली लाइफस्टाइल भी हमको सुधारनी चाहिए योगा के साथ, तो ये सब चीज़। तो ओरिजिन फाउंडेशन के मूवमेंट को ज्वाइन करना चाहोगे? हाँ डेफिनेटली, मैं सर के साथ जुड़ना चाहूंगा और आगे इनके साथ काम करूंगा। थैंक यू सो मच। हेलो मैम, हाउ वाज टुडेस सेशन? टुडेस सेशन वाज वेरी गुड, माय सेल्फ शिरीन अंसारी। मुझे ये बोलना है कि आज का सेशन बहुत ज़्यादा अच्छा था, और ये सेशन हमेशा होना चाहिए, इसका असर लाइक हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा होगा। एंड आज का जो सिनेरियो है, पेशेंट को सिर्फ अच्छा ट्रीटमेंट नहीं चाहिए बल्कि उसे एक अच्छा कम्युनिकेशन भी चाहिए। लाइक पेशेंट चाहता है कि डॉक्टर हमसे बात करे, जो हमारी प्रॉब्लम है उसका ज़्यादा असर होगा उसकी लाइक क्योर में, तो हमें लाइक ऐसा डॉक्टर्स को चाहिए कि हम उसे अच्छा बिहेव करें। तो उस अच्छा बिहेव करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि कैसे हमें उन्हें बात करना है, तो ऐसे प्रोग्राम से हमें काफ़ी ज़्यादा लाइक पॉइंट्स मिलेंगे कि हमें कैसे खुद में चेंज लाना है, खुद की पर्सनैलिटी को कैसे डेवलप करना है। तो ऐसे सेशन बहुत अच्छे हैं और ऐसे होने चाहिए। थैंक यू। और योगा और मेडिटेशन के बारे में क्या आपका कहना है? वैसे लाइक योगा एंड मेडिटेशन मैंने तो कभी ऐसे पर्सनली किया नहीं है, तो ये बहुत अच्छा है, लाइक अपनी खुद की लाइक हेल्थ को बनाता है, तो इसे हमें अपनी लाइफ में इम्प्रूव करना चाहिए और मतलब प्रैक्टिस करना चाहिए। तो ओरिजिन फाउंडेशन के मूवमेंट को ज्वाइन करना चाहोगे? हाँ, यस मैम। थैंक यू फॉर योर फीडबैक।
How was today's session? Yeah, the session was really fantastic. And I really learned a lot of things. The first and foremost, the most important was communication. And by attempting of becoming a doctor or how to deal a patient, that was the first case. And by attempting that, I got to know that I am not up to the mark in communication, and which is the first and the foremost thing for a doctor. So no matter what your grades are, no matter what your performance level is, no matter what skills you possess, the first and foremost is communication. And it also does not matter how well you treat the patient. So good doctors treat patients, but great doctor good doctors treat the disease or cure the disease, but great doctors treat the patient. Yeah, and the doctor-patient relationship is the first and foremost thing. And sir also shared some of the very important things which many people don't know, and it was very important for him to make people aware about those things, like staying away from materialistic possessions and being grateful for whatever you have, and the importance of yoga and meditation. I personally, every day for the first half an hour or 45 minutes, I have a habit of sparing it for my body, and then I start my day. So what is your opinion about yoga and meditation? Definitely, it's very important. First of all, meditation is for good mental health, because mental health nowadays, it is a very important topic of discussion, because especially after COVID, because people were suffering a lot from depression and anxiety. So definitely I would encourage that. First of all, if your mind is not under control, first of all, your mind controls all of your body and everything, whatever you are doing. So if your mind is not under your control, then how will you control everything? So no matter how, physical exercise, of course, it is very important, but first of all, your mind should be, you know, yeah, mind. So would you like to join our Origin Foundation movement? Yeah, definitely, for sure, sir. Thank you so much. I really loved the session, and I wasn't feeling quite well since the morning, but after attending, I'm feeling quite better. Thank you so much. Thank you, ma'am.